अकाउंटिंग स्टैंडर्ड छुट्टी नहीं है मतलब। हाँ गुड मॉर्निंग उत्कर्ष साहब। सिर्फ 3 मिनट्स टू स्टार्ट द क्लास। हाँ जी, सो हाउ मेनी ऑफ यू हैव रेड इनकम टैक्स एवर इन योर लाइफ एवर? हाँ हाँ ठीक है, पढ़ के भूल गए, दैट इज समथिंग एल्स। वो तो हम वो भी पढ़ के भी भूल जाते हैं। कल जो हमने कॉस्ट अकाउंटिंग में किया था वो भी पढ़ के भूल गए होंगे। इनफैक्ट जब तक हम क्लास से बाहर जाते हैं तब तक ही भूल जाते हैं, है ना? किसने बिल्कुल नहीं पढ़ा? समबडी हु इज नेवर एवर रेड इनकम टैक्स हैज नो आइडिया अबाउट इनकम टैक्स एट ऑल। सो वी ऑल हैव आइडिया अबाउट इनकम टैक्स। हाँ दैट्स नाइस, दैट्स नाइस। हाँ यस यस, आई डू फील वेल। इवन इफ आई एम नॉट फीलिंग वेल, आर एस सर इज नॉट गिविंग मी एनी हॉलीडे, सो आई एम हियर। वॉट अबाउट यू उत्कर्ष? आशी जीवन सर, ये चल नहीं रहा है क्या माइक? ओके, हाय आशी, आर यू एबल टू हियर मी? आशी, उत्कर्ष, एम आई ऑडिबल? यस यस, गुड मॉर्निंग प्रकृति। ओके फाइन, सो यस, इनकम टैक्स। व्हाट इज इनकम टैक्स? What do you know about income tax? Let's do one thing. Let's pour out everything that we know about income tax from our hearts so that you can unlearn whatever you have in your mind and I can start teaching you what you have to learn. So, what about income tax? What clicks your mind? Okay, so somebody says it's a direct tax. Somebody says it's a compulsory payment. So, given a choice, you will never want to pay income tax. Is that the case? You would want to pay income tax given a choice. Yes or no? Huh? What's your name? Huh? Satyam. So right now you are compulsory. Okay. So do you think this is a compulsory payment? Given a choice, you'll not pay income tax. Huh? Okay. So he says that it is a compulsory payment. What else? Anything, not just what is income tax, but whatever you can remember about income tax. Okay. Tax paid on income, she says. What else? Mandate by? Okay, mandated by some act. What about your investigation? What about income tax? What's income tax? What comes to your mind when you think about income tax? Tax reduction. Okay, good morning. Yes. Or? Okay, somebody says Income Tax Act 1961. Next. Liability. So she's talking about tax liability that she has to pay. What else? Achha, CBDT. What is CBDT? Central Board of Direct Taxes. Under which ministry does it comes? Ministry of Finance, Revenue Department. What else? Welfare of people. Okay, Shibani, very, very optimistic you. Yes, welfare of people. Welfare of the nation, basically. Or assessee. Okay. Does everybody here understand what is an assessee? Do you remember the name assessee? French to nahi lag raha. Am I speaking French or Spanish? Huh? Dhanush, right? Dhanush, right? Kalyan, I'm so sorry. Huh. So does this ring a bell? Assessee. Or you don't understand what is assessee? This is French to you right now. Huh? French for you. French for you also. No? Okay. Hanji, what else? Five heads of income. Chalo ji, five heads aa gayi. Or chalo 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 fast. Once I'll start, you will regret not taking your heart out. I am giving you 5 minutes to speak whatever you can about income tax so that we can unlearn everything. Huh? Slab or पर्सन, स्लैब और बताइए, पर्सन स्लैब, व्हाट एल्स? सेस, यस सेस, राइट, सेस सरचार्ज, व्हाट एल्स? असेसमेंट और हाँ रिबेट, अच्छा रिबेट, व्हाट इज रिबेट? हाँ जी स्कैम, डिस्काउंट है रिबेट, वो तो अकाउंट्स में होता है डिस्काउंट,
कैशबैक होता है, ओके और हाँ डियरनेस अलाउंस सीजन टू सैलरी राइट नाउ, व्हाट एल्स प्रीसीडिंग ईयर, एक्चुअली देयर इज नो प्रीसीडिंग ईयर इन इनकम टैक्स टर्मिनोलॉजी, यस व्हाट इज पीपीवाई, हाँ जी क्या परक्विजिट्स, ओके परक्विजिट्स इज अगेन सैलरी, व्हाट एल्स असेसमेंट ईयर, ओके हाँ जी कल्याण असेसमेंट ईयर रिंग्स अ बेल, हैव यू एवर रेड इनकम टैक्स, हाँ क्या पता है तुम्हें इनकम टैक्स के बारे में, बताओ क्या याद है, एटीसी, अरे म्युनिसिपल टैक्स, नो म्युनिसिपल टैक्स, ओके फाइन, निर्मला सीतारमन इज शी हेल्पिंग अस, यस यस शी इज हेल्पिंग अस, ओके शी इज द फाइनेंस मिनिस्टर, यू हैव टू बी पॉजिटिव, यू कैन बी नेगेटिव बट यू दैट इज व्हाट इज कॉल्ड एज कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म और मे बी यू नो सजेशंस, यू आर नेवर अलाउड टू क्रिटिसाइज, what apart from Nirmala Sitaraman, so there is TDS, TCS, standard deduction, ATG, और अरे बजट पढ़ते हो यार तुम लोग, यूपीएससी कर रहे हो यार, क्या हो गया, फोन से नहीं ढूंढना है हमें, हाँ अच्छा हाँ बताओ बताओ, कॉल अटेंड करते करते बताओ कि क्या हम कर कर, 44 ADA, 44 AD, 44 AB, नलायको ऑडिट में पढ़ा था हमने 44 AB, दैट वॉज इनकम टैक्स एक्ट, याद है टैक्स ऑडिट, नहीं याद आया, 3 करोड़ 2 करोड़, 95% receipts online, not in cash, not more than 5% in cash. याद आ रहा है investigation? ऐसे ही जा रहा है ना, ऐसे ही पता चलेगा, लास्ट तक सब ऐसे चला जाएगा. So it is very important that you keep revising. So yes, 44 AB, 44 ADA, 44 AD. Not we'll not talk about ADA with you. और क्या याद है? 87A क्या है? हाँ जी scam. Yes, 87A is rebate. Or any else word that you kind of remember? Haan, income tax rules or allowances, perquisites, form 5, ROR, salary, form 4. Why are we talking about forms, Shiva? Rent income, okay. Or house property. Hanji, sir, what's your name? Abhijit. What do you remember about income tax? धीरे धीरे आ जाएगा, इज लाइक यू नो इट्स अ वर्क इन प्रोग्रेस, सो यस वर्क इन प्रोग्रेस इज ऑल्सो अ पार्ट ऑफ आर पीनल अकाउंट विच विल बी अ पार्ट ऑफ आर इनकम टैक्स एज वेल, कैपिटल गेन, एसटीसीजी, एलटीसीजी, एंटरटेनमेंट अलाउंस, व्हाट वाज द बज इन द न्यूज राइट नाउ, द बजट के समय पे यू मस्ट बी रीडिंग करंट अफेयर्स राइट, व्हाट वाज द बज इन द न्यूज, हाँ क्या, ओके लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन एट 12.5%, नो इंडेक्सेशन बेनिफिट एनी मोर नाउ, what else, angel tax abolished, padha angel tax abolished, economics, aur kya padha, new regime, old regime, slabs increased, standard deduction increased, now the salaried people will be given more relief under income tax act, as if we get a lot of salary to give us some relief, you know, you should allow us no taxation till this limit, salary people ke paas where is the money, ha royalty tax, ओके अमन गर्ग दिस इज अ हैवी वर्ड, हाँ रॉयल्टी टैक्स, सो दिस इज वी आर बेसिकली टॉकिंग अबाउट इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज एंड इट वाज नेवर इन न्यूज़, सो दैट इज नॉट रॉयल्टी टैक्स, दैट इज रॉयल्टी एंड देन इनकम टैक्स अप्लाइड ओवर इट, सो आई बिलीव दैट वी हैव समवॉट आइडिया अबाउट इनकम टैक्स, नाउ वी विल ट्राई टू अंडरस्टैंड इनकम टैक्स इन अ स्ट्रक्चर्ड मैनर, द ऑब्जेक्टिव ऑफ दीज क्लासेज इज नॉट टू वॉक यू थ्रू द न्यूमेरिकल पार्ट ऑफ द इनकम टैक्स, बिकॉज even if I try to, there are very small, small, minute details that you will have to remember. Very small calculations that you will have to do. And in the examination, it is 99% probable that you will make mistake in that. So we do not encourage you that you should go for the numerical part. Rather, you should strategize yourself as RS sir would have discussed in his strategy class as well. That we'll try to do the theory portion as much as possible and the numerical portion as far as we can attempt in case we have to. So, likhiye please, how many marks are there in income tax? Yes, set off of losses. Sharafat Ali, we were not discussing anything. We were letting people, you know, pour their hearts out that what is income tax, what they all remember about income tax. That's all what we have been doing. So, how many marks? 45 marks. This book is worth 45 marks for you. Why are we doing this subject at the moment? Because we are trying to target that there is a compulsory short note question of 10 marks. Please write 45 marks mein. There is a compulsory 10 mark short note that you have to attempt.
that you have to attempt. And we do not want to miss out on those marks because it's a theory question and it's not that difficult. If you put in little effort, we can get this 10 marks. And the subjectivity is also less in this exam because income tax is a law. It is as it is. We are not trying to go towards the judicial pronouncement wherein subjectivity will arise. So this is like a machine. You know, you put in something, something gets added, something gets deducted, something happens, and then a final product is out. So we are just trying to learn something from a very technical perspective. So we can achieve a good amount of marks in this examination. So compulsory short note, 10 marks worth. Then there could be a long answer question. Long answer question, basically question 2 ka part hota hai, 15 marker. 15 marker long answer question is there. And then there is a numerical worth 20 marks. So in income tax, yes. So it is of 45 marks. Income tax is worth 45 marks in your examination. There is a short note worth rupees bold. Everything is about money now. So it's about 10 marks, short note about 10 marks. And then we have a question. Then we have a long answer question probably that will come around for 15 marks. And then we have a numerical, which is a part of question number 3 or question number 4 of your examination. That is of 20 marks. So this is how it becomes 45 marks. Okay. We are going to leave it as much as possible because we are focusing on the other subjects, right? FA, cost accounting, which is easier to do because the basics remains the same. Lot of details need not to be remembered. Lot of calculations need not to be done. And the chances of error are very less in other subjects as compared to income tax. Me being a CA, sometimes I have to go to the software in order to check whether the calculations that I've done are right or wrong. Because the very minute things that are there in the examination. So 10, 15, 20, we are trying to focus on this. However, in case we do not understand the financial accounting or cost accounting question a lot, we might be able to attempt some part of it. Not 20, of course, but we can attempt around 5, 7, 10 marks. Because with theory, we can build a base to the question. As we go along the classes, I'll try to help you with this also. So let's begin with Income Tax Act. So what is income tax? Income tax or tax is basically, I'm just trying to discuss. First, we'll go through the basics of the subject, that what is Income Tax Act. Then we will move to exempt income. And then we will move to residential status. So this is my agenda for next 3 days with you. We'll cover basics of income tax. We'll try to cover exempt income, particularly section 10.1, that is agriculture income. Agriculture income related provisions. And then we'll move to residential status. Okay. Any problem, Abhijit, till now? Okay. So what is income tax? We don't have to write it. Basically, yes, you were right, Satyam Saab, that tax is basically a mandatory financial burden that is imposed by the government on the people. So tax cannot be imposed by Disha Agarwal. Tax can only be imposed by the government. Why? Because, so this is just to build your base. I'm trying to relate your GS somehow with this so that whenever you go towards the economy side of this or go towards the polity side of it. So polity side of it, you will do in chapter parliament. I hope you are aware. We just went through budget 2024. When was it telecasted? July 23rd, I believe. 23rd tha na? Numerical class mein nahi honge Utkarsh Sahu. Okay. So yes. So we just went through budget 2024. So just to tell you, the polity portion of your syllabus will cover a chapter called as Parliament, wherein you will be doing budget 2024. Sorry, budget 2024. Nahi? How is the budget passed? How is the finance bill passed? What is budget? What is interim budget? You'll realize it there. And this budget definitely, from an income tax perspective, has also an impact on your economy as well. Why? Because economy is all about money. And income tax influences the amount of money, the amount of disposable income that an individual or a company will have. Are you able to understand disposable income? An income that is at my disposal to use as per my own accord, and I do not have to ask anybody to use it. So right now, if I'm earning 10 lakh rupees, I cannot spend that entire 10 lakh rupees because I have to give something to government as tax out of it.
So that income is not my disposable income. My income after tax that I'm free to spend as much as I can without any liability to pay is the disposable income. This budget, by changing the slab rates, by changing the long-term capital gains taxation, by changing a lot of things, affects the economy how? It affects the kind of money that I will have in my hands. Agar aap logon ne news suni ho, haan ji, Shyam Kadam kya bol rahe hain? Chaliye, pehle aapko hi pata hai. Short note 10 marks, long answer 15, numerical 20. Yes, yahi bola tha maine. Haan, to main kahan thi? Economy pe thi. So, by changing, so if you would have followed the news, there was this news, very much hyped news, that the new tax regime is going to give tax savings to the salaried people now, because they have increased the slabs. Somehow, I'll teach you how. So this is how they are impacting the economy, because now the individual's disposable income is set to increase, provided the government has allowed this relief in income taxation. The tax rate for foreign companies in India went down from 40% to 35%. That means they are saving 5% of taxes. So now we are inviting foreign companies, please come to India. We have reduced the tax rate of 5% on you. This is how the foreign companies will come to India in order to invest and make money out of India. This policy also affects the FDI, FPI coming in India, FPI basically. So long-term capital gain taxation or short-term capital gain taxation does arise on listed securities that are listed on stock exchange, right? So we know that a lot of money is coming to India via FPI, foreign portfolio investors. That is foreigners investing in India by the way of shares, debentures and listed securities. So this is how income tax is not just influencing your and my salary. It is also influencing the nation at large. It is also influencing the society at large, because the amount of money that the government will have in its hand by the way of taxes will only determine the kind of facilities you will be provided by the government. So we'll talk about that. So do you understand that tax is a financial burden that is being imposed by the government on the? No. Not on the residents, but on the assessees. So Income Tax Act is applicable on all the assessees. Basically, we'll talk about this, but it is never citizen. It is not even resident also, because non-resident is also liable to pay taxation in India. I hope you remember that. Haan ji, graduation mein aaya tha, lekin hum bhool gaye. Lalit Kumar, I cannot use Hindi because we have people from South India here and I have to take care of Maitri and Balaji in this respect. I hope you will understand. So, yes. So, tax is basically a mandatory financial burden imposed by the government. So, this is flowing from section article 265 of your Constitution of India. I'm just trying to build a base, okay? So that we're not missing out on how it is related to our GS as well. So, article number 265 of our Constitution of India provides that no authority other than by the authority of law can levy or collect taxes in India. So that means that in order to, please do not write, this is not at all important. From your income tax perspective, next 5 minutes are basically useless. But I'm trying to build a base so that when you go to polity, you are not like, ki hame to kuch aata hi nahi hai, lekin hum commerce and accountancy se hai. Theek hai? So there is an article number 265 in the Constitution of India, which says that no tax can be levied and collected except by the authority of law. So in India, if you want to implement or impose tax on a person, you have to have a law in India. And who will make that law? So we understood that article 65 says that 265 says that if you want to impose tax, you need to have a law. Now, who will make this law? Central government, state government, or both of them? So we go to which article? We go to article number 246 that talks about Schedule 7. What does Schedule 7 talks about? Three lists: union list, state list, concurrent list. Union list, state list, concurrent list. Herein, you know, union list says that CG can levy taxes on incomes except on agricultural income. So herein it says that central government can levy taxes, but not on agri income. That is why there is an act called Income Tax Act 1961 that has been passed by the central government of India, you can say. Pehle ka bana hua hai, ab amendments hoti rehti hain. But there is an act called Income Tax Act 1961, which is governing all the provisions of Income Tax Act. So whatever we will do in these classes,
आर कमिंग आउट ऑफ इनकम टैक्स एक्ट 1961. पहले लिखिए सोर्सेज ऑफ, प्लीज राइट एट द टॉप, सोर्सेज ऑफ टैक्स रिलेटेड प्रोविजंस. ललित कुमार, आई रियली वॉन्ट टू स्पीक इन हिंदी बट आई हैव अ स्टूडेंट हियर. मैत्रियानी, आर यू हियर बाय दिस टाइम? आई कांट सी यू. विल यू बी एबल टू कैच अप लिटिल बिट इन हिंदी? हाँ जी. सो हम क्या बात करी थी मैं आपसे, प्लीज राइट सोर्सेज ऑफ इनकम टैक्स प्रोविजन्स और सोर्सेज ऑफ इनकम टैक्स प्रोविजन्स. हाँ राइट, इनकम टैक्स एक्ट 1961. हेलो, सो द सोर्सेज आर वेयर आर वी गेटिंग दीज हिंट्स कि हमें किस तरह से इनकम टैक्स कैलकुलेट करना है. दैट इज कमिंग आउट फ्रॉम इनकम टैक्स एक्ट 1961. दिस एक्ट इज अमेंडेड बाय फाइनेंस एक्ट एवरी ईयर. रिमेंबर? नहीं, कोई बात नहीं. इकोनॉमिक्स नहीं हुआ है तुम्हारा? तो हुआ है. हाँ ठीक है, लिखिए इनकम टैक्स एक्ट 1961. देन राइट सेकेंड पॉइंट, इनकम टैक्स रूल्स. इनकम टैक्स रूल्स 1962. इनकम टैक्स रूल्स 1962. देन प्लीज राइट नोटिफिकेशंस बाय सेंट्रल गवर्नमेंट. नोटिफिकेशंस बाय सेंट्रल गवर्नमेंट. नेक्स्ट राइट फाइनेंस एक्ट. फाइनेंस एक्ट पास्ड एनुअली बाय पार्लियामेंट. फाइनेंस एक्ट ब्रैकेट में पास्ड एनुअली बाय द पार्लियामेंट. नेक्स्ट सीबीडीटी सर्कुलर्स एंड क्लैरिफिकेशंस. सीबीडीटी सर्कुलर एंड क्लैरिफिकेशंस. CBDT circular and clarifications. CBDT is Central Board of Direct Taxes. And next is judicial pronouncements. Yeah, judicial decisions likho aap, easy rahega. So if you have to understand income tax as a whole, you have to go through all of these. Along with allied taxes. That work is done by me. So let's not try to focus on a lot of things. These are the sources. So Income Tax Act, all the provisions, all the calculations we do are not just from Income Tax Act 1961, but in order to, so what have we written? We have written the sources, right? So there is a basic act, like we have Constitution of India. That act is Income Tax Act 1961. The Constitution of India is also amended by Constitution Amendment Act. Are you aware of that or not? Every time we have a amendment to the Constitution, that is brought by Constitution Amendment Act generally. Waise hi Income Tax Act 1961 is amended by Finance Act that is passed every year. So whatever budget that you hear about, that these are the changes in the direct taxes, it is coming via a finance bill. A finance bill comes into the Parliament session, Parliament budget session. Pata hai na, finance bill aaya hua hai, number two. Finance bill number two is there. So that is related to direct taxes. When that finance bill will be passed, it will become a finance act. And that will be amending the Income Tax Act 1961. Kyunki Income Tax Act 1961 mein toh tab likha hua tha that these are the rates of taxes. However, the rates of taxes have been changing every year. Are they not changing? If they are changing, that means that the law is getting amended every year somehow. And what is doing that amendment? Finance Act, that budget is doing that amendment. Then in order to supplement that act, there are rules which will provide you how to compute, how to do the calculations. There are circulars issued by the central government, circulars issued by the CBDT in order to help the tax compliance become easier. And then the last, as you know that the Constitution of India is also informally amended by the judicial pronouncements. I hope you know this. If you don't know this, we can discuss this after the class. Waise hi income tax is also amended or influenced by the judicial decisions informally. So these are the sources of Income Tax Act. So now why income tax? You know, why is central government levying tax on citizens? On citizens? On residents? On persons or assessees in India? Why are we taking tax? So if I am the government, I am the BJP today. I am feeling good. So batao ji, tum logo pe main tax kyun laga rahi hu? Corporate governance? No.
revenue. So the point is revenue. So please write why income tax, why the tax is levied. Why is income tax levied by government? Why is income tax levied by government? Kya reason hai? First reason, you're right. It is one of the sources of revenue for the government. So you know the sources of revenue of the government that are profit from the government companies. That is disinvestment. That is Income Tax Act through the income taxes. And there is one another, that is loans from external governments or World Bank. नहीं समझ आ रहा हो तो जो स्टार्टिंग वाला जो पॉइंट है उसे आप घर पे जाके एक बार रिवाइज करिएगा. दिस इज ऑल रिलेटेड टू इकोनॉमिक्स. हैड यू डन इकोनॉमिक्स इन योर लाइफ एवर प्रॉपरली तो ये सब बातें आपको समझ आती. सो फर्स्ट इज दिस इज अ सोर्स फॉर द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एंड गवर्नमेंट ऑफ इंडिया रिक्वायर्स दिस रेवेन्यू इन ऑर्डर टू प्रोवाइड यू सर्विसेज, इन ऑर्डर टू बिल्ड दोज हॉस्पिटल्स, इन ऑर्डर टू बिल्ड दोज एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस, इन ऑर्डर टू बिल्ड इंफ्रास्ट्रक्चर, पब्लिक गुड्स दैट वी यूज इन इंडिया. आप जो फ्लाईओवर पे जा रहे हो वो आम आदमी के पैसों से बना हुआ है. आम आदमी का पैसा कहां से आ रहा है? टैक्स से आ रहा है. आम आदमी के बैंक से नहीं छीन के लेके आ रहा है, आम आदमी पे टैक्स लगा रहे हैं. टैक्स से वो हम फ्लाईओवर बना रहे हैं जिससे आम आदमी इधर से उधर जा रहा है. सब्सिडी जो आपको दी जा रही है सिलेंडर्स के ऊपर, वो पैसा कहां से आ रहा है? आम आदमी की जेब से आ रहा है. आम आदमी के अलावा कॉर्पोरेट की जेब से भी आता है, लेकिन आम आदमी ज्यादा हाईलाइट में रहता है. ठीक है. देन नेक्स्ट इज टू शेप द इकोनॉमी ऑफ अ कंट्री. टू शेप द इकोनॉमी ऑफ अ कंट्री. यार दिशा, आई डोंट नो अबाउट द हेडिंग. सो यस, फर्स्ट इज रेवेन्यू सोर्स ऑफ द गवर्नमेंट. सेकेंड इज शेप टू द इकोनॉमी ऑफ अ कंट्री. आई गिव यू एन एग्जाम्पल. सो इन टेलीकम्युनिकेशंस देयर वाज ओनली वन प्लेयर कॉल्ड BSNL, but government wanted another players to enter into the telecommunication field. So it allowed some exemption, deduction, something like that. Okay. And when there is exemption or deduction, so I say from today, educational business is exempt from Income Tax Act. A lot of people will abandon their practices and go into education field because there are no taxes. Okay. That is how we are shaping the economy of a country. If you want to promote a place, so if there is a place, remote place in Jharkhand wherein there is no development and we want the industries to come over, so we will reduce or we will provide special economic zones, gift city, exemptions, deductions in order to attract investments. Adani ji ko bolo ki wahan par aapko income tax. So if I say there is XYZ place in Jharkhand wherein if you employ your manufacturing unit, there will be a tax holiday. That is no tax for next 10 years. Adani ji will run fastly, go there, build their own factory, देखेंगे रोड नहीं है, they'll be like, कोई बात नहीं, रोड बना देते हैं. लोगों के रहने के लिए जगह नहीं है, they want labor to come, right? So they will make flats, living areas for their people, for their laborers. Educational institute नहीं है बच्चों के लिए, educational institute बना देंगे. बिजली नहीं आ रही है, बिजली produce कर देंगे. So this is how government, instead of utilizing the revenue by its own self for the welfare of the citizens, or the residents, or the people of the country, they are shaping the economy in such a manner that the investments will be attracted and the companies, the people who are working for profit are also playing a part in shaping the economy of a country. Theek hai? Next likhiye, reducing the gap between income and wealth. Reducing the gap between income and wealth of people. Gap between income and wealth of people of a nation, people of a nation or a country. Dekhe kaise? India's richest are richest of the world's. Top 100 mein we have a lot of Indians. So Adani, Ambani, or Birla, or Tata. Godrej, a lot of people, you know, so they are the richest. However, you will see, go outside, just walk to the street, you will see poorest of the poor. So India has a
वेरी लार्ज डिस्पैरिटी. कॉन्सेंट्रेशन ऑफ वेल्थ इज द टॉपिक इन योर इकोनॉमिक्स. सो वी हैव कॉन्सेंट्रेशन ऑफ वेल्थ एट द पीक इन इंडिया. सो बाय दिस इनकम टैक्स एक्ट वी आर ट्राइंग टू रिड्यूस दैट डिस्पैरिटी एज वेल. आई विल टेल यू एन एग्जाम्पल हाउ. समझने की कोशिश करना, याद करने की जरूरत नहीं है. अगर आपके पास, सो आई एम दिशा अग्रवाल, आई हैव टू हाउस प्रॉपर्टी. मैंने दो घर ले रखे हैं, एक मेरा करोलबाग में है, एक मेरा राजेंद्र प्लेस में है, ठीक है. और मैं इसमें रह रही हूं और ये खाली पड़ा हुआ है, ठीक है. नाउ आई गो अहेड एंड आई बिल्ड अनदर हाउस, थर्ड हाउस फॉर माई सेल्फ. सो आई हैव 1, 2, 3 हाउसेस. यहां पर आई एम लिविंग, ये मैंने खाली छोड़ रखे हैं. ओके, हाउ एवर यू नो दैट इन इंडिया रोटी कपड़ा मकान हाउस फूड एंड शेल्टर आर थ्री थिंग्स दैट आर स्टिल डिजायर्ड बाय द पुअर्स. सो आई हैव थ्री हाउसेस वेर इन देर आर पीपल हु आर लिविंग ऑन स्ट्रीट्स स्लीपिंग ऑन फुटपाथ एंड आई एम नॉट इवन लेटिंग दिस आउट ऑन रेंट. आई एम लाइक नहीं, खाली पड़े रहने दो, नहीं चाहिए हमको रेंट. सो वॉट डज इनकम टैक्स डू? इनकम टैक्स सेज इवन दिस योर थर्ड हाउस प्रॉपर्टी इज एम्प्टी एंड यू आर नॉट रिसीविंग एनी रेंट आउट ऑफ इट. वॉट एवर रेंट यू कुड हैव रिसीव्ड इफ यू वुड हैव लेट आउट दिस प्रॉपर्टी ऑन रेंट. लेट सपोज दिस प्रॉपर्टी कितने का है तुम्हारा पीजी? 10,000, ठीक है. एक साल का कितना बड़ा? 1,20,000. तो ये 1,20,000 इट विल एड इन माई इनकम टैक्स रिटर्न एंड आई विल बी लाइक ओ शिट, मैंने तो रेंट पे दिया भी नहीं एंड दिस इज माई इनकम एंड नाउ आई विल बी सपोज टू पे इनकम टैक्स ऑन इट. सो वाई शुड आई नॉट लेट दिस प्रॉपर्टी आउट ऑन रेंट? एटलीस्ट आई विल बी एबल टू मीट आउट माई इनकम टैक्स एक्सपेंडिचर. दैट इज हाउ गवर्नमेंट इज एनकरेजिंग मी टू लेट दिस आउट ऑन रेंट. वंस इट लेट्स मी आउट दिस आउट ऑन रेंट, सो पीपल हु आर नॉट दैट वेल ऑफ, हु कैनॉट अफोर्ड अ 5 crore, 10 crore हाउस, by paying 50,000 a month, they can live a lifestyle of 5 crore house every year. That is how they are having shelter over their heads. So this is how we are reducing the gap between income and wealth. We are reducing the disparities among the people. So this is how income tax is doing that. Okay? And the last one, हाँ, लेकिन इसको याद करने की जरूरत नहीं है, लिखने की भी जरूरत नहीं है, ये सिर्फ तुम्हें समझाने के लिए था कि एक्चुअली में कैसे होता है, ठीक है. एंड द लास्ट वन इज बिकॉज यू आर यूटिलाइजिंग द रिसोर्सेज ऑफ द नेशन. पेमेंट फॉर यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज ऑफ द नेशन, इट्स अ पेमेंट फॉर यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज ऑफ द कंट्री. नेशन मत लिखो, कंट्री लिख लो, ठीक है. हाउ? इफ आई एम रनिंग अ मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस, टैनरीज बिजनेस इन यूपी, क्या कर रही है? हाँ जी, गंगा मैली हो रही है. कैसे हो रही है गंगा मैली? अरे क्या हो गया, कहाँ है तुम्हारी जीएस? मूवी की बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है. राम तेरी गंगा मैली हो गई, वो मूवी है, लेकिन एक्चुअली में गंगा कैसी मैली हो रही है? इन्वेस्टिगेशन, आर यू एबल टू कैच अप? हाँ, कैसे हो रही है? बिकॉज ऑफ फैक्ट्री वेस्ट, बिकॉज ऑफ द टैनरीज, वी आर यूजिंग द रिसोर्सेज ऑफ अ नेशन इन ऑर्डर टू बिल्ड. सो इन ऑर्डर टू ग्रो अ क्रॉप कॉल्ड एज शुगर केन, आई एम यूटिलाइजिंग अ लॉट ऑफ वॉटर. इन ऑर्डर टू मैन्युफैक्चर दिस पेपर, आई एम कटिंग डाउन अ लॉट ऑफ ट्री एंड आई एम अर्निंग प्रॉफिट आउट ऑफ इट, बट आई एम यूजिंग द रिसोर्सेज ऑफ द नेशन एंड हु विल बिल्ड दोज रिसोर्सेज अगेन? आप तो पेड़ काट के ले जाएंगे. पेड़ को लगाने की, इन्वायरमेंट को मेंटेन करने की प्रॉब्लम किस पे है? गवर्नमेंट पे. Foreign companies come from outside India and they invest in India. They run their companies in India and they utilize the resources of India and they take away the money outside India without paying taxes. Yahi to ho raha tha na? What was British Raj? They were foreigners who were using the resources of the nation and not paying any tax or not using any money for the development of India, but taking that money out of India completely. Vodafone case, if anybody remembers. So Vodafone case was like this only, right? We are selling the assets. कोई बात नहीं, जिसको नहीं समझ आ रहा, it's not that important. We are selling the assets somehow. Those assets belong to the business profession that is run in India, but we are not paying any taxes. So that is how you are using the resources of the country. You are utilizing, making money out of it also, and you are not paying taxes. बाद में, ठीक है, लेकिन वो तो गड़बड़ हो गई, लेकिन हमने एक प्रेसिडेंट तो सेट किया कि हम ऐसा भी कुछ कर लेते हैं, ठीक है. So this is why income tax is there. So we have almost done with the base part, I hope, basics not of Income Tax Act, but why is there a tax? What is Income Tax Act? Now, please write direct tax versus indirect tax. Direct tax versus indirect tax. Yes.
inequalities, managing inflation indirectly, industrial effluence, industrial waste. Yes, inflation also. Harshit Kohl, how inflation? Tell me. How are we managing inflation? Via Income Tax Act. Ab boli diya hai to. Theek hai ji. So what is a direct tax and what is an indirect tax? I hope you are able to keep running notes. जहां पे मुझे लगेगा कि मुझे नोट्स लिखवाने चाहिए आई विल टेल. ठीक है, सो व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन अ डायरेक्ट टैक्स एंड एन इनडायरेक्ट टैक्स प्लीज. डायरेक्ट टैक्स वर्सेस इनडायरेक्ट टैक्स. ओके, सो समबडी सेड प्रोग्रेसिव रिग्रेसिव. ओके, व्हाट एल्स? व्हाट इज अ डायरेक्ट टैक्स? इनकम टैक्स. हाँ, इनकम टैक्स है, राइट. इंसिडेंस ऑफ टैक्स एंड पेमेंट ऑफ टैक्स इज डन बाय द सेम पर्सन. सो प्लीज राइट. Levied slash incidence. Control buying capacity. Yes. Right, Harshit Kohl? And that is how they have been doing it. So the increase in slabs, Harshit Kohl, if you understand, in the new tax regime is basically in order to give the effect to the inflation. Because the buying power has reduced. Huh? Okay. GST, indirect tax without intermediary regime. Okay, fine. So yahan pe kya likha humne? Incidence or the tax is levied or the incidence of tax is on the tax incidence and payment of tax is done by same person. Abhi batati hun. Aur yahan par tax incidence and payment of tax. Different person. कोई प्रॉब्लम है यहां तक? इफ एनीबडी फील्स दिस इज आउट ऑफ देयर पेस तो क्लास के बाद बैठ के अच्छे से समझ लेना, बिकॉज इतना तो पेस चाहिए होगा मुझे इनकम टैक्स में. अभी तो हमने शुरू नहीं किया है, अभी तो हम ट्रेलर भी नहीं देख रहे हैं, बस गाना सुन रहे हैं लैला. ठीक है, सो डायरेक्ट टैक्स का एग्जाम्पल. हाँ जी, स्कैम. और कौन सा था एक? है अब प्रॉपर्टी टैक्स. यस, नाउ देयर इज नो वेल्थ टैक्स. पहले देयर वाज वेल्थ टैक्स. सो इनकम टैक्स एक्ट, देयर इज नो गिफ्ट टैक्स. इट्स इन इनकम टैक्स, इट्स अ पार्ट ऑफ इनकम टैक्स. सो इनकम टैक्स इज द डायरेक्ट टैक्स दैट वी हैव इन इंडिया. ओके, एंड इनडायरेक्ट टैक्स जीएसटी, प्लीज राइट. कस्टम्स ऑल्सो, कस्टम्स इज ऑल्सो देयर इन इंडिया. अभी है स्टैम्प ड्यूटी. स्टैम्प ड्यूटी इज ऑल्सो एन इनडायरेक्ट टैक्स. So let me try to explain. Income tax, if I am earning the income, the levy of tax is on CA Disha Agarwal only, and the payment of tax will be made by CA Disha Agarwal only. However, in case of indirect taxes are basically levied on goods and on services. So when you go to the market and you buy maybe a register or maybe a packet of biscuit or a bread, there is a tax component involved. Okay. So the tax is levied on you. You are the one who is paying. Hi Kavya. You are the one who is paying 10 rupees for the bread and 2 rupees taxes. That is 12 rupees for the bread. Ladne mat lagna yaar, agar 12 rupaye ki nahi aati to. Theek hai? So 12 rupees you are paying, but there is a component of rupees 2. That is of tax. So that tax incidence was on Disha. However, this payment of tax was not made by Disha Agarwal to the government, but I paid to the seller of the goods, and that seller would deposit that tax with the government. That is how it is an indirect tax. Direct tax means the payment is done by the person who is liable to pay income tax directly to the government. Wherein this indirect tax, the payment is not done directly by the person who is paying the income tax in actual. Okay, this is a progressive tax. How it is a progressive tax? जैसे जैसे आपकी income बढ़ती है, वैसे वैसे tax बढ़ता है. If your income is 2 lakh rupees, no tax. If your income is 3 lakh rupees and you are following new regime, there is no tax. If your income is 1 crore, there is tax plus surcharge also. If you are a company, the tax is something else. ठीक है? So this is a progressive tax. Company के हिसाब से मत जाना, वहां पे एक और provision आ जाएगा. Anybody who is a CA trying to follow this, forget it. हाँ, क्या वो? हाँ? MAT income tax का provision है, लेकिन MAT से उसका बात नहीं है. बाद में बताऊंगी मैं तुम्हें. फ्लैट टैक्स हो गया ना. सो प्रोग्रेसिव टैक्स मींस व्हेन माय इनकम इज 2 लाख रुपीस, माय टैक्स लायबिलिटी इज समथिंग डिफरेंट.
However, when my income is, let's suppose, 57 lakh rupees, just for hypothetical cases, I'm saying, when I have income of rupees 2 lakh, I am paying a tax of 10%. However, when I have an income of 57 lakh rupees, I am paying a tax of 30% plus a charge of, let's say, 25% also. So as in how my income increases, my tax also increases. That is how it is a progressive tax. However, this is a regressive tax. अंडानी इज अर्निंग करोड़ पर ईयर बट उसको भी ब्रेड 12 रुपए की पड़ती है. आप कुछ नहीं कमा रहे हो तब भी आपको ब्रेड 12 रुपए की पड़ती है. सो इफ समबडी इज अर्निंग 10,000 एंड द हाइपोथेटिकल ब्रेड कॉस्ट फॉर देम अराउंड द ईयर इज 2K, सो इट इज पार्ट फॉर्मिंग अ पार्ट ऑफ 20% ऑफ देयर इनकम. हाउएवर इफ सेम अडानी इज बाइंग दैट ब्रेड ऑफ रुपीज 2K, 0.0000 भी नहीं है. सो दिस इज हाउ दिस इज रिग्रेसिव, दैट इट इज नॉट टेकिंग इन टू अकाउंट वॉट इज माई इनकम लेवल. इट रिमेन्स सेम फॉर एवरी पर्सन. दिस इज हाउ इट इज अ रिग्रेसिव रिजीम. द एग्जाम्पल हेयर इज इनकम टैक्स, द एग्जाम्पल हेयर इज GST, स्टैम्प ड्यूटी, इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी, कस्टम ड्यूटी ऑल्सो, वैट रहा है क्या अब सिर्फ कुछ चीजों के ऊपर? ठीक है, तो नहीं है. एक्साइज ड्यूटी एक चीज के ऊपर नहीं जाएंगे हम. जीएसटी, जीएसटी ओनली, जीएसटी विल टॉक अबाउट ओनली जीएसटी. ठीक है, लेकिन प्रॉब्लम क्या है? हल्ला है हमेशा इनकम टैक्स कम कर दो. कभी बोलते हो इसको कम कर दो, इसको जीएसटी को कम कर दो, मेरे ब्रेड को सस्ता कर दो. पूरे दिन पीछे पड़े रहते हो, इनकम टैक्स कम कर दो, इनकम टैक्स कम कर दो. लेकिन गेम तो देखो. सो इफ यू बाय अ फॉर्चुनर, कितने रुपए की आती है फॉर्चुनर पता है उसमें टैक्स कितना होता है? अब बताओ कितना हुआ? 60 का 60 कितना होता है? 36. सो यू आर पेइंग 36 लाख इफ ही इज राइट. मुझे तो 48 का पता था और 24 लाख टैक्स का पता था. हाँ जी, सो 60 लाख इज द फॉर्च्यूनर कॉस्ट एंड यू आर पेइंग 60. हाँ जी, 48 एंड 24 इज द टैक्स. चलो ठीक है, जो भी है, चलो ठीक है. लेट्स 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 ड्राइव अनदर कार, सम XYZ कार विच इज ऑफ 1 crore rupees एंड द टैक्स कॉम्पोनेंट इज 40%, 40 lakhs. सो यू आर पेइंग 40 लाख इन टैक्सेस. लेकिन हमें क्या लगता है फॉर्चुनर खरीद के लेके आ रहे हैं? भाई 1 crore की तो उसकी कॉस्ट है. सो इट इज नॉट पिंचिंग यू. हाउएवर दिस शुड पिंच यू. व्हाई शुड इट नॉट? क्योंकि हमें पता नहीं चलता. इट इज अ पार्ट ऑफ योर प्राइसिंग. सो दिस इज हाउ साइकोलॉजी इज वर्किंग. एंड आपको शायद पता नहीं है, इनडायरेक्ट टैक्स कलेक्शन इन इंडिया इज वे हायर देन द डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन इन इंडिया. इन योर इकोनॉमिक्स यू विल बी रीडिंग दिस ऑल. ठीक है, हाँ जी, हाँ, बढ़ता रहता है आपके न्यूज में, इंक्रीज होता रहता है. सो और व्हाट हैज बीन हैपनिंग इन इंडिया, द इनकम टैक्स बेस हैज बीन इंक्रीजिंग. सो द पीपल हु वर फाइलिंग, अब इस बार जब हम बजट करेंगे, या बजट आपने देखा होगा, देयर इज अ वेरी हाई एम्फेसिस ऑन दिस वर्ड, सिंप्लीफिकेशन ऑफ इनकम टैक्स. कितने लोग आप में से अपनी खुद की रिटर्न भर लेते हैं? बिल्कुल सही, देखते हैं, भर लेते हैं. कोई जाना पड़ता है ना सीए के पास, बिकॉज टैक्स इज अ डिफिकल्ट सब्जेक्ट, इट्स अ कॉम्प्लेक्स टॉपिक्स. बट द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हैज बीन ट्राइंग टू सिंप्लीफाई दिस टैक्स. हाउ? लेट मी ट्राई टू गिव यू अ हिंट, बिकॉज दिस इज द कोर ऑफ आवर टॉपिक. सो देयर वाज अ रिजीम कॉल्ड ओल्ड, देयर इज अ रिजीम कॉल्ड ओल्ड टैक्स रिजीम, एंड देन देयर इज अनदर रिजीम कॉल्ड alternative tax regime, which is known by the name new slab rate. हम अपने general parlance में जानते हैं. ठीक है, होता क्या था? Please try to understand. हम इन सब चीजों को करेंगे. मैं बेस बना रही हूं क्योंकि मैं बाद में आपको logics नहीं दे पाऊंगी, क्योंकि मैं sections cover करूंगी. Old tax regime में क्या होता था? You used to earn income. So suppose I'm a salaried person. I have 10 lakh rupees as my CTC or my total whatever I get out of the company. Then I used to get some deductions. अगर मैंने PPF में लगाया है पैसा और हाँ life insurance premium दिया है और medical insurance medical policy ली है और हाँ ठीक है, और एक ये सुना है एचआरए का डिडक्शन मिलता है और ईएलएसएस, ठीक है, और तो ये सब हमें डिडक्शंस मिलते थे.
ठीक है, और फिर हमारा टैक्स कैलकुलेट, ये हमारी आती थी टैक्सेबल इनकम, और इस पे हम निकालते थे टैक्स, ठीक है। सो दिस वाज मेकिंग थिंग्स कॉम्प्लेक्स, हाउ यू वुड हैव टू अंडरस्टैंड व्हाट इज द डिडक्शन अवेलेबल इन इनकम टैक्स एक्ट। इफ आई इन्वेस्ट 2 लाख रुपीज इन दिस स्कीम, इन दिस फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट, इफ आई डू अ फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट ऑफ ₹2 लाख इन म्यूचुअल फंड्स, will I get a deduction of 2 lakh rupees? If I get a deduction, then only I will be investing because I want to save my taxes. Now, in the new tax regime, what is government doing? Government is saying no deductions. Bahut, bahut, bahut rare. Bilkul ek do deductions reh gaye. No deductions. Aapki jo bhi CTC hai, wo lo. There are slab rates. Very few deductions allowed to you and you will calculate your taxes. So does not your income tax becomes very easy? अगर मैं आपको चैप्टर 6 से पढ़ाऊंगी डिडक्शन सेक्शन 80C to 80U, सीए में मेरे आंसू आ जाते थे उसे याद करते करते। आई एम सो ग्लैड कि वो चला जाएगा, कम से कम सीए तो बन पाएंगे आसानी से, ठीक है। तुम लोगों को भी खुश होना चाहिए कि तुम लोगों को भी बहुत नहीं पढ़ना पड़ेगा। सो दिस इज हाउ टैक्स सिंप्लीफिकेशन इज हैपनिंग इन इंडिया, ठीक है। ये हुआ कैसे था? सो जो आजकल की हमारी द लॉजिक बिहाइंड इज, देयर इज समथिंग कॉल्ड मेमोरेंडम, छोड़ो मेमोरेंडम छोड़ो, द लॉजिक इज कि पहले लोग, people in earlier generations used to earn money, save money for their future generations, save money for their contingencies, emergencies, invest money. But today, Gen Z, अभी जो भी Gen चल रही है, they are like 1 lakh rupees आया चल उड़ा दिया, club में जा रहे हैं, you know, with their no savings. So Nirmala Sitaraman says that since the Gen Zs and the generation today are not doing the savings, so why to even carry on this deduction part? Why just not simplify the taxes completely? So this is why this is happening. This is the logic that the government has been doing. So ye sab aapko agar news mein sunne ko mile to samjhiyega. Chaliye ab core income tax se start karte hain. Let's start with the core income tax. First we will do definitions. There are few definitions that you will have to do. Aapki book se karate jayenge and aap apne registers mein, in your registers you will note down what are we doing, what after what we are doing. ठीक है, क्योंकि इन बुक द टॉपिक्स आर इन अ स्कैटर्ड फॉर्म, आई वांट यू टू रीड इनकम टैक्स इन अ पर्टिकुलर वे, ठीक है। सो फर्स्ट आप लिखेंगे पर्सन, फर्स्ट इज पर्सन, एंड प्लीज ओपन योर बुक्स एंड गो टू पेज नंबर 3, देयर इज अ डेफिनेशन पर्सन। ओल्ड बुक, न्यू बुक में भी है क्या? सॉरी, न्यू बुक, हाँ न्यू बुक में कौन सा पेज नंबर है? स्टार्टिंग का फर्स्ट पेज ही होगा। देखो पर्सन दिख रहा है, पेज नंबर वन न्यू बुक दिख रहा है। तो देखो यार, लेट मी ट्राई टू एक्सप्लेन। सो दिस इज, कोई प्रॉब्लम यहां तक? ऑनलाइन ऑफलाइन कोई प्रॉब्लम? वी हैव इन्वेस्टेड गुड 30 मिनट्स इन मेकिंग यू अंडरस्टैंड व्हाट द हेल आर वी डूइंग। पेज नंबर वन पर्सन, ऑनलाइन अनम्यूट करो यार, बताओ कोई प्रॉब्लम है क्या? नो मैम। ओके ग्रेट, बाकी ठीक है, ग्रेट। ओल्ड बुक 3 राइट। तो देखो बहुत सारे प्रोविजंस आएंगे, मैं कोशिश करूंगी कि मैं याद करा सकूं बाय लॉजिक, लेकिन कभी कभी कुछ चीजों का लॉजिक नहीं होता है, और अगर लॉजिक है भी तो वो इतना बड़ा है कि मैं समझाते समझाते पूरी क्लास निकाल जाओ। इनकम टैक्स इज वर्थ आवर्स एंड आवर्स, ठीक है। हम सीए इंटर में पढ़ते हैं, हम सीए फाइनल में पढ़ते हैं, और उसके बाद सीए में जब प्रैक्टिस या कंपनी में जाते हैं तो समझ आता है, अरे ये भी था, अच्छा मुझे तो पता ही नहीं था कि ऐसा भी था। सो इनकम टैक्स इज नॉट दैट सिंपल, बट वी विल ओनली ट्राई टू डू व्हाट इज इम्पोर्टेंट फॉर अस फ्रॉम आवर एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव। हाँ जी, आई बिलीव 8-9 मैक्स, ठीक है। सो हम सबसे पहले डेफिनेशन समझ रहे हैं। सो वी आर डूइंग इनकम टैक्स एक्ट। इनकम टैक्स एक्ट इज गोइंग टू लिवाई टैक्स ऑन इनकम। ओके, सो इनकम टैक्स इज बेसिकली लिवाइंग टैक्स ऑन इनकम। लेकिन ये इनकम किसकी? हुज इनकम। तो हम सबसे पहले इसमें जो टॉपिक हम पढ़ेंगे, मैं ये आपको बताने के लिए करी हूं, यू डोंट नीड टू राइट दिस, ठीक है, आपको समझ आएगा। दिस इज मी ट्राइंग टू हेल्प, व्हाई, हाउ, ठीक है, ऑन हुज इनकम। तो सबसे पहले इसमें हम समझेंगे पर्सन, डेफिनेशन ऑफ पर्सन, एंड देन वी विल अंडरस्टैंड असेसी, ठीक है। तो इनकम टैक्स एक्ट कहता है दैट इट इज एप्लीकेबल ऑन पर्सन इनकम और एसएससी इनकम। लेकिन ये पर्सन है कौन? एवरी एक्ट डिफाइंस
कि मेरे हिसाब से इसका मतलब क्या है. ठीक है, तो वैसे ही इनकम टैक्स हैज गिवन यू अ डेफिनेशन व्हाट इज अ पर्सन. प्लीज रीड पेज नंबर 3, पर्सन डेफिनेशन, सेक्शन 2, सबसेक्शन 31. यू डू नॉट नीड टू रिमेंबर दिस. नहीं याद रख सकते कोई बात नहीं, भूल जाओ सबसेक्शन को. याद रखना डेफिनेशन हमेशा सेक्शन 2 में लिखी हुई है. सो इफ यू आर आस्क्ड अ थ्योरी क्वेश्चन टू राइट द मीनिंग ऑफ द वर्ड पर्सन और व्हाट इज पर्सन एज पर इनकम टैक्स एक्ट एंड यू कैन नॉट रिमेंबर द सेक्शन एंड सबसेक्शन, यू कैन ऑलवेज राइट एज पर सेक्शन 2 बिकॉज डेफिनेशन आर ऑलवेज गिवन इन सेक्शन 2. सो दैट इज वन ऑफ द चीट कोड्स कि डेफिनेशन के ऊपर लिख लीजिए सेक्शन 2. हमें सब सेक्शन याद नहीं करने हैं अगर हम नहीं कर सकते तो, लेकिन हम ये तो लिख के आ सकते हैं ना सेक्शन 2. फर्स्ट सेक्शन इज एप्लीकेबिलिटी कि लॉ कहाँ कहाँ पे एप्लीकेबल है होल ऑफ इंडिया. एंड सेकेंड सेक्शन इज डेफिनेशन सेक्शन ऑफ एवरी एक्ट जनरली. सो दैट इज पर्सन. अब देखिए पर्सन कौन कौन होता है. सो आपके हिसाब से छोड़िए, 2 मिनट छोड़िए, चलिए बताइए पर्सन कौन कौन पर्सन हो सकता है. ठीक है जी, आपने सुना होगा इंडिविजुअल और कंपनी. अरे देख के नहीं बताना है, फिर मैं पूछने लगूंगी. हाँ बताओ. एओपी बीओआई. हाँ जिसने बोला एओपी बीओआई. हाँ जी कौन बोल रहा है, सिमरन बोल रही है, कौन बोल रहा है, श्रीपर्णा. श्रीपर्णा व्हाट इज एओपी व्हाट इज बीओआई बोल तो दिया. एसोसिएशन ऑफ पर्संस एंड अरे बॉडी फुल ऑफ फॉर्म तो मुझे भी वर्कर्स. पता है श्रीपर्णा दास, आई नो द फुल फॉर्म. टेल मी व्हाट इज एन एसोसिएशन ऑफ पर्संस सिंस यू हैव सेड दैट. चलिए लिखिए, कोई बात नहीं श्रीपर्णा, गुड अटेम्प्ट, आई विल एक्सप्लेन. मैं यही बोलने की कोशिश कर रही थी. सो देयर इज एन इंडिविजुअल, देन वी हैव एचयूएफ और फर्म. लोकल अथॉरिटी फर्म एलएलपी लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप, देन कंपनी, देन एसोसिएशन ऑफ पर्सन, देन बीओआई, देन लास्ट इज आर्टिफिशियल ज्यूरिडिकल पर्सन. देखिए अपनी बुक्स में, आपको लिखने की जरूरत नहीं है, दिस इज देयर इन योर बुक. आप क्या करेंगे टू मेक योर लाइफ इजी, यू विल टेक योर रजिस्टर, यू विल राइट डाउन द सीक्वेंस हाउ वी आर कवरिंग द इनकम टैक्स एक्ट. सो फर्स्ट इन सीक्वेंस इज द डेफिनेशन ऑफ पर्सन और आप क्या लिखेंगे ऊपर टॉप पे डेफिनेशन सेक्शन 2. सो व्हेनेवर यू राइट अ डेफिनेशन यू ऑलवेज मेंशन एज पर सेक्शन 2 ऑफ इनकम टैक्स एक्ट 1961. प्लीज राइट सेक्शन 2 ऑफ इनकम टैक्स एक्ट 1961. नोट्स में लिखो अपने वहीं के वहीं. अगर मुझे आंसर में नहीं मिला नहीं दूंगी नंबर, 0 मिलेगा. वैसे मैं चेक नहीं करती हूँ, मेरे हाथ में आएगा तो 0 मिलेगा, बता रही हूँ. सेक्शन 2 ऑफ इनकम टैक्स एक्ट 1961. हाँ जी ये तो छूट गया मुझसे. हाँ हाँ इन्हीं में है किसी में. कैसे, कंपनी भी हो सकता है, ट्रस्ट भी हो सकता है, सोसाइटी भी हो सकता है, कोऑपरेटिव सोसाइटी भी हो सकता है. ये एक इंक्लूसिव लिस्ट है. सो मैं ये बात आपको बताना चाह रही हूँ दैट दिस इज एन इंक्लूसिव लिस्ट. इंक्लूसिव लिस्ट का मतलब होता है, इंक्लूसिव लिस्ट का मतलब होता है दैट दीज आर नॉट जस्ट द पीपल हु विल बी कॉल्ड एज पर्सन, इसके अलावा भी हो सकते हैं. दो तरह की लिस्ट होती है टैक्सेस में, एक होती है एग्जॉस्टिव, एक होती है इंक्लूसिव. एग्जॉस्टिव का मतलब होता है इसके बाहर कुछ नहीं, इंक्लूसिव का मतलब होता है ये तो है ही है, और कुछ पकड़ में आएगा तो उसको भी डाल देंगे. ठीक है, सो दिस इज एन इंक्लूसिव लिस्ट. सो प्लीज अपनी बुक्स में देखिए, फर्स्ट इज इंडिविजुअल. हु इज एन इंडिविजुअल, यू मी आई वी ऑल आर इंडिविजुअल्स. ओके, माइनर की इनकम भी टैक्सेबल होती है इन सर्टेन सर्कमस्टांसेस, समझ रहे हैं, वो भी इंडिविजुअल होता है. जो लोग मर जाते हैं, पीपल हु हैव डिसीज्ड, उनकी भी इनकम टैक्सेबल होती है इन सर्कमस्टांसेस. सो वी आर टॉकिंग अबाउट इंडिविजुअल, समझ रहे हैं ना. इंडिविजुअल का मतलब और तो कुछ नहीं होता है, जो हम समझते हैं वही होता है. एनीबडी? हाँ हाँ रुकिए रुकिए रुकिए, एजीपी पे आ रहे हैं अभी. नेक्स्ट इज हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली. सो इसमें लिखिए इंडिविजुअल में साथ में ब्रैकेट में अपने लिए लिख लीजिए प्रोप्राइटरशिप फर्म. प्रोप्राइटरशिप फर्म, कभी सुना है मेरी प्रोप्राइटरशिप है? सीए, सीए सारे प्रोप्राइटरशिप चला रहे होते हैं जनरली. हाँ जीवन सर प्रोप्राइटरशिप है ना. सो प्रोप्राइटरशिप फर्म्स. हाँ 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 बोल रहे, मेरी भी है, सबकी है. कौन सा सीए जो अपनी प्रोप्राइटरशिप फर्म नहीं चला रहा है, सब चला रहा है. ठीक है, सो प्रोप्राइटरशिप फर्म का मतलब, प्रोप्राइटरशिप फर्म लगता ऐसा है दैट इट इज अ फर्म बट इट इज नॉट अ फर्म. वो मेरे ही इंडिविजुअल के बेसिस पे ही टैक्सेशन होता है क्योंकि उसका अपना खुद का कोई वजूद नहीं होता है. देयर इज नो एग्जिस्टेंस ऑफ अ प्रोप्राइटरशिप फर्म, सिर्फ कहने के लिए है. सो इफ आई फॉर्म दिशा एंड कंपनी चार्टर्ड अकाउंटेंट्स दैट इज अ प्रोप्राइटरशिप फर्म, लेकिन उसकी खुद की एग्जिस्टेंस नहीं है, वो इंडिविजुअल ही है. ठीक है, इतना कॉम्प्लेक्स आपका क्वेश्चन आएगा नहीं, लेकिन ये क्वेश्चन
पूछा जाता है जनरली बच्चों से, क्योंकि वो प्रोप्राइटरशिप उनके दिमाग में घूम रहा होता है इसकी वजह से. दैट इज व्हाई आई एम से टेलिंग कि इंडिविजुअल में प्रोप्राइटरशिप फर्म्स भी इंक्लूडेड होती हैं. नेक्स्ट इज एचओएफ. एचओएफ इज हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली. आई होप यू ऑल नो व्हाट इज एन हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली. इट इज एप्लीकेबल टू हिंदू जैन सिख्स इन इंडिया. एंड कर्ता को पार्टनर्स ऑल दिस विल कम इन फ्यूचर. देन फर्म दैट इज योर पार्टनरशिप फर्म. अकाउंट्स बना के आए हैं ना आप लोग, ठीक है. देन देयर इज समथिंग कॉल्ड लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप. This is also a partnership firm, but the liability of the partner is limited to the amount of capital they have contributed. Then company, which company? Domestic or foreign? Both. Both. सारी तरह की कंपनी आती है. We'll talk. India में Indian company is also taxable and foreign company is also taxable. How? We'll see. नहीं तो क्या होगा? फिर तो foreign company के मजे आ गए. कहेगी मैं तो कंपनी नहीं हूं, मैं कमाऊंगी और लेके चली जाऊंगी, ठीक है. Then next is Association of person and body of individual. इसको ना उल्टा कर लीजिए. पहले लिखिए body of individual, फिर लिखिए association of person. BOI and AOP. BOI and AOP. क्या है body of individuals? सोचिए नाम से समझे क्या है. बताओ. बताओ भाई. ट्रस्ट. बॉडी ऑफ इंडिविजुअल इज हम सब हैं. हाँ हम सब हैं. हम लोगों ने सोचा दिवाली आ रही है, पटाखे बेचते हैं, ठीक है, और हम साथ में आ गए और हमने एक बॉडी ऑफ इंडिविजुअल बना लिया. दैट इज वी आर टुगेदर सिटिंग डाउन ओपनिंग अ शॉप ऑफ आर ओन और पटाखे बेच रहे हैं. सो दैट इज बॉडी ऑफ इंडिविजुअल. ऐसा नहीं है कि आप बोलोगे हम तो इंडिविजुअल भी नहीं हुए, हम तो फर्म भी नहीं हुए, हम तो एचयूएफ भी नहीं हुए, हम तो कंपनी भी नहीं हुए. अगर आप ऐसा भी कर रहे हो, आपने देखा होगा कोऑपरेटिव सोसाइटी. हाँ हाँ सब वो सब आ जाएगा. कोऑपरेटिव सोसाइटीज आर आल्सो अ पार्ट ऑफ पर्सन ओनली, ठीक है. ट्रस्ट इज आल्सो अ पर्सन. पॉलिटिकल पार्टी इज आल्सो अ पर्सन इन दैट एस्पेक्ट. मत जाओ उधर, ठीक है. सो बॉडी ऑफ इंडिविजुअल इज इंडिविजुअल कमिंग टुगेदर एंड डूइंग समथिंग विच इज नॉट टेम्परेरी, विच इज नॉट परमानेंट इन नेचर. जैसे होली के समय पर किसी ने गुब्बारे ले आए, किसी ने रंग लिया है और दो लोग साथ में बैठ गए. कोई ट्रस्ट नहीं है, कोई डीड नहीं है, कुछ भी नहीं है. बस दो लोग साथ में बैठ के कुछ काम कर रहे हैं. बॉडी ऑफ इंडिविजुअल. अब अगर यही, इफ दिस ग्रुप इज नॉट कंप्राइज्ड ऑफ इंडिविजुअल बट ऑफ एनी अदर ऑफ दीज. यहाँ पे क्या है बॉडी ऑफ इंडिविजुअल में? हाँ इन्वेस्टिगेशन. क्या है बॉडी ऑफ इंडिविजुअल? हाँ ग्रुप ऑफ पीपल. क्या करते हैं वो ग्रुप ऑफ पीपल? फॉर्म अ बिजनेस, ठीक है. अब देखिए बॉडी ऑफ इंडिविजुअल में देयर वाज दिस इंडिविजुअल, मतलब इंडिविजुअल प्लस इंडिविजुअल प्लस इंडिविजुअल, ठीक है. एसोसिएशन ऑफ पर्सन में इंडिविजुअल प्लस एनी ऑफ दीज कुड बी देयर. सपोज करिए एक इंडिविजुअल थी, एक एचयूएफ थी और एक कंपनी थी, ठीक है, और वो तीनों बैठ के पटाखे बेच रहे थे. तो वो बोलेंगे हम तो बीओआई नहीं है, वी आर नॉट अ कंपनी ऑल्सो, वी आर नॉट अ फर्म ऑल्सो, सो विल नॉट पे टैक्स. नहीं बेटा, यू विल ऑल्सो पे टैक्स बिकॉज एसोसिएशन ऑफ पर्सन, एनी काइंड ऑफ पर्सन कमिंग टूगेदर. That is also AOP, हाँ, association of person, ठीक है. Then next is artificial juridical person. बताइए जी, ये क्या होता है? Local bodies, please write. हाँ जी. एक बोलिए. मैम, BOI और AOP दोनों ही temporary होती हैं. आशी मुझे समझ नहीं आ रहा. You will have to write down. श्रीपना दास, इन बॉडी ऑफ इंडिविजुअल्स only individuals have to be there, but in association of person anybody could be there. Okay, now we were talking about next is artificial juridical person. That means anything which is not falling in here. ab aapka jo bhi bach gaya sab iske andar hai. local body likhiye, local authorities. please write artificial juridical person mein local authority, temple, universities. likhiye. ha kyun nahi likh rahe ho? आर्टिफिशियल ज्यूरिडिकल पर्सन दिख रहा है यार? कहाँ लॉस्ट है हम? क्या दिक्कत आ रही है? सिपर्णा दास, वेयर इज द प्रॉब्लम विद यू? पहले तो तुम बताओ और तुम लोग दो मिनट शांति लो. इनकम टैक्स एक्ट इज ट्राइंग टू कवर एवरीबडी दैट इट कैन इन इट्स एम्बिट. ऐसे एक जाल फेंक रहा है कि जो मिल जाए सबको मैं बोलूंगा कि तुम पर्सन हो, ठीक है. तुम बोलते हो मैं इंडिविजुअल हूं. यस, यू आर अ पर्सन फॉर मी. If you are an HUF, you are also a person for me.
फर्म बना लेते हो, यू आर ऑल्सो अ पर्सन. एलएलपी बना लेते हो, यू आर ऑल्सो अ पर्सन. कंपनी बना लेते हो, यू आर ऑल्सो अ पर्सन. बॉडी ऑफ इंडिविजुअल्स बना के बैठ जाते हो या एसोसिएशन ऑफ पर्सन बना लेते हो, तुम भी पर्सन हो, तुम भी एम्बिट ऑफ इनकम टैक्स में आओगे. और अगर इसमें से कुछ छूट गया है तो कोई भी आर्टिफिशियल ज्यूरिडिकल पर्सन, तुम सब मेरे लिए पर्सन होगे. सो इट इज वाइडिंग अ वेरी, इट इज कास्टिंग अ वेरी वाइड नेट कि सबको कवर कर लेगा. और आर्टिफिशियल ज्यूरिडिकल पर्सन का एग्जाम्पल क्या क्या बताया, लोकल अथॉरिटी. नेक्स्ट एग्जाम्पल इज यूनिवर्सिटी, जैसे दिल्ली यूनिवर्सिटी. दिल्ली यूनिवर्सिटी बोलेगी मैं कुछ नहीं हूं, आर्टिफिशियल ज्यूरिडिकल पर्सन हो. और रामलल्ला डीटीज लिखिए, डीटी इज ऑल्सो एन आर्टिफिशियल ज्यूरिडिकल पर्सन. डीटीज, डी आई ई टी आई ई एस, डीटीज. सो एनीथिंग अबव अदर देन अबव इज एन आर्टिफिशियल ज्यूरिडिकल पर्सन. सिंपली सेइंग तुम जो हो, जिस फॉर्म में हो, तुम इनकम टैक्स के एम्बिट में आओगे. यू विल बिकम अ पर्सन फॉर द पर्पसेस ऑफ इनकम टैक्स एक्ट. हाँ जी बताइए. टेम्पल इज ऑल्सो देयर राइट. हाँ, एओपी दोनों टेम्पररी. यस, बीओआई एंड एओपी आर बेसिकली ऑफ अ टेम्पररी नेचर, क्योंकि ये डिसॉल्व हो जाती है आफ्टर अ पीरियड ऑफ टाइम. जनरली इसमें कुछ भी फिक्स नहीं होता है आशी, लेकिन आप एक सब्सटैंशियल परसेंटेज से कह सकते हैं कि टेम्पररी नेचर होती है डीटीज. अरे तुम्हारे राम, मेरे रामलला. सो डीटीज आर बेसिकली गॉड्स. ठीक है, तिरुपति, तिरुपति बालाजी कोई गया है, सुना है तिरुपति बालाजी, तिरुपति बालाजी. और कहा बन रहा है अयोध्या में राम मंदिर. तो ये सब भी तो आर्टिफिशियल ज्यूरिडिकल पर्सन है. तिरुपति बालाजी के पास चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशंस, ऑडिट ऑफ चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशंस क्या आता है तिरुपति बालाजी के पास, गोल्ड ही गोल्ड, भर भर के गोल्ड. तो क्या उसका गोल्ड एग्जेम्प्ट? बहुत बढ़िया. फिर अगर मेरे पास काला है तो मैं क्या करूंगी, एक सॉरी काला है, इफ आई हैव सम मनी विच इज नॉट डिक्लेयर्ड अंडर द इनकम टैक्स एक्ट, इट बिकम्स ब्लैक मनी. सो ब्लैक मनी और व्हाइट मनी, व्हाइट कलर का मनी और ब्लैक कलर का मनी नहीं होता है. एवरी मनी दैट यू हैव डिस्क्लोज टू इनकम टैक्स एक्ट एंड यू हैव पेड योर ड्यू टैक्स लाइबिलिटी ऑन इट इज व्हाइट मनी. एंड इफ यू हैव नॉट डिस्क्लोज योर इनकम टू इनकम टैक्स एक्ट एंड यू हैव नॉट पेड टैक्सेज ऑन इट, इट बिकम्स योर ब्लैक मनी. फॉर एग्जाम्पल, आई एम अ चार्टर्ड अकाउंटेंट, आई फाइल इनकम टैक्स रिटर्न. सो लेट सपोज आई टेक 10,000 पर रिटर्न. If I get that amount in my bank account, मेरे को काव्या आई and काव्या said, please file my income tax return. So I said कि अच्छा ठीक है, मुझे पैसे दे दो, I'll file your income tax return. She gave me cash. मैंने cash का कोई record नहीं बनाया, कुछ नहीं किया. वो cash मैंने अपने पास रखा, उससे खर्च किया, कहानी खत्म. So that is that amount of income that I earned from काव्या, but I did not disclose to the income tax act. I did not pay tax, due tax on it. So that was my black money. ठीक है, तो फिर अगर मैं अगर ऐसा करूंगी तो मैं टेम्पल में जाके क्या करूंगी, जो मैंने ये सीएसए कर करके करोड़ों की वेल्थ जनरेट कर ली है, मैं उससे गोल्ड खरीदूंगी, जाके टेम्पल को डोनेट कर दूंगी 500 करोड़ का गोल्ड. टेम्पल तो एग्जेम्प्ट है. फिर टेम्पल को बोलूंगी 50 करोड़ तू रख, 450 करोड़ मेरे को दे दे, कहानी खत्म. हो गया ना काले से सफेद. तो ये सब नहीं हो सकता. दैट इज वाई आर्टिफिशियल ज्यूरिडिकल पर्सन, एनीबडी हु इज नॉट कवर्ड अबव विल ऑल्सो बी कवर्ड अंडर द एम्बिट ऑफ पर्सन. तो ये हो गया सबसे पहले पर्सन क्या होता है. कोई प्रॉब्लम यहां तक? ब्लैक मनी इज कैश इन एवरी केस. नहीं कोमल, नॉट कैश इन एवरी केस. विल टॉक अबाउट दिस. मैं आपको समझाऊंगी इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज कैश क्रेडिट सेक्शन 68 टू सेक्शन 69, देन यू विल अंडरस्टैंड दिस बेटर. टेम्पल और डीटीज एक ही हुआ ना? काइंड ऑफ मत जाओ यार. मैम. हाँ जी वंशिका, प्लीज बीओआई और एओपी एक और बता दो. अच्छा बताती हूँ. तो देखिए BOI और AOP क्या होता है, या तो हम कोई either we form permanent association such as company बना ली, such as partnership firm बना लिया, such as proprietorship firm बना लिया, और we just come together, two friends coming together कि यार खर्चे बढ़ गए यूपीएससी के, दिवाली आ रही है, पटाखे बेच लेते हैं. ठीक है, एक पटाखे बेच लेगा और एक साथ में बोलेगा बुक्स को जलाने के लिए भी हमारे पास कुछ सामान है. ठीक है, सो वी आर टू पीपल, मिस्टर एक्स एंड मिस्टर वाई, who came together, एक we opened a shop, XY पटाका shop, and we sold the पटाका, and we made a profit of let's say 1 lakh rupees. So we say that हम तो covered ही नहीं है. We are not a company, we are not a HUF, we are not a partnership firm, we do not have an LLP, neither we are we individuals. So we are not liable to tax. This is called as body of individual. इसका नाम दे दिया है हमने, बॉडी ऑफ इंडिविजुअल.
ठीक है, अब अगर यहीं पर ये मिस्टर एक्स और मिस्टर वाई की जगह मिस्टर एक्स प्लस मिस्टर वाई का एचयूएफ होता, तो ये कहता आई कैन नॉट बी अ बॉडी ऑफ इंडिविजुअल, बिकॉज बॉडी ऑफ इंडिविजुअल मीन्स टू और मोर इंडिविजुअल्स कमिंग टुगेदर, वी आर नॉट टू और मोर इंडिविजुअल, वी आर अ इंडिविजुअल एंड एन एचयूएफ कमिंग टुगेदर, सो दिस इज कॉल्ड एज एसोसिएशन ऑफ पर्सन. ठीक है, आई होप पंचिका दिस इज क्लियर नाउ, इससे ज्यादा समझने की जरूरत ही नहीं है, कहीं आएगा ही नहीं आपके पूरे अंदर. हाँ जी, कन्वर्ट ब्लैक मनी टू वाइट. नमन जैन, दिस इज नॉट अ क्लास टू टेल यू हाउ टू कन्वर्ट ब्लैक टू वाइट, उसका पैसा लगता है, ठीक है, करा दूंगी चाहिए तो, मैंने ऐसा बोला नहीं है. आनंद सिंह, बट मैम दैट कैन हैपन इन एनी रिलीजियस बॉडी. हाँ जी हाँ जी, सब कुछ है, ऐसा ही चलता है आनंद सिंह, दैट इज वाई. यार ये तो अब तुम मुझसे बिल्कुल सब्जेक्टिव बातें कर रहे हो, हम इनकम टैक्स हम पेपर पास करने की कोशिश कर रहे हैं. आनंद सिंह, आई हैव अ लॉट ऑफ व्यूज व्हाट यू आर सेइंग अबाउट. ठीक है, सो दिस इज पर्सन, समझ आया पहली डेफिनेशन क्लियर, एक बार दोबारा देख लो यार, फिर एसएससी पे चलते हैं. तुम बताओ पार्टनरशिप फर्म और कंपनी में क्या डिफरेंस होता है. कोई बात नहीं, हो जाता है, कभी कभी मैं भी भूल जाती हूँ कि एसएससी और पर्सन क्या था. आज सुबह तक तो मुझे ये याद नहीं आ रहा था इनकम टैक्स एक्ट क्या था, फिर मुझे याद आया कि तुम लोगों को पढ़ाने जाना है तो पढ़ लेते हैं. ठीक है, चले आगे, तो समझ आ गया ये है पर्सन. अब नाउ राइट अ लाइन पर्सन के साथ में ही लिखिए, पर्सन और एसएससी आपके देयर इज स्पेस. आशी, इंडिविजुअल, एचयूएफ, फर्म, एलएलपी, कंपनी, एओपी, बीओआई, आर्टिफिशियल जुरिडिकल पर्सन, ओके, लोकल बॉडी एंड एजीपी, एजेपी है कोमल, दिस इज आर्टिफिशियल जुरिडिकल पर्सन, लोकल बॉडी इज अ पार्ट ऑफ आर्टिफिशियल जुरिडिकल पर्सन, ओके. ठीक है, एक लाइन लिखिए, एन एसएससी इज ऑलवेज अ पर्सन, एन एस एस सी ए डबल एस ई डबल एस डबल ई, एन एस एस सी इज ऑलवेज अ पर्सन, एन एस एस सी इज ऑलवेज अ पर्सन, बट अ पर्सन इज नॉट ऑलवेज एन असेसी. ये लाइन लिख लीजिए, एन असेसी इज ऑलवेज अ पर्सन, बट अ पर्सन इज नॉट ऑलवेज एन असेसी. ठीक है, विल डिस्कस अबाउट दिस इन नेक्स्ट 5 मिनट्स एंड सुजल साहब बताएंगे, ठीक है, कि क्यों है. सो नेक्स्ट द डेफिनेशन इज एसएससी. सो वी अंडरस्टूड दैट इनकम टैक्स एक्ट इज ट्राइंग टू थ्रो और कास्ट अ वेरी वाइड नेट टू कवर एवरी पर्सन इन एनी फॉर्म व्हाटसोएवर इन एम्बिट ऑफ अंडर द एम्बिट ऑफ इनकम टैक्स एक्ट, बट ऑन हुम दिस इनकम टैक्स एक्ट इज एप्लीकेबल, इट इज एप्लीकेबल ऑन एसएससी, हु इज लाइबल टू पे टैक्स. Assessee is the one who is liable to pay tax. We'll always talk about assessee, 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 assessee in Income Tax Act. Now let's understand what is, who is an assessee. Dekhi apni, please in your books, please see. Assessee. Yahan pe hum. Person humne samajh liya hai. Ab person is a very wide thing. However, assessee is here. This is person, this is assessee. Don't draw. This is person, this is assessee. So we are trying to understand who all are assessees. Dekhi apne book mein. An assessee is means a person. पढ़ रहे हैं? Please first line देखिए ध्यान से. हम tax पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, law पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं. सिर्फ यहां तक I'll teach you how to read law. उसके बाद से I'll give you summaries कि ये है. समझ जाओ तो समझ जाओ, नहीं समझ जाओ तो कोई बात नहीं, रट्टा मारो. ठीक है, पढ़ो. An assessee means a person. Person का मतलब ऊपर वाले जितने भी forms हैं, वो सब कवर हो रहे हैं. So assessee is an individual, is an HUF, is a फर्म, एल एल पी, कंपनी, एओपी, बीओआई, एजेपी, इफ देखो नीचे हु इज लाइबल टू पे एनी टैक्स. इफ आई एम एन इंडिविजुअल एंड आई एम नॉट लाइबल टू पे एनी टैक्स, देन आई एम नॉट एन एसएससी. ठीक है, सो इफ आई एम अ 5 ईयर ओल्ड किड विद नो इनकम,
I am an individual. I am an individual, but I'm not an assessee for income tax purposes. Okay. Next, padhiye. Who's liable to pay any other sum of money under this act? For example, interest, penalty, etc. So, dekhe jo aapke first two provisions hai, I do not have the soft copy right now. Next class, I'll have the soft copy. So, the first two provisions, Hanji? Tax ki. Soft copy hai tumhare paas. Nahi, iski. Wo to mere paas bhi hai. To, jo aapke first two points hai assessee mein. Please always remember, assessee means a person. Ye baat yaad rakhega, assessee is always a person. Who? First mein kya hai? Who is either liable to, who is liable to either pay tax or to pay any other sum under Income Tax Act. Yehi baat likhi hui hai. If I simplify it. Padho, dekho, dhyan se dekho. First and second line ko dhyan se dekho. First is who is liable to pay any tax or who is liable to pay any other sum of money under this act. So simple si baat hai, any person who is liable to pay tax or any other sum in the form of, aapko pata hai, agar aap income tax late pay kare, to there is interest under section 234 ABC. Nahi samajh sakte, koi baat nahi, yaad karne ki zarurat. Lekin interest lagta hai. Suna hoga, if your father is earning, ki advance tax time pe pay karna hai. Nahi pay kiya, to interest pay karna padega. If you do not file the income tax return by 31st of July, if you are an individual, kitni penalty hai? जीवन सर कितनी पेनल्टी है रिटर्न ना फाइल करने की पांच है कि दस है पांच ठीक है सो देयर इज अ पेनल्टी आल्सो ठीक है सो दिस इज आल्सो पेबल अंडर द इनकम टैक्स एक्ट सो इफ आई एम अ कंपनी इफ आई एम अ माइनर चाइल्ड कौन सा फेमस है यार आजकल हाँ दिनचैक पूजा वैसे तो वो माइनर चाइल्ड नहीं है पता है तुम लोगों को क्या कर रहे हो अपने जीवन में नहीं पता ढिंचैक पूजा कौन है हा? नहीं पता है किस किस को नहीं पता तुम्हारा जीवन बचा हुआ है अच्छी बात है बचा के रखो मत देखो उसको ठीक है सो इफ देयर इज अ माइनर लेट्स से यू नो सम किड हु इज वर्किंग इन अ मूवी वो मुन्नी कौन सी वाली बदनाम वाली नहीं कौन सी वाली हाँ पाकिस्तान से आई थी कौन सी मूवी में थी बजरंगी भाईजान वाली हाँ उसका नाम मत लीजिए आर्य तिवारी किसका नाम नहीं लेना है दिनचर्या पूजा से भाई साहब भाग मत जाना क्लास से ठीक है सो मुन्नी इज आल्सो अर्निंग मनी फ्रॉम मूवीज ओके शी इज अ माइनर शी इज एन इंडिविजुअल शी इज लायबल टू पे टैक्स हाउएवर द किड सिटिंग इन योर हाउस मे बी इज नॉट अर्निंग एनी इनकम सो इज नॉट लायबल टू पे एनी टैक्स अंडर द इनकम टैक्स एक्ट सो हाउएवर ही इज अ पर्सन बट ही इज नॉट अ असेसी समझ पाए सो दिस इज द फर्स्ट क्राइटेरिया आगे देखते हैं इन रिस्पेक्ट ऑफ होम Any proceeding under this act has been taken for the assessment of the income. That means any proceeding under Income Tax Act is going on. The third criteria is proceeding under Income Tax Act is going on. ठीक है? इससे I have to tell you two more words. ठीक है? ये अभी आपके next में आएगा. बताइए when does the financial year starts in India? So the financial year we are in, हाँ investigation कब start हुआ है हमारा financial year? आगे, आगे 2024 हाँ ठीक है first April 2024 and this will get over by आगे 2025 he's like बिल्कुल स्वैग में बोलूंगा मेरा नाम है इन्वेस्टिगेशन सो देयर इज वी आर अर्निंग इनकम ओके सो इफ आई एम टीचिंग आई एम अर्निंग सम इनकम इन दिस ईयर ओके बट आई विल बी पेइंग टैक्स और माय इनकम टैक्स रिटर्न वुड बी फाइल्ड बाय व्हेन 31st July 2025 ज्यादा मत समझना अभी प्रीवियस ईयर असेसमेंट ईयर हम समझेंगे ठीक है तो ये जो इनकम मैं इस ईयर में अर्न करती हूँ द इनकम दैट आई हैव बीन अर्निंग इन दिस ईयर विल बी असेस्ड और विल बी कंप्यूटेड असेस्ड का मतलब क्या होता है कंप्यूटेशन विल बी असेस्ड फॉर द पर्पसेस ऑफ इनकम टैक्स इन द नेक्स्ट ईयर बिकॉज मैं यहां पर जाके अपनी फाइनल लाइबिलिटी को पे ऑफ कर रही हूँ तब आप अपनी बुक्स में देखिए
जो डेफिनेशन लिखी हुई है, इन रिस्पेक्ट ऑफ हुम एनी प्रोसीडिंग अंडर दिस एक्ट हैज बीन टेकन फॉर द असेसमेंट ऑफ हिज इनकम, दैट मींस द कॉम्प्यूटेशन ऑफ इनकम इज गोइंग ऑन. इसका एक एग्जाम्पल मैं आपको बताती हूँ. सपोज करिए कि मेरी इनकम 1 लाख रुपीज थी. माई इनकम एज एन इंडिविजुअल वॉज 1 लाख रुपीज. ओके, बट हाउ एवर आई वॉज अ गार्डियन, लीगल गार्डियन फॉर समबडी हु वॉज अर्निंग 1 करोड़ रुपीज. सो इवन दो आई वॉज नॉट लाइबल टू पे एनी टैक्स एंड आई वुड, बट आई एम लाइबल टू डिपॉजिट दैट इनकम टैक्स रिटर्न इन बिहाफ ऑन बिहाफ ऑफ दैट पर्सन जिसके मैं लीगल गार्डियन हूँ. एंड इफ आई डू नॉट डू दैट देन आई बिकम एन असेसी इन डिफॉल्ट, आएगा आगे तो मेरे अगेंस्ट भी प्रोसीडिंग चलती है. सिंपल भाषा में, अगर आपके अगेंस्ट कोई प्रोसीडिंग चल रही है इनकम टैक्स एक्ट के अंदर, तो यू आर ऑल्सो एन असेसी फॉर द पर्पजेज ऑफ इनकम टैक्स एक्ट. ठीक है, नेक्स्ट देखिए, इन रिस्पेक्ट ऑफ हुम एनी प्रोसीडिंग अंडर दिस एक्ट हैज बीन टेकन फॉर द अमाउंट ऑफ रिफंड ड्यू टू हिम और टू सच अदर पर्सन. सिंपल सी बात, रिफंड के लिए कोई असेसमेंट चल रही है, हाईलाइट करिए फर्स्ट वर्ड आपके उसमें, हाईलाइट करिए टैक्स. असेसी की डेफिनेशन दी हुई है, असेसी की डेफिनेशन में प्लीज हाईलाइट पर्सन फर्स्ट, प्लीज हाईलाइट पर्सन. हाईलाइटर नहीं लाते हो, कल से हाईलाइटर लेके आना. ठीक है, पर्सन. सेकेंड हाईलाइट करिए फर्स्ट लाइन में टैक्स. थर्ड लाइन में हाईलाइट करिए अदर सम ऑफ मनी. उसके नेक्स्ट लाइन में हाईलाइट करिए प्रोसीडिंग. उसके नेक्स्ट लाइन में हाईलाइट करिए प्रोसीडिंग एंड देन रिफंड, रिफंड एंड प्रोसीडिंग बोथ. देन उसके नेक्स्ट में करिए डीम टू बी एन असेसी, डीम्ड टू बी एन असेसी, दिख रहा है, डीम टू बी एन असेसी. एंड द नेक्स्ट इज डीम्ड टू बी एन असेसी इन डिफॉल्ट. बस ये लास्ट डेफिनेशन है जो हमारा थोड़ा सा वक्त ले रही है, उसके बाद नहीं लेगी. अगेन फॉर एवरीबडी हु इज न्यू टू इनकम टैक्स एक्ट, सो हाँ जी इधर देख लो, कोई बात नहीं मैं समझा दूंगी जहां पे भी फंस रहे हो. सो आई एम टॉकिंग अबाउट हु इज एन असेसी फॉर द पर्पजेज ऑफ इनकम टैक्स एक्ट, बिकॉज दिस इज द पर्सन वी विल बी टॉकिंग अबाउट इन आर ऑल द इनकम टैक्स लेक्चर्स. सो इट इज अ पर्सन हु इज फर्स्ट लाइबल टू पे ईदर टैक्स और एनी, अरे बोलो यार याद कैसे होगा, मैं पढ़ा दूंगी एक मिनट में, तुम लोगों को याद कैसे होगा अगर बार बार चिल्ला चिल्ला के बोलोगे नहीं तो. अभी तो शुरुआत है. अदर सम अंडर इनकम टैक्स एक्ट, सो दिस इज द फर्स्ट क्राइटेरिया. सेकेंड, इफ एनी प्रोसीडिंग इज गोइंग ऑन, प्रोसीडिंग गोइंग ऑन अंडर इनकम टैक्स एक्ट और अ प्रोसीडिंग इज ऑल्सो अगेन गोइंग ऑन फॉर द पर्पजेज ऑफ रिफंड. यहाँ पे फॉर द पर्पजेज ऑफ टैक्स कलेक्शन होता है बेसिकली. ठीक है, देन नेक्स्ट इज डीम्ड टू बी एन असेसी और फिर नेक्स्ट क्या है, असेसी इन डिफॉल्ट. सो ये क्राइटेरियाज है. अगर आप डेफिनेशन को ऐसे याद करोगे तो आपको असेसी याद हो जाएगा. दो मिनट और लीजिए. प्रोसीडिंग का मतलब होता है कार्यवाही. ललित कुमार, जैसे कोर्ट में कार्यवाही चलती है वैसे ही इनकम टैक्स में भी कार्यवाही चलती है आपके अगेंस्ट, जेल फाइन पेनल्टी सब है, छापा मारा जाता है, बेड बेड खोले जाते हैं, तकिए खोले जाते हैं, सब कुछ किया जाता है, सर्च एंड सीजर. प्रोसीडिंग का एग्जाम्पल, सबसे पहला एग्जाम्पल स्क्रूटनी असेसमेंट, उसमें प्रोसीडिंग चल रही है आपके लिए, आपका रिफंड इज ऑल्सो अ प्रोसीडिंग. मत समझने की कोशिश करो, क्यों दिमाग लगा रहे हो तुम, बिल्कुल बहुत बेसिक में घुसने की कोशिश कर रहे हो, मत समझो. प्रोसीडिंग मीन्स कार्यवाही, सिंपल. सो अ पर्सन हु इज ईदर लाइबल टू पे टैक्स और लाइबल टू पे एनी अदर सम अंडर इनकम टैक्स एक्ट, जिसके बिहाफ पे कोई प्रोसीडिंग चल रही है, दैट मीन्स सम असेसमेंट इज गोइंग ऑन अंडर इनकम टैक्स एक्ट, ईदर फॉर द कलेक्शन ऑफ टैक्स और फॉर द पेमेंट ऑफ रिफंड. ठीक है, और इफ द असेसी इज अ डीम टू बी एन असेसी और असेसी इन डिफॉल्ट. अब डीम टू बी असेसी का मतलब क्या होता है, अगेन वही बात, आई वॉज अर्निंग 1 लाख रुपीज इनकम, आई एम नॉट लाइबल टू पे टैक्स, आई एम अ पर्सन. मैं एग्जाम्पल दे रही हूँ यहां पर इसके लिए, डीम टू बी एन असेसी. सो दिशा इज एन इंडिविजुअल, ओके,
एन इंडिविजुअल इज अ पार्ट ऑफ पर्सन, ओके, बट माई इनकम इज 1 लाख रुपीज, आई एम नॉट लाइबल टू पे एनी टैक्स अंडर इनकम टैक्स एक्ट, सो आई विल नॉट बी एन एसएससी. सिंपल सी चीज, यहां तक समझ आया तुम्हें? कोई प्रॉब्लम आजी? किसी को ये बात नहीं समझ आ रही हो? हाँ जी रुचि साहू, ही विल भी आगे आएगा ये सब, माइनर की लाइबिलिटी सब आएगा. ठीक है, तो कहाँ पे हम व्यवसाय क्या बता रही थी मैं आपको? हाँ, सो दिशा शी इज 30 years old एंड शी इज हैविंग अ इनकम ऑफ 1 लाख रुपीज. ठीक है, शी इज एन इंडिविजुअल, दैट मीन्स शी इज अ पर्सन. ओके, सो नाउ वी विल चेक वेदर इफ शी इज एन असेसी. ओके, सो वी वेंट टू द डेफिनेशन ऑफ इनकम टैक्स एक्ट असेसी. We realize that she is not. First, we will ask either if she is liable to pay tax. लेकिन तुम्हें लगता है कि जो 1 लाख रुपए कमाता है वो कोई tax देता है? इतना तो तुम्हें पता होगा कि कोई tax नहीं होता उसके ऊपर. So there is no tax payment. और इन सब चीजों में भी वो इन चारों में भी कहीं fall नहीं कर रही थी. So she is not an assessee. नहीं थी वो assessee. ठीक है. However, Disha was a legal guardian of a suppose minor. मेरी minor थी मुन्नी. ठीक है, मेरी मानी नहीं, मतलब मैं उसकी लीगल गार्जियन थी. एंड मुन्नी इज अर्निंग 5 करोड़ रुपीज. ठीक है, सो हियर आई एम अ डीम्ड असेसी, क्योंकि मुझे उसके बिहाफ पर इनकम टैक्स रिटर्न्स को करवाना है. माइनर थोड़ी जाएगी. ठीक है, इफ समबडी इज डिसीज्ड एंड सम अनदर पर्सन लीगल हियर जो होते हैं उनके, दे आर डिपॉजिटिंग इनकम टैक्स रिटर्न ऑन द बिहाफ ऑफ दैट डिसीज्ड पर्सन, सो दे आर ऑल्सो डीम्ड टू बी एन असेसी. समझ आया? असेसी थे नहीं, they were not assessee because by the virtue of my own income I was not liable to pay tax in India. However, I was deemed to be an assessee. Why? Because I had to comply with the provisions of Income Tax Act for on behalf of Munni. ठीक है. Next is assessee in default. इसमें क्या होता है? अगर आप एक चीज होती है TDS, सुना है आपने TDS? बताओ किस किस का कटा है TDS? कहाँ कटा? Interest income मिलती है आपको? हाँ, बैंक में सेविंग्स होंगी, सबको होंगी. इंटरेस्ट पे देयर इज अ टीडीएस डिडक्शन बाय द बैंक. ठीक है, अब अगर सपोज करिए मैंने कोई प्रॉपर्टी खरीदी थी, इफ आई, चलो प्रॉपर्टी भी छोड़ो, बस ऐसा समझो कि अगर एक पर्सन है, व्हाट इज टीडीएस इन सिंपल लैंग्वेज? हाँ ठीक है शिवा, अगर ए है और बी है एंड ए बी ने ए को सर्विसेज दी एंड ए पेड बी, ये हैड टू पे पे बी रुपीज 10 लाख, ऐसा ही होता है. ठीक है, लेकिन यहां पर ये 10 लाख रुपए देने से पहले इनकम टैक्स एक्ट सेज दैट यू हैव टू डिडक्ट सम टैक्स एट सोर्स, दैट मींस सपोज करिए 10% टैक्स डिडक्शन एट सोर्स. सोर्स इज मिस्टर ए, सो ही विल डिडक्ट टैक्स हियर ओनली एट द रेट ऑफ 10%. व्हाट इज 10% ऑफ 10 लाख? 1 लाख रुपीज. सो ये 1 लाख रुपीज डिडक्ट कर देगा एंड बैलेंस 9 लाख विल बी पेड टू बी. ठीक है, एंड दिस 1 लाख विल बी डिपॉजिटेड टू द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ऑन बिहाफ ऑफ बी. देखो क्या होता है, दिस प्रोविजन, वाई इज दिस प्रोविजन देयर? यू आर पेइंग मी सम मनी, आई एम गेटिंग 10 लाख रुपीज सपोज से फ्रॉम रैंकर्स एंड आई एम नॉट शोइंग दैट इन माई इनकम टैक्स रिटर्न, हाउ विल समबडी गेट टू नो? एक तो है कि आई शुड बी ऑनेस्ट एनफ दैट आई रिटर्न माई इनकम इन माई आई टी आर एंड आई पे टैक्सेस. अनदर वे ऑफ कैचिंग पीपल इज दैट द पर्सन हु इज पेइंग, इफ आर एस सर इज पेइंग मी, सो ही इज लाइबल टू डिडक्ट टैक्स ऑन माई बिहाफ. ओके, सो वंस ही डिडक्ट टैक्स ऑफ रुपीज 1 लाख एंड डिपॉजिट दैट ऑन माई बिहाफ विद द इनकम टैक्स डिपार्टमेंट, तो चाहे मैं अपनी बुक्स में दिखा रही हूँ, इनकम टैक्स को पता है 1 लाख का टैक्स डिपॉजिट कराया है किसी और ने उनके बिहाफ पे. That means she must be having some income. So this is how income evasion or tax evasion is being prevented. तो इसलिए TDS के provisions थे. अगर आप यहाँ पर TDS नहीं काटे हो, if you did not deduct the TDS when you were liable to deduct the TDS, then you will become an assessee in default. ठीक है? आगे लिख लीजिए assessee in deemed to be assessee in default के आगे लिख लीजिए. For example, हाँ? नहीं. तो वो TDS जो 1 लाख रुपीज जो उसने नहीं deposit किया, टीडीएस नहीं काटा, उसके लिए वो लायबल हो जाएगा. पहले मुझ पे प्रोसीडिंग्स चलेंगी, मुझसे नहीं मिलेगा तो उसको पकड़ लेंगे. ठीक है, लिखिए फेलियर टू कंप्लाई विद टीडीएस प्रोविजंस. फॉर एग्जांपल इन केस ऑफ फेलियर टू कंप्लाई विद टीडीएस प्रोविजंस. हाँ, मैं ब्रेक में समझाती हूँ नौशीन. ठीक है, समझ आया?
डीम्ड एसएससी में एग्जाम्पल लिखिए जो उससे ऊपर था, डीम्ड एसएससी इसमें एग्जाम्पल लिखिए, लीगल रिप्रेजेंटेटिव ऑफ डिसीज्ड, लीगल लीगल रिप्रेजेंटेटिव डिसीज्ड, DECEASED, डिसीज्ड का मतलब समझते हैं डेड, ठीक है। और दूसरा एग्जाम्पल लिखिए, लीगल गार्जियन ऑन बिहाफ ऑफ माइनर, लीगल गार्जियन ऑन बिहाफ ऑफ माइनर एटसेट्रा। मैम प्लीज रिपीट द फर्स्ट एग्जाम्पल। लीगल रिप्रेजेंटेटिव ऑफ डिसीज्ड, लीगल रिप्रेजेंटेटिव ऑफ डिसीज्ड, सेकेंड इज लीगल गार्जियन ऑफ, लीगल गार्जियन ऑफ माइनर एटसेट्रा। अब है ब्रेक 5 मिनट का, ब्रेक में मैं रिवाइज कराऊंगी, जिसको जाना है वो चले जाओ, जिसको ब्रेक एंजॉय करना है वो कर लो, ठीक है, मर्जी है, ठीक है, ओके, बिकॉज मैं बहुत स्लो चली हूं यहां तक, मैंने तो ऐसा बोला नहीं, मैं तो बोल रही हूँ ब्रेक है 5 मिनट का, तुमने पढ़ा ना ध्यान से तो तुम्हें रिविजन की क्या जरूरत है। अच्छा चलो ठीक है, 3 मिनट का ब्रेक, 2 मिनट रिविजन, ठीक है, लेट्स टॉक लेट्स टॉक। क्या होता है, ऐसा नहीं होता कि कहीं पे भी डबल टैक्सेशन हो रहा होता है, अमन बिल्कुल बकवास की डिस्कशन चल रही है, तुमको सब कुछ जानना है, हाँ ठीक है, अरे रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, क्या हो गया, एक्स ऑफ एच यू एफ, एक्स ऑफ एग्जाम्पल ऑफ एच यू एफ, एस के अग्रवाल एंड सन्स एच यू एफ, तुम क्या हो, हर्षित कॉल एंड सन्स एच यू एफ, ऐसे एच यू एफ बन जाता है, ठीक है। हर्षित कॉल स्पेल, किसको स्पेल करना है, डिसेस्ट क्या लिखा है, शराफत अली, डिसीज्ड, अरे डिसीज्ड मर गया जो, डिसीज्ड, ठीक है। हाँ जी सपोज करिए आप दिश, आप क्या नाम है आपका, हाँ दूसरा सूजल, अच्छा तभी ऐसे क्वेश्चन आया, सारे सूजल एक जैसे, 10 लाख रुपए तुमने मुझसे कमाए और मुझे तुम्हारा तुम्हारा टैक्स बनता था टोटल 2 लाख रुपए, ठीक है, तुम्हारे 10 लाख पे तुम्हारी टैक्स लाइबिलिटी बनेगी 2 लाख। मैंने जब तुम्हें पैसे दिए तो मुझे बोला था 10% डिडक्ट करना है, मतलब मुझे 1 लाख रुपए डिडक्ट कर लेना चाहिए था, तो इन रियल लाइफ होना ये चाहिए था कि मैं 1 लाख रुपए डिडक्ट करके तुम्हें 9 लाख रुपए देती, हाँ हाँ आ जाओ ना सर, मैं 9 लाख रुपए देती और तुम 9 लाख रुपए अपनी इनकम टैक्स रिटर्न में दिखाते 10 लाख रुपए। हाँ जी सर, जी लो जी लो जी लो, जीवन जी लो, जाओ जी लो 5 मिनट के लिए जाओ, हाँ आ गया समझ में, ठीक है, तो होना क्या चाहिए था और क्या हुआ। हाँ जी वोडाफोन का केस जुडिशियल डिसीजन है, और केसेस में तुम्हें बताने लगू, चेन्नई प्रॉपर्टी इन्वेस्टमेंट्स प्राइवेट लिमिटेड का केस की कौन सी इनकम कैसे टैक्स की जाएगी, केस ही केस है, इंडिया तो केस से भरा हुआ है, एक टैक्समैन करके वेबसाइट है, जब हम इनकम टैक्स एक्ट किसी के लिए कैलकुलेट करते हैं तो हम पूरे दिन यही पढ़ते रहते हैं। हाँ जी
आएगा ना. हाँ यू शुड ठीक है. हाँ जी देखिए आप 5 मिनट का ब्रेक दे दिया है, आप पूरा 1:45 तक आप ग्रिल होंगे ठीक है. हाँ कुछ कह रहे हो, लगता है इसमें सिर्फ बोलने का ऑप्शन है, सुनने का ऑप्शन चला गया है ठीक है. थोड़ी देर के लिए इस रूट की सारी लाइनें व्यस्त है, कृपया थोड़ी देर बाद डायल करें ठीक है. सो वीवर एन इनकम टैक्स एक्ट, वीवर रिवाइजिंग कि इनकम टैक्स एक्ट इज एप्लीकेबल ऑन होम. फॉर दैट वी हैड टू अंडरस्टैंड हु इज अ पर्सन. एज पर इनकम टैक्स एक्ट, पर्सन इज एवरीबडी इंडिविजुअल. आगे हु इज अ पर्सन, पहले क्या बोलेंगे. सेक्शन 2 ऑफ इनकम टैक्स एक्ट 1961 डिफाइन्स पर्सन एज. हाँ जी पीछे से स्टार्ट हो जाओ. पर्सन फर्स्ट. हाँ इंडिविजुअल क्या रह गया, जुरिडिकल पर्सन और कंपनी और, अरे वो तो हो गया, एलएलपी रह गया, एलएलपी रह गया, एचएएफ भी हो गया. किसने बोला लोकल बॉडी. लोकल बॉडी इज अ पार्ट ऑफ आर्टिफिशियल जुरिडिकल पर्सन. टेम्पल इज अ पार्ट ऑफ आर्टिफिशियल जुरिडिकल पर्सन. दिल्ली यूनिवर्सिटी इज अ पार्ट ऑफ आर्टिफिशियल जुरिडिकल पर्सन. नाउ वी कम टू द डेफिनेशन ऑफ एसएससी. हाँ जी 45. हाँ अमन गर्ग, 4 बार मुंह खोलो, 10 बार खोलो, 45 बार खोल लो, लेकिन ऐसे ही चलेगा ये. अरे टीडीएस सुजाता आप मुझे व्हाट्सएप करना. कोमल टीडीएस और टीसीएस जानने की तुमको जरूरत नहीं है, भूल जाओ. ऐसे तो मैं तुमको इनकम टैक्स पढ़ाते पढ़ाते पूरा सीए करा दूंगी ठीक है, भूल जाओ ठीक है. नेक्स्ट कहां थे हम, एसएससी. सो एसएससी एज पर सेक्शन 2 ऑफ इनकम टैक्स एक्ट 1961, दिस इज नॉट फॉर मी टू रिमेंबर, दिस इज फॉर यू टू रिमेंबर. देन हु इज एन एसएससी, अ पर्सन हु इज लायबल टू पे टैक्स और इज लायबल टू पे एनी अदर सम, फॉर एग्जाम्पल इंटरेस्ट और पेनल्टी अंडर इनकम टैक्स एक्ट 1961. देन प्रोसीडिंग्स, इफ एनी प्रोसीडिंग इज गोइंग ऑन अगेंस्ट अ पर्सन फॉर ईदर टैक्स लाइबिलिटी और टू गिव एम रिफंड, ही इज ऑल्सो एन एसएससी फॉर द पर्पज ऑफ इनकम टैक्स एक्ट. एंड द लास्ट वन इज इफ हु इज डीम्ड टू बी एन एसएससी, फॉर एग्जाम्पल लीगल रिप्रेजेंटेटिव ऑफ डिसीज्ड, लीगल गार्जियन ऑफ माइनर, और इफ ही इज एन एसएससी इन डिफॉल्ट, डीम्ड एसएससी इन डिफॉल्ट. फॉर एग्जाम्पल इफ यू फेल टू कंप्लाई विद द प्रोविजन ऑफ टीडीएस, देन यू आर द एसएससी इन डिफॉल्ट. इफ द मनी कैन नॉट बी रिकवर्ड फ्रॉम द पर्सन हु इज लायबल टू पे टैक्स, यू विल बिकम द न्यू एसएससी, यू विल बिकम द बलि का बकरा ठीक है. एसएससी इन डिफॉल्ट इज बलि का बकरा, समझ रहे हो. किसी को नहीं मिला तो, अगर आप टैक्स किसी से रिकवर नहीं कर पाए तो, जिसने जिसकी लाइबिलिटी थी टीडीएस डिडक्ट करने की, अब वो देगा पैसा ठीक है. सो दीज वर द टू मेजर डेफिनेशंस. चलिए अब आगे चलते हैं, वहीं पे वापस आ गए अब हम. चलिए जी, इनकम टैक्स इज बेसिकली लिवाइंग टैक्स ऑन इनकम, हुज इनकम पर्सन, बट अ पर्सन उसमें भी कौन, एसएससी. एक हमने लाइन लिखी थी सूजल, क्या लाइन थी इसके साथ में, देयर इज अ लाइन. हाँ हाँ दोबारा से सोच लो. हाँ जी क्या लाइन लिखी थी, सोचो. एन एसएससी इज ऑलवेज अ पर्सन बट एवरी पर्सन इज नॉट एन एसएससी. अगर नहीं समझ आता तो ये वेन डायग्राम अपने दिमाग के लिए सिर्फ ठीक है. एन एसएससी इज ऑलवेज अ पर्सन बट अ पर्सन इज नॉट ऑलवेज एन एसएससी. फॉर एग्जाम्पल गिव मी एन एग्जाम्पल, वेन आई एम अ पर्सन बट आई एम नॉट एन एसएससी. यू क्या नाम है आपका, गायत्री. हाँ जी गिव मी एन एग्जाम्पल, आर यू अ पर्सन बट आर यू एन एसएससी. तो यह नहीं, तुम्हें खुद नहीं होगी इस एग्जाम्पल. इज गायत्री नॉट एन एग्जाम्पल, बिकॉज यू आर नॉट अर्निंग एनी इनकम, सो देर इज नो इनकम टैक्स पेबल. सो यस और नॉट. सो गायत्री हियर इन आर क्लास, और एनी स्टूडेंट हु इज नॉट अर्निंग एनी इनकम और हु इज नॉट लाइबल टू पे एनी टैक्स इन इंडिया अंडर इनकम टैक्स एक्ट 1961 इज अ पर्सन, बिकॉज ही और शी इज एन इंडिविजुअल बट इज नॉट एन एसएससी. हाउएवर एवरी एसएससी इज अ पर्सन. हाउ, इफ आई एम पेइंग टैक्स आई एम एन कंपनी इंडिविजुअल बीओआई एचयूएफ आर्टिफिशियल जुरिडिकल पर्सन. कैन यू नाउ अंडरस्टैंड दिस, कोई प्रॉब्लम. हाँ ठीक है. सो दिस वॉज वन क्वेश्चन दैट कुड कम. ओके यस, अ पर्सन हैविंग जीरो इनकम इज नॉट एन एसएससी. सो यस यू राइट के जोशी, इंस्टेड ऑफ राइटिंग दिस द लैंग्वेज शुड बी दैट अ पर्सन हु डज नॉट हैव एनी टैक्सेबल इनकम इन इंडिया इज नॉट एन एसएससी. एग्जाम्पल लिख लीजिए इसका, इस वाली लाइन का जो मैंने आपको लिखवाया था लाइन. अरे इतना बड़ा बड़ा तो लिखा था.
चलो कहीं चला गया है वो घूमने. हाँ एग्जाम्पल लिख लो, तुम लोगों के जैसे खो रहा है वो भी, लेकिन तुम वापस आ जाओ. हाँ बोला था, वो क्या बोला था बोला, कि क्या बोला अमन, क्या बोला? मैम आपने ब्लैक बोर्ड पे नहीं लिखा था, बोला था वो। अरे नहीं नहीं मैंने लिखा था, मुझे पता है इतना लंबा लिखना पड़ा मुझे. हाँ जी इसका एग्जाम्पल लिखिए. एन इंडिविजुअल नॉट हैविंग, एन इंडिविजुअल नॉट हैविंग एनी इनकम या एनी टैक्सेबल इनकम, राइट? एनी टैक्सेबल इनकम इज अ पर्सन, इज अ पर्सन बट नॉट एन एसेसी, इज अ पर्सन बट नॉट एन एसेसी एज पर इनकम टैक्स एक्ट 1961. अगर आप अपने पेपर में एक बार ये पूरा लिखकर ब्रैकेट में ITA लिख देंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, चलता है ये, ठीक है? इतना चलेगा. कोशिश करेगा पूरा लिखिए, क्योंकि एक ही शॉर्ट नोट है, क्यों पंगे ले रहे हैं? ठीक है, समझ आया यहां तक? अब हम पर्सन और असेसी समझ गए. लेकिन भाई अब ये क्या है, इनकम भी तो होनी चाहिए. व्हाट इज दिस इनकम? हाँ व्हाट इज इनकम? व्हाट इफ इंस्टेड ऑफ गिविंग मी फीस यू गो टू योर होम एंड यू ब्रिंग योर प्रेशियस स्टोन्स एंड यू गिव, एंड यू गिव मी दैट? किसने 1 किलो गोल्ड दे दिया, किसने 2 किलो गोल्ड दे दिया, किसने 1,000 करोड़ का गोल्ड दे दिया? सोचने में क्या जाता है ना? तो इज दैट माई इनकम? यस इट इज माई इनकम. ओके व्हाट इज कवर्ड अंडर इनकम? देखिए अपनी बुक्स में. नेक्स्ट इज, अपने अपने रजिस्टर्स में भी लिखिए प्लीज. पॉइंट वन दैट वी डिड वॉज पर्सन, पॉइंट टू दैट वी डिड वॉज असेसी, पॉइंट थ्री दैट वी डिड वॉज एवरी पर्सन इज एन असेसी. बना लीजिए अपने अपने लिए, बना लीजिए माइंड मैप. फर्स्ट हमने किया पर्सन, सेकेंड हमने किया असेसी, थर्ड हमने किया एवरी पर्सन इज एन असेसी बट नॉट एवरी असेसी, सॉरी एवरी असेसी इज अ पर्सन बट नॉट एवरी पर्सन इज एन असेसी, एंड द फोर्थ थिंग दैट वी आर कमिंग टू इज इनकम. व्हाट इज इनकम? ठीक है देखिए अपनी बुक्स में. द टर्म हैज नॉट बीन डिफाइंड अंडर द इनकम टैक्स एक्ट एक्सेप्ट दैट इट स्टेट्स एज टू व्हाट इज इंक्लूडेड इन द इनकम. सो अगर इनकम टैक्स एक्ट बता दे कि सिर्फ यही इनकम है, तो हम डिफरेंट डिफरेंट नाम से चीजें और करने लग जाएंगे. तो इसीलिए इनकम टैक्स एक्ट डिफाइन नहीं करता है कि इनकम क्या है, सब कुछ इनकम है. ठीक है जैसे आप पढ़िए, आपके यहाँ पे दिया हुआ है, मैंने आपके लिए डेफिनेशन लिखी थी इनकम की, ठीक है पढ़िए. देखिए जैसे प्रॉफिट्स एंड गेन्स फ्रॉम बिजनेस एंड प्रोफेशंस, ये आपकी इनकम है. यस दिस इज एन इनकम. डिविडेंड, यस इज इट इज एन इनकम. बताओ कुछ भी बताओ, तुम्हारे दिमाग में जो भी इनकम आती है सोचो तुम्हारे पास क्या क्या इनकम है. रेंटल इनकम, यस इट इज एन इनकम. सैलरी, यस इट इज एन इनकम. बताओ. कैपिटल गेन, यस इट इज एन इनकम. बताओ और सोचो. इंटरेस्ट आता है ना तुम लोग, किसी को आता है? अरे माँ बाप के बारे में सोचो, अपने उनको तो कुछ आता होगा, ठीक है? इनकम गिफ्ट 50,000 से ऊपर इनकम, और लॉटरी इनकम, क्रिप्टो करेंसी प्रॉफिट फ्रॉम क्रिप्टो करेंसी इनकम, वर्चुअल डिजिटल एसेट्स इनकम, मेटा इनकम, और शेयर्स डिबेंचर सेल, हाँ डिविडेंड इनकम, और मैम स्कॉलरशिप. स्कॉलरशिप, वाह ये आया नया क्वेश्चन स्कॉलरशिप से रिलेटेड. उसमें भी बहुत सारे प्रोविजंस होते हैं ललित कुमार, मत जाओ उसके अंदर. मेरे को लगता है मुझे अब CA बन जाना पड़ेगा. ऐसे तो तुम मुझसे पूछो अब इंटर्नशिप फीस, CA को मिलती है उसकी इंटर्नशिप फी टैक्सेबल है कि नहीं, और रेजिडेंट डॉक्टर को मिलती है कि नहीं मिलती है, उसकी टैक्सेबल है कि नहीं है. फिर मैं बताऊंगी कि इनकम टैक्स एक्ट में यहाँ जाएंगे और ये वाला केस लॉ पढ़ेंगे, फिर इस केस लॉ में ये था और उसके अगेंस्ट में हमारे पास सिर्फ इतना था, तो हम इस वाले कंजर्वेटिव अप्रोच को फॉलो करेंगे. तो इट्स नॉट दैट इजी, ठीक है? और बताओ किस चीज की कॉम्पनसेशन? कंपल्सरी एक्विजिशन ऑफ लैंड कॉम्पनसेशन इनकम, यस. और बताओ और क्या सोच सकते हो? हाँ कमीशन, ठीक है. और किस चीज का रेमुनरेशन? कमीशन, कमीशन का एजेंट का किस चीज का रेमुनरेशन? हाँ डोनेशन, हाँ इनकम है, क्यों नहीं है, सब कुछ है इनकम. और कुछ सोच सकते हो? हाँ सब कुछ इनकम है भाई, मैं यही बोलने की कोशिश कर रही हूँ. व्हाट आई एम ट्राइंग टू डू हियर इज दैट एवरीथिंग दैट यू कैन थिंक ऑफ इज इनकम, इज इनकम. नहीं लिखा है तो एक्ट में डाल देते हैं, वो नहीं लिखा है तो केस लॉ में प्रूफ कर देते हैं कि ये भी इनकम है, ठीक है? सो अगर आज तुम बोलोगे कि
कुछ एक्स वाई जेड सोर्स से मैंने किसी को पैसे दे दिए, आज तक इनकम टैक्स में वो कभी इनकम नहीं थी, तो एक केस लॉ चल जाएगा, उसमें बोल दिया जाएगा आज से ये भी इनकम है, ऐसा है हमारा इनकम टैक्स एक्ट, सब कुछ आपकी इनकम है। हाँ जी बोलिए, कौन बोल रहा था? हाँ जी बोलिए, आशी मैम, या हर्षिता? हाँ जी, चंदा, क्या बोलो आशी? मैम चंदा वो भी इनकम चंदा, है क्या? चंदा बोल रही हो ना तुम, डोनेशन? हाँ, चैरिटी सब कुछ इनकम है, पहले इनकम बनता है भाई, पॉलिटिकल पार्टी की भी जो तुम उनको डोनेशंस देते हो वो इनकम है, हर चीज इनकम है। हाँ जी हर्षित कौल बोलिए। हाँ हाँ सेकेंड हैंड गुड्स, क्या थर्ड हैंड गुड्स? बिल्कुल फटीचर, तुम सोच लो कि खराब हो गया, कोई देखने को भी तैयार नहीं है, उससे भी कुछ होगा तो भी इनकम, विंडफॉल गेन तो इनकम ही इनकम। और बताइए, वैल्यू फ्रॉम स्क्रैप, यस। हर्षित कुछ पूछ रहे हो क्या? यू हैव रेज्ड योर हैंड, ओके ग्रेट, कोई कुछ नहीं पूछ रहा। देखिए अपने बुक में देखिए प्लीज, प्रॉफिट्स एंड गेन्स, डिविडेंड्स, एनी परक्विजिट और प्रॉफिट इन लियू ऑफ सैलरी टैक्सेबल अंडर द हेड सैलरी, सो इंस्टेड ऑफ गिविंग यू सैलरी आई एम गिविंग यू जोमैटो के फूड कूपन, है क्या इनकम? हाँ हाँ इनकम है, ठीक है, मिंत्रा का वाउचर दे रही हूँ, इनकम है। हाँ जी इनकम है, सब कुछ इनकम है, गाड़ी दे रही हूँ इनकम है, गाड़ी में ड्राइवर दे रही हूँ इनकम है, किसी सिटी में रहने के लिए, किसी सिटी में अरे ड्राइवर की, जो ड्राइवर को सैलरी दूंगी वो भी तुम्हारी इनकम है, वो भी तुम्हारी इनकम है, कैब फैसिलिटी दे रही हूँ इनकम, सब इनकम, सब इनकम, एवरीथिंग फर्स्ट विल बिकम एन इनकम, देन ओनली यू विल अलाउ डिडक्शन फ्रॉम देम, ऐसा होता है। डिनर अलाउंस के लिए, आपको रहने के लिए हाउस रेंट अलाउंस दे रही हूँ इनकम है, यूनिफॉर्म के लिए पैसे दे रही हूँ इनकम है, सब कुछ इनकम है, कुछ नहीं है जो इनकम नहीं है, ठीक है। देख लीजिए फिर भी आपकी खुशी के लिए लिखा है हमने, एनी अलाउंस ग्रांटेड टू द पर्सन टू मीट हिज पर्सनल एक्सपेंसेस, देखिए सिटी कंपनसेटरी अलाउंस, सपोज करिए आपको भेज दिया अरुणाचल प्रदेश में, प्रदेश में किसी माउंटेन की चोटी पे रहने के लिए, तो वो आपको सिटी कंपनसेटरी अलाउंस दे रहे हैं। हाँ जी इनकम है, पहले इनकम बनेगी, ठीक है, देन कोई ऑब्लिगेशन, इम्पोर्ट लाइसेंस, सो वॉट इज इम्पोर्ट लाइसेंस, इम्पोर्ट क्या होता है? हाँ जी अभिजीत, वॉट इज इम्पोर्ट? सो इफ आई एम इम्पोर्टिंग सम, इफ आई एम टेक ब्रिंगिंग समथिंग, मैं आईफोन मंगवा रही हूँ यूएसए से, ठीक है, दैट इज इम्पोर्ट, और मेरे पास एक लाइसेंस है कि मैं यूएसए से इम्पोर्ट कर सकती हूँ, ठीक है, अगर मैं उस लाइसेंस को बेच दूँ तो उससे भी मेरी इनकम है, वो सब इनकम टैक्स में है। मतलब वॉट आई एम ट्राइंग टू से इज, तुम जो सोच लो, तुम्हारी दिमाग, तुम्हारा दिमाग जहां तक जाए वो सब इनकम है, और कुछ इनकम नहीं होगा तो हम बना देंगे, या तो इनकम टैक्स एक्ट में बना देंगे, और अगर हमें बहुत जल्दी होगी तो केस लॉ कर देंगे, केस लॉ करते ही सब कुछ इनकम बन जाएगा, तो एवरीथिंग इज योर इनकम। यस पीएससी ऑल्सो टेस्ट पेस टैक्स, एवरीबडी पेस टैक्स, इलेक्टोरल बॉन्ड्स आर टैक्सेबल, उत्कर्ष साहू, दिस इज अ नाइस क्वेश्चन, इलेक्टोरल ट्रस्ट आर देयर, कितना मतलब कहाँ तक जा सकते हो भाई, ये समझो ना इनकम क्या है, क्यों जा रहे हो उत्कर्ष उधर, द पॉइंट इज दिस, इलेक्टोरल बॉन्ड से जब तुम पैसे उनको दे रहे हो तो वो पॉलिटिकल पार्टीज के पास जा रहे हैं, तुमने इलेक्टोरल बॉन्ड, अब तुमने पूछ ही लिया है तो, लेकिन तुम देखो समझो कि उत्कर्ष कि तुम्हें इस लाइन पे क्यों नहीं सोचना है, सो देयर इज अ स्टूडेंट उत्कर्ष हु आस्क्ड मी इलेक्टोरल बॉन्ड्स के बारे में, आई कैन आंसर यू, अगर तुम मेरे को ट्राई करने की कोशिश करो मैं जवाब दे सकती हूँ, लेकिन तुम्हारे लिए कितना रिडंडेंट है। सो इलेक्टोरल बॉन्ड्स क्या होते हैं? दैट आई एम अ कॉर्पोरेट और मे बी एन इंडिविजुअल एंड आई वॉन्ट टू डोनेट 10 लाख रुपीज टू बीजेपी, मैं कांग्रेस तो बोलूंगी नहीं, ठीक है, नीचे जाना है मुझे, ठीक है, तो मैं 10 लाख रुपीज डोनेट करना चाहती हूँ, और मैंने क्या किया, इलेक्टोरल बॉन्ड्स खरीद लिया, और मैं वो बॉन्ड्स जाके अब बीजेपी को दे के आ रही हूँ, ठीक है, तो मैंने तो अपनी तरफ से एक्सपेंस किया है, ठीक है, वो डोनेशन बेसिकली इलेक्टोरल बॉन्ड्स के फॉर्म में किसके पास जाएगा? बीजेपी के पास, एंड बीजेपी इज अ पॉलिटिकल पार्टी, सो यू आर आस्किंग वेदर डोनेशन टू अ पॉलिटिकल पार्टी इज एन इनकम और नॉट, यस, बट द इनकम ऑफ ऑल द पॉलिटिकल पार्टीज आर एग्जेम्प्ट, ये है हमारा इनकम टैक्स एक्ट, ये कहता है पॉलिटिकल पार्टीज एवरी इनकम इज एग्जेम्प्ट अनलेस एंड अंटिल इट्स अ बिजनेस इनकम, लेकिन कभी आपने सुना बीजेपी की चाय की दुकान, कांग्रेस का रिटेल शोरूम, नहीं सुना ना, सो अब पूछ ही लिया है तो पॉलिटिकल पार्टीज की सारी इनकम एग्जेम्प्ट है, आई एम नॉट सेइंग अमित शाह, राहुल गांधी और केजरीवाल इनकम इज एग्जेम्प्ट, दे आर इंडिविजुअल्स, बट पॉलिटिकल पार्टी बीजेपी नेशनल पार्टीज, पढ़ा होगा आपने उन सबकी, ऑल द इनकम्स आर एग्जेम्प्ट, देयर इज अ सेक्शन, लेट मी टेल यू द सेक्शन ऑल्सो, क्योंकि देयर इज अ सेक्शन कॉल्ड सेक्शन 13A, इनकम ऑफ पॉलिटिकल पार्टीज, सो एवरी इनकम दैट अ पॉलिटिकल पार्टी अर्न्स इज एग्जेम्प्ट फ्रॉम इनकम टैक्स एक्ट एक्सेप्ट इफ देयर इज अ बिजनेस इनकम, तो अब तुम्हारे, तुम्हारा आंसर मिल गया उत्कर्ष, लेकिन तुम्हारे 3 मिनट निकल गए और फिर उसके बाद सब खत्म हो जाएगा। हाँ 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 लाइबल है कोमल, उसको टैक्स देना पड़ेगा, ठीक है, चलिए समझ आ गया, चलो मैं तुम्हें और कुछ बताती हूँ इनकम के बारे में। आज मैंने प्रिया माझी को
किडनैप कर लिया, ठीक है, और मैंने उसके मदर फादर से रैंसम रिसीव कर लिया, इज दैट एन इनकम? बताओ हाउ मेनी पीपल थिंक दैट दिस इज एन इनकम? ऑनलाइन ऑल्सो बताइए, चलो अरे नहीं क्वेश्चन है, दिस इज अ क्वेश्चन। अब तुम लोगों ने मेरी आत्मा दुखी कर दिया, 5 मिनट तुम लोग भी, 2 मिनट तुम लोग भी बर्दाश्त करोगे, हाँ ठीक है, हाँ बताओ। सो अब मैं प्रिया माझी को मैंने किडनैप कर लिया है, देयर इज अ स्टूडेंट प्रिया माझी, आई हैव किडनैप्ड हर एंड आई एम आस्किंग फॉर अ रैंसम ऑफ 2 करोड़ रुपीज फ्रॉम द पेरेंट्स। सो इफ आई एम रिसीविंग दैट 2 करोड़ रुपीज, इज दैट एन इनकम? हाउ मेनी ऑफ यू थिंक दैट इट इज एन इनकम? ओके, हाउ मेनी ऑफ यू थिंक इट इज नॉट एन इनकम? वेलकम टू इनकम टैक्स एक्ट, इवन इफ इट इज एन इलीगल इनकम, इट इज एन इनकम। मैं कह रही हूं किडनैप क्या, टॉर्चर, एक्सटॉर्शन, ह्यूमन ट्रैफिकिंग, तुम बताओ किस चीज से इनकम है? हर चीज की इनकम इज योर इनकम। चलो और मजे लेते हैं, अरे सब टैक्सेबल है, इनकम है और उसपे इनकम टैक्स नहीं बोलता इलीगल लीगल इनकम, इनकम टैक्स बोलता है पैसा आया मतलब इनकम। रुको शांत शांत, हम सिर्फ इस टॉपिक पे 3 मिनट लगाएंगे, ठीक है, उसके बाद हम और डिस्कस नहीं करेंगे। तुम लोग बहुत इंटरेस्टेड हो गए हो, आई एम नॉट ट्राइंग टू मेक यू इंटरेस्टेड, दिस इज नॉट अ सीए टैक्स क्लास, दिस इज यूपीएससी टैक्स क्लास, प्लीज प्लीज स्टे टू द टॉपिक। हाँ जी हाँ तुम क्या किसी को किडनैप विडनैप करके बैठे हो, मैं पहले बता रही हूँ, आईटीआर फाइल कर दो, ठीक है, इनकम इज इनकम। हाँ जी बताइए, शो कैसे होगा? तो देखो ये अब तुम बात कर रहे हो, सो हमारे पास एक प्रिया माझी है, मैंने उसको किडनैप कर लिया और मैंने उसके लिए रैंसम ले लिया, ठीक है, रैंसम मीन्स दैट आई हैव अर्नड समथिंग, द सर्विस वॉज किडनैपिंग प्रिया माझी एंड टॉर्चरिंग हर, ठीक है, आई अर्न 2 करोड़ रुपीज, दिस इज एन इलीगल इनकम, दिस इज नॉट अ लीगल इनकम, बट दिस इज ऑल्सो इनकम फॉर इनकम टैक्स पर्पजेज। इनकम टैक्स सेज कि आप अपने इनकम टैक्स में दिखाइए कि मेरा बिजनेस है लोगों को किडनैप करने का, एक्सटॉर्शन करने का और पैसे लेने का। पूछता थोड़ी है किस चीज का बिजनेस है, दिखा दो भाई, अदर बिजनेसेस नीचे लिख दो एक्सटॉर्शन बिजनेस और दिखा दो 2 करोड़ रुपए और उस पर टैक्स दे दो, इनकम टैक्स आपको कुछ नहीं बोलेगा। लेकिन जब आप ऐसा करोगे तो जो अथॉरिटीज है वो अलर्ट हो जाएंगी और आपको पकड़ के जेल ले जाएंगी, सिंपल। इनकम टैक्स क्या, इनकम टैक्स को नहीं फर्क पड़ता है कि तुम मर्डरर हो, टेररिस्ट हो, कुछ भी हो, तुमने कोई पैसा कमाया है तो वो इनकम है। अब चलो और देखो इनकम टैक्स देखो, हाँ हाँ हाँ, जेल के बाद टैक्स देना पड़ेगा, पहले तुम्हारी सारी प्रॉपर्टी बेच बेच के पैसा निकाला जाएगा, फिर तुम्हें जेल में डाला जाएगा, तो सब होगा, मत करना, ठीक है। सो इलीगल इनकम इज ऑल्सो एन इनकम। और सुनो इनकम टैक्स तो बहुत मजेदार चीज है। देन अगर ये प्रॉपर्टी है, सो इफ देयर इज अ प्रॉपर्टी, मी एंड माय ब्रदर आर डिस्प्यूटिंग ओवर दैट प्रॉपर्टी, मेरी है तेरी है, मेरी है तेरी है, ठीक है, और उस प्रॉपर्टी से हम लोगों को कुछ रेंटल इनकम आती है, ठीक है। अब वो रेंटल इनकम किसके पास जा रही है पता नहीं, किसकी प्रॉपर्टी होगी लास्ट में जाके पता नहीं। इनकम टैक्स एक्ट कहता है दोनों के दोनों उसको अपनी इनकम मान के पैसा दो, ठीक है। अगर सपोज करिए हाउस प्रॉपर्टी से 12 लाख रुपए आते हैं साल के, तो मैं अपनी रिटर्न में दिखाऊंगी हाउस प्रॉपर्टी से 12 लाख की इनकम, मेरा भाई भी दिखाएगा 12 लाख की इनकम, हाँ नहीं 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 वो भी 12 दिखाएगा, मैं भी 12 दिखाऊंगी और हम दोनों इनकम टैक्स पे करेंगे। और जब लास्ट में जाके डिसाइड हो जाएगा कि वो प्रॉपर्टी मेरे फेवर में, मेरे भाई के फेवर में तो जाने नहीं दूंगी मैं, ठीक है, तो मेरे फेवर में है, तो जो मैंने टैक्स पे किया था वो एक्चुअल इनकम टैक्स हो जाएगा और जो मेरे भाई ने पे किया तो वो उसको रिफंड हो जाएगा विद इंटरेस्ट, दिस इज इनकम टैक्स एक्ट। देन पिन मनी, आपके फादर्स आपकी मदर्स को पैसे देते होंगे घर चलाने के लिए, सपोज करिए आपके घर का खर्चा है 50,000 रुपीज और आपके फादर आपकी मदर को दे रहे हैं 10 लाख रुपीज, तो अगर आपके घर के खर्चे 50,000 के आसपास है तो बाकी के 9,50,000 रुपीज आपकी इनकम बन गई दोबारा से। सो इफ आई वॉज अर्निंग अ सैलरी, I was earning a salary of 50 lakh rupees per year, okay? And I'm paying income tax on my salary. From that, I give some money to my wife. That money is not in consonance with the expenditures of the house. 50,000 का खर्चा 10 lakh rupees मैं उसको दे रहा हूँ, तो वो भी income है। तो income tax इतना income है। नहीं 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 नहीं, मत जाओ, मत जाओ। आप अगर तुम pin money में घुस जाओगे तो pin money में फिर और चीजें आ जाएंगी और सर मुझे बोलेंगे बेटा तुम CA को पढ़ा लो, UPSC को छोड़ दो, ठीक है? तो this is what is income. एक्सटॉर्शन, इलीगल, जहां से भी पैसा आ रहा है सब आपका इनकम है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, बहुत हो गया, एंटरटेनमेंट खत्म हुआ। हाँ ऐसे इनकम शो नहीं करते, हाँ हाँ मत मत शो करो, हाँ हाँ पैसा आया मतलब टैक्स भरने का, चाहे तुम मर के भी पैसा कमा रहे हो टैक्स तो तुमको देना पड़ेगा, ठीक है। देन आप देखिए आगे कैजुअल इनकम, अब ये कोई बोल रहा था विंडफॉल इनकम, प्लीज अपने अपने नोट्स में लिखिए, फोर्थ पॉइंट इज कैजुअल इनकम, कैजुअल इनकम।
थोड़ा सीरियस हो जाइए अब, मैं अपने आप को बोल रही हूं, ठीक है? कैजुअल इनकम, विंडफॉल इनकम, लॉटरी, क्रॉसवर्ड पजल, बेटिंग, गैम्बलिंग, जुए से पैसा कमा रहे हो, आज तुम प्रिया माजी के साथ शर्त लगा लो यहाँ पे बैठे बैठे, ठीक है, 1 करोड़ रुपए की, और तुम हार जाओ और तुम उसको 1 करोड़ रुपए दो, प्रिया माजी की इनकम है, ठीक है? पढ़िए, एनी रिसीव विच इज ऑफ कैजुअल एंड नॉन रिकरिंग इन नेचर. नॉन रिकरिंग मीन्स दैट इज नॉट हैपनिंग अगेन एंड अगेन. कितनी बार आपकी लॉटरी लगती है? अगर बार बार लगती है तो प्लीज मुझसे कॉन्टेक्ट करिएगा, ठीक है? सो एनी रिसीव विच इज ऑफ अ कैजुअल एंड नॉन रिकरिंग नेचर इज कैजुअल इनकम. इट इज एन इनकम द रिसीप्ट ऑफ विच इज एक्सीडेंटल एंड विदाउट अ स्टिपुलेशन. इट इज अ नेचर ऑफ अनएक्सपेक्टेड विंडफॉल. एग्जाम्पल देखिए, विनिंग फ्रॉम लॉटरी, क्रॉसवर्ड पजल, कार्ड गेम्स, अदर गेम्स और एनी सॉर्ट ऑफ फॉर्म, गैम्बलिंग, बेटिंग और एनी अदर फॉर्म और नेचर. कौन खेलता है? ड्रीम इलेवन. अरे नलायको, लड़के हो ना तुम सबके सब, और तुम ड्रीम इलेवन नहीं जानते क्या होता है? ऑनलाइन स्टूडेंट्स, एनी बडी ड्रीम इलेवन? कभी कभी ये आया ना एक, अरे भाई क्रिकेट ऑनलाइन बेटिंग करते हैं कि कौन सा वाला कौन से में जीतेगा. हाँ अच्छा ठीक है, कोई और ऐप होगी, ठीक है, मेरे को ड्रीम इलेवन पता था, तुम लोगों के लिए नहीं, ठीक है, इट्स ओके. ये लोग करते हैं ये सब, ठीक है. हाँ पैसा आप दे दो, खेलते हैं फिर. आर्य तिवारी सर से दिलाओ पैसा. पैसा तो आ ही नहीं रहा है मेरे पास, तो इनकम ही नहीं है, ठीक है? तो दैट इज ऑल्सो योर इनकम. देन नेक्स्ट पढ़िए, रिसीप्ट इवन फ्रॉम हैबिचुअल बेटिंग आर नॉन रिकरिंग रिसीट्स एंड एक्सेप्टेबल एज कैजुअल इनकम. आप कहते हो मेरा पति तो है ही जुआ, जुआ वाला, पूरे दिन जुआ खेलता रहता है, तो ये कोई इंसिडेंटल नेचर ऑफ इनकम थोड़ी है. इन इंग्लिश व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज दैट माय हस्बैंड इज अ गैम्बलिंग एडिक्ट. हाँ, ही इज अ प्रोफेशनल गैम्बलर और इज अ गैम्बलिंग एडिक्ट. सो यू सेड कैजुअल इनकम आर ओनली दोज इनकम विच आर एक्सीडेंटल इन नेचर, विच आर नॉन रिकरिंग इन नेचर, बट ही इज तो गैम्बलिंग एवरी डे, रोज आता है रोज पिटता है. So that is also a casual income for the purpose of Income Tax Act. This is what your point second is saying. Then prize award for coin collection or stamp collection may be a casual income. This income is due to hobby. बहुत सारे cases हैं. फिर उसके बाद judicial pronouncements हैं. So Aishwarya Rai, she became Miss World in the year 1994. ठीक है. Whatever money she received from becoming Miss World was supposed to be her income. सही बोल रहा हूँ, तुम्हारे लिए बोल रही हूँ. Was her income? लेकिन income tax ने एक notification ला दी. Any money that is received from winning of the title of Miss World is exempt from taxes. तो हो गया ना, may be taxable in nature. और फिर बाद में withdraw हो गया. तो income tax अपनी मर्जी से चलता है. ठीक है? आगे चलते हैं. Casual? हाँ जी. हाँ जी. हाँ जी. मैम. हाँ जी. अगर किसी कॉम्पिटिशन में समवन इज विनिंग द प्राइज मनी, फॉर एग्जांपल क्या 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 क्या, अगर कोई किसी कॉम्पिटिशन में समवन इज विनिंग द मनी, हाँ हाँ, कहीं से भी पैसा जीतो, इट विल बी योर इनकम. एवरीथिंग इज योर इनकम बाबा, इनकम इज एवरीवेयर. हाँ जी. कैपिटल गेन्स क्या होता है, अभी आते हैं, ठीक है? चलिए आगे देखिए. कैजुअल इनकम डज नॉट इंक्लूड कैपिटल गेन्स. सो कैपिटल गेन्स इज सेलिंग ऑफ योर कैपिटल असेट, वी विल कवर. दैट इज नॉट योर कैजुअल इनकम. ओके, फॉर एग्जाम्पल यू आर ट्रेडिंग इन शेयर इन द मार्केट, दैट इज विंडफॉल गेन होता है. विंडफॉल लॉस ज्यादा होता है, लेकिन वो आपकी कैजुअल इनकम नहीं है, दैट इज योर कैपिटल गेन्स. नेक्स्ट, रिसीट्स अराइजिंग फ्रॉम द बिजनेस और फ्रॉम द एक्सरसाइज ऑफ प्रोफेशन और ऑक्यूपेशन, पीजीबीपी इनकम. ठीक है, नेक्स्ट छोड़ दो, इन सबको छोड़ दो. अब देखो नोट, प्लीज उस नोट को सर्कल करो. तो प्रॉब्लम क्या है इन, मैंने वाई पहले सोचो, why ऐसा क्यों है that we try to tell you what is an income and then we try to tell you what is a casual income. कुछ तो होगा ना जो उन दोनों चीजों को हमें bifurcate करना पड़ा, that we had to differentiate between the two. Rate of tax तो है ही है, उसके अलावा नोट में पढ़िए प्लीज. Expenses are not deductible from the casual income. So lottery लेने के लिए lottery ticket खरीदनी पड़ी. Suppose करिए 1 करोड़ की lottery लगी, लेकिन lottery ticket ही 20 लाख रुपए की थी, तो आपने बोला 1 करोड़ जीता, 20 लाख रुपए कॉस्ट, 80 लाख रुपए इनकम. नो, पूरा 1 करोड़ इज योर इनकम. सो दैट इज वाई इट इज अ कैजुअल इनकम. दैट इज वाई कैजुअल इनकम इज डिफरेंट. दैट इज वाई वी आर टॉकिंग अबाउट कैजुअल इनकम. नेक्स्ट देखिए, सेट ऑफ लॉसेज इज नॉट परमिसेबल अगेंस्ट कैजुअल इनकम. इसको हाईलाइट कर लीजिए, वी विल कवर लेटर. ठीक है, यहां तक कोई प्रॉब्लम? विंडफॉल का मतलब क्या होता है मैडम? विंडफॉल का मतलब होता है मैंने आज पतंजलि का शेयर लिया 100 रुपए का,
और कल वो हो गया 1500 रुपए का. सो दिस इज विंडफॉल, 100% से ज्यादा, मतलब एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी अमाउंट ऑफ इधर लॉस और गेन इज विंडफॉल गेन और विंडफॉल लॉस. यहां तक समझ आया? So we have covered who is a person, who is an assessee, what is an income, what is a casual income. The difference between income and casual income is very prominent because no expenses are allowed from casual income and set off of losses are also not allowed from casual income. Also, these casual incomes have different rate of taxes applicable to them. Okay? Haanji. Capital gain kisko bolte hain? Capital gain main bataungi kisko bolte hain. Iske liye pura ek chapter hai Komal. Theek hai? Lekin ek tarah se haan. Chaliye, ab next definition likhenge hum log. Please samjhenge. Previous year. अपनी बुक अपने रजिस्टर्स में लिख लीजिए. नेक्स्ट इज यहाँ पे इनकम के साथ में आपको लिखना है साथ में कैजुअल इनकम. ठीक है, देन फिफ्थ इज प्रीवियस ईयर एंड असेसमेंट ईयर. नहीं, प्रीवियस ईयर अलग लिखिए एंड असेसमेंट ईयर अलग लिखिए. ठीक है, कोई प्रॉब्लम? काव्या, समझ आ रहा है सब कुछ? समझ आ रहा है? ऑल क्लियर तो नहीं हो रहा है? गायब तो नहीं हो जाएगा? हाँ, स्कैम स्कैम तो नहीं हो रहा है? हाँ, व्हाट अबाउट यू कल्याण, आर यू एबल टू अंडरस्टैंड? आ रहा है समझ? ठीक है. हाँ जी, थर्ड पॉइंट क्या था? थर्ड पॉइंट, एवरी पर्सन इज एन एवरी एसएससी इज अ पर्सन बट नॉट एवरी पर्सन इज एन एसएससी. आशी, ठीक है, चलिए नेक्स्ट. प्रीवियस ईयर पहले पढ़ते हैं फिर समझेंगे. हाँ जी बोलिए. मैंने थर्ड पॉइंट क्या बोला है आशी? हाँ मैम, आप कैजुअल इनकम का जो थर्ड पॉइंट बोल रहे थे, वो भी वाला जो बोल रहे थे. कैजुअल इनकम का थर्ड पॉइंट कौन सा बोला था आशी? लिख के दे दो मुझे, लिख के दो, मैं समझूंगी फिर. ठीक है, ठीक है, चलिए. प्रीवियस ईयर, सो इनकम टैक्स के लिए देयर इज नो कॉन्सेप्ट ऑफ फाइनेंशियल ईयर. फाइनेंशियल ईयर का कॉन्सेप्ट आप अकाउंट्स में पढ़ते हैं, यस और नो? अकाउंट्स करते हैं कि नहीं करते? फाइनेंशियल ईयर होता है. इनकम टैक्स इज सेज आई एम मोर स्मार्ट, आई हैव अनदर जार्गन. प्रीवियस ईयर एंड असेसमेंट ईयर पहले पढ़ते हैं क्या है फिर समझते हैं. ठीक है, द ईयर इन विच द इनकम इज अर्नड इज नोन एज प्रीवियस ईयर एंड द नेक्स्ट ईयर इन विच द इनकम इज टैक्सेबल इज नोन एज असेसमेंट ईयर. इट विल बी द यूनिफॉर्म प्रीवियस ईयर फॉर ऑल द असेसीज एंड फॉर ऑल सोर्सेज ऑफ इनकम. फॉर न्यूली सेटअप बिजनेस और प्रोफेशन फर्स्ट प्रीवियस ईयर मे बी ऑफ लेस देन 12 मंथ्स. लेट मी ट्राई टू एक्सप्लेन एंड देन वी विल बी एबल टू अंडरस्टैंड. So, what is your normal accounting year, financial year, जो हम बोलते हैं from 1st April. So, please अपने books के starting में या wherever you want to write, the previous year applicable to you is 24-25. Assessment year applicable to you is 2025-2026. And the budget amendment is budget 2024. कौन सा वाला? जो अभी आया जुलाई वाला. ठीक है, विल डिस्कस. अब ये है हमारा फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट हुआ 1st अप्रैल 24 से. एंड व्हेन विल आवर प्रीवियस ईयर गेट ओवर? सो व्हाट एवर इनकम इज अर्नड इन दिस ईयर इन दीज 12 मंथ्स इज योर इनकम टैक्सेबल. ठीक है, जो आप इस पीरियड में इन 12 मंथ्स में कमा रहे हैं दैट विल बी योर टैक्सेबल इनकम लेटर ऑन. सो व्हाट एवर व्हाट इज द प्रीवियस ईयर इट इज द ईयर इन विच द इनकम इज अर्नड. ओके, व्हाट इज द ड्यूरेशन ऑफ दिस ईयर? जनरली 12 मंथ्स. ओके, फर्स्ट थिंग. बट कैन इट बी, क्वेश्चन इज कैन इट बी लेस देन 12 मंथ्स? बताइए कैसे. ठीक है, तो लिखिए यहां पर आपके पास क्या क्या है. आपके बुक्स में डिफरेंट तरह से लिखा हुआ है. इफ यू वांट टू राइट यू कैन राइट, और इफ यू वांट टू मेक द चार्ट दिस इज द चार्ट.
एक बार पढ़िए प्लीज, मुझे एक मिनट दीजिए. ठीक है, सॉरी. ठीक है, ये समझ आ रहा है आपको? पहले इसको लिख लीजिए, फिर मैं आपको यहां समझाती भी हूं. देन इसके बाद जो ईयर स्टार्ट हुआ, इसके बाद जो ईयर स्टार्ट हुआ, दैट इज 1 अप्रैल 2025 टिल, ठीक है, दैट इज योर असेसमेंट ईयर. एंड दिस इज योर, इसमें ना वो चला गया. हाँ, वो कहाँ गया? ठीक है, सो प्लीज अपनी बुक्स देखिए. प्लीज प्लीज सी द ईयर इन विच द इनकम इज अर्न्ड इज नोन एज प्रीवियस ईयर. इज देर एनी प्रॉब्लम? राइट, एनी इनकम दैट यू विल बी अर्निंग इन द ईयर 2024 to 2025, that is commencing from 1st April 2024 till 31st March 2025 will be covered in your income tax return. Theek hai? And this is your previous year. And this income is basically assessed for taxation purposes in the upcoming year. Yahan par, kyunki aap 31st July ke aaspas apni return file kar rahe honge. So this is your assessment year. Jis saal aapne kamaya previous year, uske just aage ka saal is your assessment year. Samajh aaya? So your previous year, this for you applicable is, क्या है तुम्हारा previous year? अभी तुम्हारे लिए exam में क्या है? 24-25 and assessment year is 25-26. Now क्या बोल रहे हो? अभी हम उसके बारे में बात करेंगे. आनंद सिंह आगे चले गए हो आप, ठीक है. अब है, मैंने बोला दैट आपके बुक में लिखा हुआ है प्रीवियस ईयर इज 12 मंथ्स लॉन्ग. अब मैं आपको बता रही हूं प्रीवियस ईयर माइट नॉट बी 12 मंथ लॉन्ग. फॉर एग्जांपल, दिशा डिड नॉट हैव एनी इनकम टिल टुडे एंड लास्ट ईयर, सॉरी दिस ईयर इन जुलाई ओनली शी स्टार्टेड टीचिंग. ओके, सो शी जस्ट स्टार्टेड अर्निंग. उससे पहले तो देयर वाज नो इनकम. यहां पर सपोज करिए जुलाई तक मेरे पास कोई इनकम थी नहीं, मैंने कोई इनकम अर्न ही नहीं करी. मैंने यहां से पढ़ाना स्टार्ट किया एंड आई स्टार्टेड अर्निंग. सो माय प्रीवियस ईयर विल नॉट बी नाउ 12 मंथ्स, इट विल बी फ्रॉम जुलाई 2024 टिल मार्च 2025. सो योर प्रीवियस ईयर कैन बी लेस देन 12 मंथ्स इन केस ऑफ न्यू बिजनेस दैट इज सेट अप और इन केस ऑफ न्यू प्रोफेशन इफ यू स्टार्ट. एंड व्हाट इफ यू हैड नो सोर्स ऑफ इनकम? मेरे पास कोई सोर्स ऑफ इनकम नहीं थी. अब एक रेंटल इनकम स्टार्ट हो गई. रेंटल इनकम कब से स्टार्ट हुई? जुलाई से स्टार्ट हुई. सो मेरा प्रीवियस ईयर कब से होगा? जुलाई से लेके मार्च तक. लेकिन मेरा असेसमेंट ईयर हमेशा 12 मंथ्स ही रहेगा एंड दैट विल बी 2025 to 2026. यहां तक समझ आया? यस और नो? कोई प्रॉब्लम? सो व्हाट इज अ प्रीवियस ईयर? हां जी, आप व्हाट इज अ प्रीवियस ईयर? हाँ, क्या बोल रहे हो? प्लीज प्लीज टेल मी द डेफिनेशन ऑफ प्रीवियस ईयर. इट इज जनरली ऑफ 12 मंथ्स. कैसे लिख के आएंगे? प्रीवियस ईयर इज द ईयर इन विच और द फाइनेंशियल ईयर इन विच द इनकम इज अर्न. इट इज जनरली ऑफ 12 मंथ्स, ठीक है, स्टार्टिंग फ्रॉम, इन आर केस और इन द इंस्टेंट केस, स्टार्टिंग फ्रॉम 1st April 2024 to 31st March 2026. However, a previous year can be less than 12 months in two cases. In case of newly set up business or profession, in case of new source of income. Yahan tak aaya? Then, what is an assessment year? Hanji Sujal, what is an assessment year? It is the income, it is the year in which the income earned in the previous year is assessed. Is assessed under the Income Tax Act. That is your assessment year. So, aapka assessed and your assessment year is always of 12 months. Samajh aaya?
अब इसके अलावा ये तो एक आपका एक्सेप्शन था, पहले तो ये एक एक्सेप्शन था यहां पर, अब इसकी बात करते हैं। मैंने बोला कि जो भी आपने इनकम प्रीवियस ईयर 24-25 में अर्न करी है उसका असेसमेंट कब होगा? असेसमेंट ईयर 25-26 में। इज देर एनी एक्सेप्शन टू इट? यस, प्लीज राइट एक्सेप्शन। आपकी बुक में लिखा हुआ है, प्लीज अपने बुक से देख लीजिए। एक्सेप्शन टू द जनरल रूल। कोई यहां तक कहीं पे कंफ्यूज है? एनीबडी? कोई कंफ्यूजन है? ठीक है, चलिए देखिए। द रूल सेज दैट द इनकम ऑफ प्रीवियस ईयर इज असेसेबल इन द इनकम ऑफ इमीडिएटली फॉलोइंग असेसमेंट ईयर। राइट और रॉन्ग? जो प्रीवियस ईयर में कमाया वो इमीडिएटली फॉलोइंग ईयर असेसमेंट ईयर के अंदर असेस होगा। राइट, दिस इज द जनरल रूल। आगे, इन अदर वर्ड्स इट कैन बी सेड दैट द इनकम ऑफ प्रीवियस ईयर इज चार्जेबल टू टैक्स इन द नेक्स्ट फॉलोइंग असेसमेंट ईयर। दैट इज योर जनरल रूल। ये आपका जनरल रूल बता रहा है दैट द इनकम, व्हाट इज योर जनरल रूल, इनकम अर्नड इन द प्रीवियस ईयर इज ऑलवेज टैक्स्ड इन द असेसमेंट ईयर। एंड व्हाट इज एन असेसमेंट ईयर? इट इज द इनकम इमीडिएटली प्रीसीडिंग द प्रीवियस ईयर। ठीक है, एक्सेप्शन। द अबव रूल हैज हाउएवर सर्टेन एक्सेप्शंस व्हिच आर गिवन बिलो। क्या एक्सेप्शंस हैं इस केस में? क्या होता है? योर प्रीवियस ईयर इज योर असेसमेंट ईयर ओनली। साइड में लिख लीजिए, यहाँ पे एक्सेप्शंस लिखा हुआ है, वहां लिख लीजिए। क्या एक्सेप्शन से मतलब क्या बनेगा? दैट योर प्रीवियस ईयर इज ओनली योर असेसमेंट ईयर। लिखिए पी वाई इज इक्वल्स टू ए वाई। तुम दोनों क्या देख रहे हो? बुक नहीं है तुम दोनों के पास? इसमें क्या हुआ? अच्छा तो बताते ना, ठीक है लिखो। हाँ, क्या मतलब हुआ इसका? क्या मतलब हुआ इसका? एक्सेप्शन में हम क्या कर रहे हैं? सो आई टोल्ड यू दैट द इनकम यू अर्न इन प्रीवियस ईयर इज टैक्सेबल इन द असेसमेंट ईयर, दैट इज नेक्स्ट फॉलोइंग ईयर। हाउएवर आई एम टॉकिंग अबाउट एन एक्सेप्शन वेर इन योर इनकम अर्नड इन प्रीवियस ईयर इज टैक्स्ड और इज असेस्ड फॉर द इनकम टैक्स पर्पजेज इन दैट पर्टिकुलर ईयर ओनली। दैट मीन्स योर प्रीवियस ईयर बिकम्स योर असेसमेंट ईयर ऑल्सो। सिंपल यही हुआ ना? आप देखो केसेस पढ़ो, समझाती हूँ क्यों, लॉजिक समझ आएगा फिर समझ आएगा। केसेस देखिए प्लीज। फर्स्ट केसेस, इन केस ऑफ नॉन रेजिडेंट इनकम फ्रॉम शिपिंग, कंडीशंस टू बी सैटिस्फाइड, द असेसी इज अ नॉन रेजिडेंट हु ओन्स अ शिप और अ शिप इज चार्टर्ड बाय अ नॉन रेजिडेंट। द शिप कैरीज पैसेंजर, लाइफ स्टॉक, मेल और गुड्स शिप्ड एट अ पोर्ट इन इंडिया। द नॉन रेजिडेंट मे और मे नॉट हैव अ एजेंट रिप्रेजेंटेटिव इन इंडिया। आप प्लीज हाईलाइट करिए नॉन रेजिडेंट शिपिंग बिजनेस, नॉन रेजिडेंट एंड शिपिंग। देखो मैं समझाती हूँ। If you are not a resident of India, so you know India mein there are a lot of ports, lot of ships come to India because we are on the passage also. Kaun sa passage hai wo niche wala? Indonesian wala, the very busy passage, Strait of Malacca, theek hai, aur India se bhi bahut sab cheeze jaati hain, Red Sea se nikalte hue, chhod do, geography nahi hai, theek hai. So jo non-resident ships jab India mein aati hain aur port pe aati hain, तो उनसे उससे रिलेटेड जो भी इनकम होती है वो उसी साल में टैक्स हो जाती है जब वो यहां आ जाती हैं। व्हाई? बिकॉज दे विल मूव अहेड। वो टिकेंगी थोड़ी उनके लिए, ठीक है? पढ़ो, देखो यहां आप दोबारा से देखो। द एसएससी इज अ नॉन रेजिडेंट, नॉन रेजिडेंट है, नॉन रेजिडेंट है तो हम पकड़ नहीं सकते, ठीक है? हु ओन्स अ शिप और या फिर उसने कोई शिप चार्टर कर रखी है। सिंपल, शिप में कुछ तो था, चाहे लाइफ स्टॉक था, पैसेंजर था, कुछ तो था। और वो शिप जो है वो इंडिया के किसी पोर्ट पे आई थी, या तो सामान लोड करने आई होगी या अनलोड करने आई होगी। इफ द शिप इज देयर टू अनलोड, दैट मीन्स इट इज सेलिंग समथिंग इन इंडिया, इट विल बी मेकिंग मनी फ्लो आउट ऑफ इंडिया, तो टैक्सेशन बनना चाहिए, तो वो टैक्स देगी उस पे। देन नेक्स्ट इज द नॉन रेजिडेंट मे और मे नॉट हैव एन एजेंट रिप्रेजेंटेटिव इन इंडिया। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि मेरा कोई एजेंट है इंडिया के अंदर, तो प्लीज आप मेरा टैक्स नेक्स्ट ईयर लो। सिंपल सी बात है, वी हैव अ वेरी हाई चांस दैट देयर विल बी टैक्स इवेजन बाय द नॉन रेजिडेंट from the shipping business, because they are very movable, they are very portable. एक कंट्री से दूसरी कंट्री में जा रहे हैं तो आप कैसे ध्यान रखोगे? तो हम क्या करते हैं, जैसे वो ship हमारे port पे आके dock करती है, we tell them that we will compute your taxation, whatever your income is. आप पहले अपने taxes clear करिए, तब हम आपको port से बाहर जाने देंगे. So that time, instead of taxing their income in the next year, instead of doing the assessment,
इन द नेक्स्ट ईयर, वी आर असेसिंग इन द सेम ईयर. कोई प्रॉब्लम यहां तक? नेक्स्ट देखिए एसआई, अ पर्सन लिविंग इंडिया इधर परमानेंटली और फॉर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम. आई एम सेइंग बाय टू इंडिया इन जुलाई, बट आई हैव अर्न 2 crores फ्रॉम अप्रैल टू जुलाई, तो मुझे पकड़ सकते हो क्या? विजय माल्या भाग गया है, ठीक है, भाग गया है. तो वॉट विल यू ट्राई टू डू, वट एवर इनकम यू हैव अर्न फ्रॉम इंडिया टिल डेट, आप उसका पैसा अभी इसी प्रीवियस ईयर में अपना असेसमेंट करवा लो, ठीक है. नेक्स्ट इज इनकम ऑफ एसोसिएशन ऑफ पर्सन और बॉडी ऑफ इंडिविजुअल और आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन फॉर्म फॉर अ शॉर्ट ड्यूरेशन. मी एंड माई फ्रेंड वी हैड अ पिचकारी शॉप, पिचकारी एंड पटाखा शॉप टूगेदर. ओके, वी स्टार्टेड फ्रॉम जुलाई एंड आर ऑपरेशन एंडेड इन नवंबर. ओके, सो दे आर सेइंग इफ यू वर फॉर्म्ड फॉर अ वेरी शॉर्ट पीरियड, लेट्स असेस योर इनकम दैट ईयर ओनली, इन द प्रीवियस ईयर इटसेल्फ. देन नेक्स्ट इज इनकम ऑफ अ पर्सन ट्राइंग टू एलिनेट हिज एसेट्स विद द व्यू टू अवॉइड पेमेंट ऑफ टैक्स. नीरव मोदी जैसे क्या है कि हमारे जो भी इंडिया में टैक्स, मेरे इंडिया में बहुत सारी प्रॉपर्टीज है, ठीक है, आई हैव 10 properties, 100 properties इन इंडिया एंड आई एम सेलिंग देम वन बाय वन. क्यों सेल कर रही होंगी? बिकॉज आई माइट हैव एन इंटेंशन टू मूव आउट ऑफ इंडिया, दैट इज वाई आई एम सेलिंग एवरीथिंग दैट आई हैव इन इंडिया. नो, वंस आई एम आउट ऑफ इंडिया हाउ विल यू कैच मी? सो वी आर ट्राइंग कि आप उसी प्रीवियस ईयर में अपना टैक्स असेस करवा लीजिए जिस ईयर में आपका इनकम अर्न हुआ है. देन लास्ट इज इनकम ऑफ अ डिसकंटिन्यूड बिजनेस. इफ योर बिजनेस वॉज डिसकंटिन्यूड, then you pay the taxes in the previous year, then you get your income assessed in the previous year itself. So these are the exceptions. इस पे question आता है, पहले तो इसे star कर लीजिए, this is very important. Discontinued business, आज मैं classes पढ़ा रही हूँ, कल option ले रहा, classes खत्म, कहानी खत्म, ठीक है. हाँ जी, yes, deemed assessee होता है आनंद सिंह, ठीक है, समझ आया. सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. अगर क्वेश्चन आता है इनकम अर्न्ड इन प्रीवियस ईयर इज असेस्ड इन दैट प्रीवियस ईयर इटसेल्फ, दैट मींस वी आर टॉकिंग अबाउट एक्सेप्शंस टू असेसमेंट ईयर कॉन्सेप्ट, दैट द इनकम अर्न्ड इन अ प्रीवियस ईयर. दोबारा से, जो भी मैं इस साल कमा रही हूँ, इन 12 months में कमा रही हूँ, उसकी असेसमेंट नेक्स्ट 12 months में मानी जाती है. हाउएवर 5 cases, नॉन रेजिडेंट शिपिंग बिजनेस, डिसकॉन्टिन्यूड बिजनेस, AOP, BOI, dissolving their business. देखो याद करने की कोशिश करो इसे. Five exceptions क्या हैं? पहले हम business की बात करते हैं, ठीक है. Business में 3 हैं. क्या क्या है? Non-resident shipping. Then I have a discontinued business. Or I was a AOP, BOI formed for a short duration. नाउ रन वाली बात है अब, ठीक है. रन में क्या है? परमानेंटली और फॉर वेरी लॉन्ग टाइम आई एम लीविंग इंडिया और आई एम बेसिकली एलिनेटिंग. अभी बताती हूँ, आई एम बेसिंग एलिनेटिंग माई असेट्स इन इंडिया. किस इंटेंशन से कर रही होंगी? टू लीव फ्रॉम इंडिया ओनली. सो दैट इज वाई हियर योर टैक्सेस should be assessed in the previous year itself. We will not wait till assessment year. उसी previous year में income tax officer के पास सब कुछ होगा, वो आपकी income assess करेगा, tax liability discharge होगी, उसके बाद आप कुछ करेंगे. क्या पूछ रहे थे? कोई problem? हाँ हाँ, पता चल जाता है तभी तो पकड़ लेते हैं. अरे आप property बेचो, tax TDS कटता है. आप प्रॉपर्टी बेचो, आपको पेमेंट करने से पहले मैं आपका टीडीएस काटूंगी, पता है, न्यू प्रोविजन है. आप प्रॉपर्टी बेचोगे तो आपके बैंक अकाउंट में पैसा आएगा, बैंक अलर्ट करता है आगे अथॉरिटीज को. ये सब चीजें चलती हैं, सारी एफटीसीए, बहुत सारी रिपोर्ट्स बनती हैं इनकम. अब तो एआई का जमाना है, बहुत चीजें पता चलती है. एआईएस टीआईएस तो फिर भी साल के बाद में आती है, उससे पहले भी इनकम टैक्स अथॉरिटीज को पता चलता रहता है. हाँ, लेकिन इनकम टैक्स अथॉरिटीज को पहले ही पता चलता रहता है. जैसे फेयर में शॉप्स लगती हैं. हाँ जी हाशी, ठीक है. एसेट्स वाला पॉइंट एट लास्ट प्लीज एक्सप्लेन. अरे सिंपल, दैट आई एम सेलिंग ऑल द एसेट्स दैट आई हैव इन इंडिया, सो माय इंटेंशन वुड बी टू लीव इंडिया और टू बी आउट ऑफ इंडिया फॉर अ वेरी लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम. सो इंस्टेड ऑफ टेकिंग टैक्स फ्रॉम मी इन द नेक्स्ट ईयर, यू विल वांट टू टेक टैक्स फ्रॉम मी इन द ईयर इटसेल्फ वेरिन आई अर्न द इनकम, ठीक है. सो दिस क्वेश्चन कैन वेरी वेल कम इन योर एग्जामिनेशन. प्लीज रिमेंबर दीज 5 points. व्हेन यू आर ट्राइंग टू टेल दिस, यू हैव टू टेल दैट फर्स्ट income earned in the previous year is generally assessed in the next following assessment year.
next following financial year, that is the assessment year. However, there is an exception to this rule that the income earned in the previous year itself is assessed in the previous year only. In five cases, these are the five cases. फिर आपकी बुक में हमने आपको दिया भी हुआ है. In these cases, income of a previous year may be taxed as the income of the assessment year immediately preceding the normal assessment year. ये है law. So you know, constitution is a lawyer's paradise. सुना है? क्यों? Why? Because the language is very tough. The language is very tough. अब देखो जो मैंने आपको सिंपल भाषा में बोला, PY is equals to AY. उसको देखो कॉम्प्लेक्स में कैसे लिखा हुआ है. पढ़ो. In these cases, income of a previous year, income of a previous year 24-25 may be taxed as the income of the assessment year. Income of the assessment year immediately preceding the normal assessment year. तो normal assessment year क्या होता? 25-26. क्या बोल रहा है? बस उससे पहले वाला assessment year. That means 24-25. So this is law. नहीं समझ आया तो छोड़ दो. हाँ हाँ, मतलब काम तो चला नहीं है. अब ऐसे तो मैं बोलूंगी नहीं, है ना. कॉन्स्टिट्यूशन में हम बोलते हैं लॉयर्स पैराडाइज, यहाँ पे हम बोलते हैं सीए पैराडाइज. रिटर्न कैसे बनेगी भाई? दिस इज हाउ लॉज आर मेड, बिकॉज लॉज में बहुत सारे जुडिशियल इंटरप्रिटेशन रहते हैं. सो द लॉ की लैंग्वेज कैन नॉट बी अ वेरी वेरी सिंपल लैंग्वेज. चलिए जी, अब तो हमने कर लिया है प्रीवियस ईयर असेसमेंट ईयर कर लिया हमने. यहाँ पर ना आप एक प्रीवियस ईयर के साथ में अपने लिए लिख लीजिए, प्रीवियस ईयर जहाँ पे आपने टॉपिक लिखा है ना अपने रजिस्टर्स में, वहां पे लिख लीजिए स्टार बना के कि एक टॉपिक हम करेंगे प्रीवियस ईयर इन केस ऑफ अनडिस्क्लोज्ड इनकम. प्रीवियस ईयर इन केस ऑफ अनडिस्क्लोज्ड इनकम. प्रीवियस ईयर इन केस ऑफ अनडिस्क्लोज्ड इनकम. ओल्ड बुक में पेज नंबर 107 है आपकी बुक में. मिसलेनियस चैप्टर है ना, एक मिसलेनियस चैप्टर देखिए यार, एक तो नई बुक देखनी पड़ेगी मुझे कोई. देखो अपने इंडेक्स में देखना, मिसलेनियस चैप्टर 68, न्यू बुक 68, ओल्ड बुक पेज नंबर 107. प्लीज वहां पे लिख लीजिए जहां पे आपने प्रीवियस ईयर लिखा है, प्रीवियस ईयर के साथ में प्लीज लिखिए स्टार बनाकर प्रीवियस ईयर इन केस ऑफ अनडिस्क्लोज्ड इनकम. पेज 107 न्यू बुक, पेज 68 ओल्ड बुक, नहीं न्यू बुक, पेज 107 न्यू बुक. मैं आपको सिंपल लैंग्वेज में बता देती हूँ कि इसका मतलब क्या है, ठीक है. हमें लिखना नहीं है एग्जाम में, दिस इज फॉर योर बेटर अंडरस्टैंडिंग ऑफ इनकम टैक्स इटसेल्फ. हाँ जी, कहाँ पे कंफ्यूज है हम? हाँ मत पढ़ो, उसमें कुछ लिखा नहीं है. मैं जो बताने वाली हूँ मैं ही बताने वाली हूँ, ठीक है. शांत भाई और बहनों, क्या प्रॉब्लम है? 107 न्यू ओल्ड बुक, 68 न्यू बुक. मिसलेनियस चैप्टर देखना तुम्हारी न्यू बुक में कहां पर है, पेज नंबर. हाँ 68 ही तो है. पेज नंबर 29, पेज नंबर 29 टैक्सेशन ऑफ अनडिस्क्लोज्ड इनकम. पेज नंबर 29 टैक्सेशन ऑफ अनडिस्क्लोज्ड इनकम. गुड, टैक्सेशन ऑफ अनडिस्क्लोज्ड इनकम टॉपिक है, ठीक है. मैं बताने की कोशिश कर रही हूँ, ये बाद में मुझे कवर करना है, सिर्फ आपको बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए. दिस इज नॉट फॉर राइटिंग पर्पसेस, ओके एट ऑल. सो आई सेड द इनकम अर्नड इन द प्रीवियस ईयर शुड बी टैक्सेबल इन द नेक्स्ट असेसमेंट ईयर. लेकिन क्या होता है, कुछ मेरी अनडिस्क्लोज्ड इनकम होती है. मैं एक आपको एग्जांपल देती हूँ. फॉर एग्जांपल, आई रिसीव फीस फ्रॉम यू, ठीक है. मेरी बुक में फीस दिख रही है, रिसीव फ्रॉम सत्यम, रिसीव फ्रॉम सत्यम रुपीज 60,000 मेरे पीएनएल के साइड में दिख रही है, क्रेडिट साइड में दिख रही है, कैश में. लेकिन जब मैंने इनकम टैक्स पे किया तो मैंने सत्यम की फीस को इंक्लूड नहीं किया था मेरे इनकम के अंदर, ठीक है. अब कुछ हुआ मेरे साथ ऐसा, कुछ सर्च सीजर कुछ हुआ मेरे साथ ऐसा, दैट इट वाज डिस्कवर्ड, यू नो, कच्चे पेपर सुना है, कच्चा पेपर पक्का पेपर सुना है, कच्चे रिकॉर्ड्स पक्के रिकॉर्ड्स. तो मेरे कच्चे रिकॉर्ड्स पकड़े गए. फॉर पीपल हु अंडरस्टैंड इंग्लिश, सो बेसिकली यू नो देर आर रफ रिकॉर्ड्स दैट वी मेंटेन. फॉर कैश ट्रांजेक्शन वी डू नॉट मेंटेन देम ऑन द रियल पेपर्स, बिकॉज देन वील हैव टू पे टैक्स. नो, सो आपको रिसीट्स नहीं मिलती है दुकानदारों से. क्यों नहीं मिलती है? बिकॉज देन दे विल हैव टू शो दैट इनकम. अगर सब आपको बिल देंगे
तो उनको जीएसटी डिपॉजिट कराना पड़ेगा ना, होगा ना ये. सो क्या हुआ बाद में, देयर वाज सम सर्च एंड सीजर और मुझे कच्चे में ऑन द टेम्पररी पेपर्स आई रियलाइज दैट देयर वाज सम क्रेडिट ऑफ 60,000 फ्रॉम सत्यम. एंड ऐसे करके पता चला देयर वाज देयर 1000 स्टूडेंट्स जिनका 60,000 वाज नेवर असेस्ड फॉर इनकम टैक्स पर्पसेस. हां अब तो क्या करें, अब वो इनकम रैंकर्स ने कब अर्न करी थी, वो इनकम रैंकर्स ने अर्न करी थी आज से 20 साल पहले. सो इट शुड हैव बीन टैक्स्ड इन दैट प्रीवियस ईयर इन विच इट वाज अर्न्ड. लेकिन इन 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 अनडिस्क्लोज्ड इनकम्स के केस में क्या होता है, जिस साल वो इनकम डिस्कवर की जाती है उस साल ही उनको प्रीवियस ईयर उनका समझ कर टैक्स कर देते हैं. सो द रूल इज व्हेन यू अर्न द इनकम दैट वॉट एवर इनकम यू अर्न ड्यूरिंग द प्रीवियस ईयर इज ओनली टैक्सेबल. सो सपोज करिए 24-25 में anybody who has a problem with hindi here please let me know, I'll try to go to english only, however yahan pe samajhne wale hindi likhte rehte hain. To 24-25 when my previous year 24-25 itr I am filing, I will only include the incomes that I have earned in the year 24-25. However my temporary papers, my kaccha papers were discovered and they realized that in the year 2001 to 2002 I earned an income of 6 crores also which was not taxed. So this should have been taxed in the previous year 2001-2002 lekin discover abhi hui hai, earn pehle hui thi, wo bhi isi saal taxable ho jayegi. Even though it is not earned in this year, it is discovered in this year, then also it is taxable in this previous year. So jab hum taxation of undisclosed income karenge, so I'll be able to tell you in better detail, but do you understand, even though not earned, just discovered, that is also taxable in this year. एनी प्रॉब्लम? क्या हुआ, फ्यूज उड़ गए क्या? हाँ मैं सीए हूँ मुझे पता है, लेकिन इन सबका पैसा लगता है, ठीक है. नो टैक्स प्लानिंग, नो टैक्स इवेजन. व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज यस, योर क्वेश्चन इज वैलिड, बट वी आर हियर फॉर सम अनदर पर्पस, दैट इज एथिकल टैक्सेशन. ठीक है, वी विल नॉट टॉक अबाउट हाउ टू डू टैक्स इवेजन, हाउ टू डू टैक्स मैनिपुलेशन, वी कैन नॉट टॉक अबाउट टैक्स प्लानिंग. इससे मुझे याद आया, वी कैन डू दिस टॉपिक ऑल्सो. चलिए पहले आपको थोड़ा सा आगे चलते हैं, और करना यार मैम हम लोग. हाँ जी मैम, बोलिए बोलिए. जो अनडिस्क्लोज्ड इनकम वाला केस है, इसमें इंटरेस्ट भी चार्ज होगा फिर, क्योंकि हाँ ठीक है. आई नो दुहन, यू हैव अ लॉट ऑफ क्वेरीज, बट द पॉइंट इज दैट इज नॉट रेलेवेंट फॉर अस. होता होगा यार इंटरेस्ट पेनल्टी, बहुत कुछ लगता होगा. अगर मैं तुम्हें बताना लगूं तो 300% का टैक्स है कंसीलमेंट के ऊपर, लेकिन द पॉइंट इज इट इज नॉट एट ऑल रेलेवेंट फॉर यू. सपोज करो तुम्हारे पास 100 रुपए की इनकम थी और 30 रुपए का टैक्स था, कंसीलमेंट की वजह से पेनल्टी लग गई 300% की, तो 30 का 300% कितना हुआ, 90. 30 प्लस 90 कितना हुआ, 120. इनकम कितनी थी, 100, देना कितना पड़ा, 120. अब बताओ अगर मैं तुम्हें ऐसी इंटरेस्टिंग बातें बताऊंगी तो तुम मेरी क्लास में तो आओगे लेकिन तुम एग्जाम में फेल हो जाओगे. ठीक है, आई कैन मेक दिस क्लास वेरी इंटरेस्टिंग, बट द पॉइंट इट इज नॉट रेलेवेंट फॉर यू. ठीक है, ओके. देन these exceptions have been incorporated to ensure that smooth collection of income tax from the aforesaid taxpayers who may not be traceable if the tax assessment procedure is postponed till the commencement of normal assessment year. In simple terms, that because these five people may not be traceable by the income tax authorities and we do not want to miss out on the taxes that we should be recovering from them, that is why there is an exception of previous year is equals to assessment year concept. Okay, now let's talk about taxation from a very practical point of view. So in taxes, we have five heads. We have five heads. What are the five heads of income? First is salary, which is coming out of an employer-employee relationship. Then next is PGBP, profit and gains from business and profession. The full name is profits and gains from business and profession. Is anybody trying to ask anything? श्रीपना दास, टैक्सेबल टॉइस हम नहीं सोचेंगे दास, वी डोंट हैव टू थिंक लाइक दैट. हाँ कोमल, आप दोबारा से क्लास देखना, ठीक है. मैं दोबारा से नहीं बता सकती, इट विल टेक सब्सटैंशियल टाइम, मैंने आपको पहले भी बताया. सो दिस इज प्रॉफिट एंड गेन्स फ्रॉम बिजनेस एंड प्रोफेशन. देन नेक्स्ट वन इज हाउस प्रॉपर्टी, अनदर वन इज, so this is basically any income that I am earning from my business. For example, business of running an educational institute. For example, profession of a CA, doctor, lawyer, another etc., engineer. Then there is house property.
इनकम दैट इज दैट आई एम अर्निंग फ्रॉम दी प्रॉपर्टी. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल रेंटल इनकम दैट वी जनरली डिराइव फ्रॉम देम. देन नेक्स्ट कैपिटल गेन्स. So that means I am gaining something out of a capital asset that I am selling. Okay, for example, that I am selling. For example, I had a house and I sold my house. So that is not my house property income. That was, that house was my capital asset and I sold it. So that is my capital gains. Okay, and the last one is income from other sources. If anything is not covered under all these heads, it will go to income from other sources. So this is also a residual head of income. Okay. Now there is a concept called sources. एक होता है head. Head होते हैं पांच ही. Okay. However, sources क्या होता है? So in case of PGBP head. So Disha Agarwal might have an educational institution, might have a petrochem extraction business, might have a pharmaceutical business also. Okay. So all these are covered under one head. That is PGBP head. But I have different sources. My sources might be a lot of them. For example, my house property is only one head, but I might have 10 houses. So I have 10 sources of income, but only one head. That is house property. So your sources can be more than 5. They can be infinite also. Matlab infinite as in 20, 30, 50, 60, depending upon the kind of business value. Reliance. There's a lot of verticals, okay? Lot of businesses going on. But the heads will only remain 5. 5 businesses only. Komal, main nahi explain kar sakti abhi. Aap please usko ek bar dobara se dekhiyega. Theek hai? Maine aapko acche se samjhaya hai. Then, aap dekhiye, apni book mein dekhiye, please. Achha, iske alawa, aapne likh liya, please, apne registers mein. Jahan pe humne kiya tha. Kahan tak the hum? Haan? Previous year, assessment year. Assessment year mein ek wo likhiye. ब्रैकेट में एक्सेप्शन लिखिए. एक्सेप्शन असेसमेंट ईयर जहां पे आपने लिखा है, मैंने आपको बोला था ना एक टेबल ऑफ कंटेंट बनाते चलना है आपको. तो असेसमेंट ईयर के साथ में आपको क्या याद रखना है? एक्सेप्शन टू असेसमेंट ईयर दैट योर प्रीवियस ईयर इज ओनली योर असेसमेंट ईयर. ठीक है, ये वाला पॉइंट हुआ. देन नेक्स्ट इज हेड्स ऑफ इनकम क्या होता है एंड सोर्सेज ऑफ इनकम क्या होता है. समझ आ गया? हेड्स एंड सोर्सेज ऑफ इनकम. और समझते हैं, एक होता है डिडक्शन. This is just for you to understand. ठीक है, और एक होता है exemption. Exempt का मतलब क्या होता है? ये कभी आपकी इनकम का पार्ट था ही नहीं. डिडक्शन का मतलब क्या होता है? That it was a part of your income. First we will include that in your income and then we will give you a deduction. ठीक है, आपकी बुक्स में पेज नंबर देखिए, इसी चैप्टर में लास्ट में दे रखा है, इसी चैप्टर के लास्ट में एग्जेम्पशन एंड डिडक्शन डिफरेंस दिख रहा है. नहीं नहीं, इसी चैप्टर में, इसी चैप्टर में दो पेजेस आगे जाइए प्लीज. हेल्थ एंड एजुकेशन सेस राउंडेड ऑफ मेथड ऑफ अकाउंटिंग दिख रहा है. मुझे बुक दो यार एक. हाँ, पेज नंबर 4, पेज नंबर 4. हाँ, पेज नंबर 4 दिख रहा है. Exemption and deduction difference. If an income is exempt from tax, it is not included in the computation of income. Exempt income can never exceed the exemption can never exceed the amount of income. Deduction is generally given from the income chargeable to tax. Deduction can be. चलो इस पे दो मिनट बाद आते हैं. पहले आप इस पे चलिए. वापस आइए वहीं पे जाइए. Computation of net taxable income of the assessee. वापस जाइए. We are not doing deduction and exemption अभी. चलो वापस जाओ. गो बैक प्लीज. सी हाउ डू वी कंप्यूट द इनकम. हाउ डू वी कंप्यूट द इनकम, लेट्स सी दैट. लिखिए अपने रजिस्टर्स में कंप्यूटेशन ऑफ टैक्सेबल इनकम और टोटल इनकम. कंप्यूटेशन ऑफ Anybody trying to do numerical part, this is the most important one. Three names se jante hain ise: taxable income, net taxable income, or total income.
ये एक्चुअली में दिस इज एक्चुअली दैट इनकम ऑन विच टैक्स रेट्स आर एप्लीकेबल. ठीक है, कैसे ढूंढते हैं वो बात करेंगे. ठीक है, हेडिंग लिख लिया आपने, क्या हुआ? नहीं, ठीक है, हेडिंग लिख ली, लिखिए स्टेप वन. स्टेप वन, डिटरमाइन रेजिडेंशियल स्टेटस. डिटरमाइन रेजिडेंशियल स्टेटस ऑफ असेसी. दैट इज योर फर्स्ट पॉइंट. लिखा. सेकेंड लिखिए क्लासिफिकेशन ऑफ इनकम अंडर फाइव हेड्स. हाँ, स्टेप टू, क्लासिफिकेशन ऑफ इनकम अंडर फाइव हेड्स. ठीक है, कौन से हैं फाइव हेड्स? सैलरी, हाउस प्रॉपर्टी, पीजीबीपी, कैपिटल गेन्स, आईओएस. स्टेप थ्री, स्टेप थ्री, कंप्यूट इनकम अंडर ईच हेड. कंप्यूट इनकम अंडर ईच हेड बाय अप्लाइंग आईटीए. कंप्यूट इनकम अंडर ईच हेड बाय अप्लाइंग इनकम टैक्स एक्ट. ठीक है, यहां पे स्टार बनाइए. नेक्स्ट पॉइंट स्टार, स्टार. टेक केयर ऑफ द प्रोविजंस. टेक केयर ऑफ, टेक केयर, या टेक केयर की जगह लिखिए अप्लाई क्लबिंग ऑफ इनकम अप्लाई क्लबिंग ऑफ इनकम रिलेटेड स्टेप्स. लिखिए ग्रॉस टोटल इनकम. नेक्स्ट इज ग्रॉस टोटल इनकम. नेक्स्ट स्टेप इज ग्रॉस टोटल इनकम. बुक देना एक बार, कोई न्यूमेरिकल बुक लाया ना. हाँ, ग्रॉस टोटल इनकम. नेक्स्ट स्टेप इज ग्रॉस टोटल इनकम. नेक्स्ट स्टेप डिडक्शन अंडर सेक्शन, डिडक्शन अंडर चैप्टर. हाँ, जो भी स्टेप होगा. फोर्थ स्टेप था ग्रॉस टोटल इनकम आ जाएगी. ओके, फोर्थ स्टेप इज ग्रॉस टोटल इनकम. फिफ्थ स्टेप इज डिडक्शंस अंडर चैप्टर, अंडर चैप्टर 6A. डिडक्शंस अंडर चैप्टर 6A. लास्ट लिखिए इज इक्वल्स टू. खत्म हो गया सब कुछ, खत्म हो गया सारे स्टेप्स खत्म. अब आ जाएगी हमारे पास टोटल इनकम, या फिर इसे हम बोलते हैं टैक्सेबल इनकम. ये जीटीआई का मतलब होता है ग्रॉस टैक्सेबल इनकम. ग्रॉस टैक्सेबल इनकम, और ये होती है नेट टैक्सेबल इनकम. जहां पे ये क्लबिंग प्रोविजंस लिखा है ना, इसके साथ में लिखिए सेट ऑफ एंड कैरी फॉरवर्ड ऑफ लॉसेस आल्सो. सेट ऑफ एंड कैरी फॉरवर्ड ऑफ लॉसेस, इसी में लिख लीजिए सेट ऑफ एंड कैरी फॉरवर्ड ऑफ लॉसेस. एटी सी टू एटी यू. रुचि, लास्ट स्लाइड क्या थी? मुझे खुद को नहीं पता यार. मैम कहां पे लिखना है सेट ऑफ? जहां पे क्लबिंग लिखा है
अप्लाई क्लबिंग रिलेटेड प्रोविजंस वहीं पे लिख लीजिए. ऑल्सो कंसिडर सेट ऑफ एंड कैरी फॉरवर्ड ऑफ लॉसेस. लास्ट में आपकी टोटल इनकम. ठीक है चलिए. हेड्स एंड सोर्सेस, फाइव हेड्स एंड डिफरेंट सोर्सेस. यार रुचि मिलता नहीं है जो लिख देते हैं ना, पता नहीं कहाँ चला जाता है. मिल गया. ठीक है देखिए अपनी बुक्स देखिए. आपके बुक में हमने दे रखा है कॉम्प्यूटेशन ऑफ नेट टैक्सेबल इनकम. सो क्या है, आपने यू रिसीव सैलरी इनकम और यू मेड योर ओन पीएनएल अकाउंट. ठीक है, यू विल हैव सम प्रॉफिट. लेट मी ट्राई टू एक्सप्लेन. आप अपने बुक्स में देखिए. मैम ये आईओएस क्या लिखा है आपने, फिफ्थ हेड? इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज. इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज. एक तो पहले अपने आप को सब लोग थोड़ा जगा लो, बिल्कुल डेड हो गए हो. अरे वहीं पर जहां पे हम अभी कर रहे थे, पेज नंबर 1-2 होगा ना आपका, कॉम्प्यूटेशन ऑफ नेट टैक्सेबल इनकम बना हुआ होगा. ओके सो रिमाइंड मी टू सेंड यू अ स्क्रीनशॉट. आई विल सेंड यू अ स्क्रीनशॉट. ठीक है तो हम क्या करते हैं, प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड व्हाट आर वी डूइंग. देयर इज नो पेज नंबर, मुझे बताना, मैं स्क्रीनशॉट भेजूंगी आपको. ठीक है सो व्हाट वी आर ट्राइंग टू डू, प्लीज लिसन, वी हैव टू अप्लाई टैक्स रेट. ठीक है, टैक्स कैलकुलेशन के लिए आपको टैक्स रेट अप्लाई करना पड़ेगा, लेकिन किस पे? व्हाट इज द इनकम? वो इनकम जो आपकी सीटीसी दिख रही है एज इट इज या क्या? तो हम उसके लिए क्या करते हैं, हम उसके लिए पूरा एक कॉम्प्यूटेशन करते हैं. हम पूरा एक चार्ट बनाते हैं, कॉम्प्यूटेशन ऑफ टोटल इनकम और टैक्सेबल इनकम इन केस ऑफ एसएससी. या आप बना लीजिए, लिखिए लिखिए. चलिए है ना, ओल्ड बुक में है तो फिर कोई बात नहीं, मैं स्क्रीनशॉट ही भेजूंगी. बेसिकली हम क्या करने की कोशिश कर रहे हैं, हाँ भेज दो. सो समबडी सेंडिंग यू अ पिक्चर इन द ग्रुप इटसेल्फ. सो वी आर ट्राइंग टू कैलकुलेट व्हाट इज द इनकम ऑन विच द टैक्स रेट हैज टू बी अप्लाइड. तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, वी ट्राई टू अंडरस्टैंड द रेजिडेंशियल स्टेटस. प्लीज अगर समझ पा रहे हो यहां से, प्लीज स्टार्ट करते हैं दोबारा. देखो समझने की कोशिश करो. सबसे पहले स्टेप होता है रेजिडेंशियल स्टेटस समझना. फॉर एग्जाम्पल आप रेजिडेंट हैं या नॉन रेजिडेंट हैं फॉर द पर्पजेज ऑफ इनकम टैक्स एक्ट. आपको कल की क्लास में और बेटर समझ आएगा. इफ यू आर अ नॉन रेजिडेंट देन ओनली योर इनकम अर्नड फ्रॉम इंडिया वुड बी टैक्सेबल इन इंडिया. सही है ना, इफ आई एम अ यूएस सिटीजन एंड आई एम अर्निंग समथिंग फ्रॉम इंडिया देन ओनली दैट इनकम शुड बी टैक्स इन इंडिया. इफ आई एम अर्निंग समथिंग फ्रॉम यूएस वाई शुड आई पे टैक्सेज इन इंडिया? फिर तो बढ़िया है, इंडिया विल से सारी कंट्री के जितने भी लोग हैं सब लोग हमें टैक्स देंगे, नहीं ना? बट इफ आई एम अ रेजिडेंट ऑफ इंडिया, इंडिया में इनकम टैक्स में कॉन्सेप्ट होता है रेजिडेंट नॉन रेजिडेंट का. इफ आई एम अ रेजिडेंट ऑफ इंडिया ऑल माई इनकम्स इफ अर्न फ्रॉम इंडिया और फ्रॉम एनी अदर कंट्री वुड बी टैक्सेबल इन इंडिया. तो सबसे पहले तो हम डिटरमाइन करते हैं कि आप रेजिडेंट हैं नॉन रेजिडेंट हैं. अगर आप रेजिडेंट होंगे तो आपकी सारी इनकम्स हम लोग इंक्लूड करेंगे. अगर आप नॉन रेजिडेंट होंगे तो ओनली द इनकम अर्न फ्रॉम इंडिया शुड बी टेकन इनटू अकाउंट. ठीक है, देन हम लोग क्या करेंगे, व्हाट एवर योर इनकम्स आर वी विल ट्राई टू डिवाइड इट इनटू हेड्स. ये सैलरी इनकम है, ये पीजीबीपी है, ये कैपिटल गेन्स आईओएस और ये सब है. अब नाउ जब हम पीजीबीपी की इनकम का कॉम्प्यूटेशन करते हैं, सपोज करिए आपने अपना प्रॉफिट एंड लॉस बनाया था. सो वी आर डूइंग कॉम्प्यूटेशन ऑफ टोटल इनकम. सो आपने लिया सैलरी, पीजीबीपी एंड सपोज करिए आईओएस. सैलरी थी आपकी 10 लाख और आईओएस में आपने 1 लाख रुपीज का इंटरेस्ट रिसीव किया था. सो योर यू हैव एन एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन. ठीक है, यू हैव एन एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन दैट इज अर्निंग रुपीज 1 करोड़. ये 1 करोड़ कहां से आ रहा होगा? आपके पीएनएल अकाउंट से आ रहा होगा. हाउ विल यू सी दैट व्हाट इज रैंकर्स अर्निंग? By seeing their P&L account that you create as per your financial accounts, right or not? तो वो आपने 1 करोड़ यहाँ पे लिख लिया,
बट इनकम टैक्स सेज नो दिस इज नॉट योर पीजीपीबी इनकम. आपने जो भी अपनी इनकम अपने फाइनल अकाउंट से निकाली है उसमें से आई विल एड सम ऑफ द एक्सपेंसेस, कुछ एक्सपेंसेस को आई विल डिसअलाउ. फॉर एग्जाम्पल इफ यू हैव डन एनी पर्सनल एक्सपेंस, सपोज करिए रैंकर्स इंस्टीट्यूट वॉज अ कंपनी एंड इट वॉज अर्निंग अ पीजीबीपी इनकम ऑफ 1 crore रुपीज एंड सर मेड एन एक्सपेंस ऑफ ट्रिप टू सिंगापुर वर्थ रुपीज 20 lakhs एंड ही डेबिटेड दैट इन पीएनएल अकाउंट. ओके द इनकम टैक्स विल से नो पर्सनल एक्सपेंस वुड बी अलाउड टू यू एज अ डिडक्शन, तो एड इट बैक, 20 lakh विल बी एडेड एंड देर विल बी सम स्पेशल discounts or some special expenses that are allowed to you, those expenses will be deducted, let's suppose 10 lakhs. So overall what will be your profit? Are? So your income as per Income Tax Act from PGBP head is not 1 crore, it is 1 crore 10 lakh rupees. That is what we are trying to say here. Computation of income under each head by applying Income Tax Act. अभी जब हम आगे चैप्टर्स करेंगे कैपिटल गेन्स, सो कैपिटल गेन्स में 10% लगेगा 20% लगेगा, कौन सा लॉन्ग टर्म कैपिटल होगा कौन सा शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन होगा, ये सब भी तो हम यहीं पे देखेंगे. ये सब करते वक्त वी विल ट्राई टू सी क्लबिंग ऑफ इनकम का कॉन्सेप्ट. क्लबिंग ऑफ इनकम क्या होता है, दिस इज वेरी न्यू लेकिन यू विल अंडरस्टैंड एज वी गो अलॉन्ग विद द क्लासेस. 7 lakh रुपीज तक करंटली इन इंडिया इफ यू आर फॉलोइंग न्यू स्लैब सिस्टम, इफ यू आर अर्निंग 7 lakh रुपीज देर इज नो टैक्स ऑन यू. Suppose I was earning 8 lakh rupees, so I had to pay tax, because now 1 lakh rupees taxable. What I did was, I diverted that income to my husband. I said, I earned 7 lakh rupees, he earns 1 lakh rupees. On 7 lakh, there is no tax. On 1 lakh, there is no tax. So there is no tax at all. However, I did this in order to evade the taxes. And then the clubbing of income provisions will apply. India mein bahut hota hai. Husbands buy property in the name of their wives. They earn rental income of in the name of their wives. Jabki inki income kiski honi thi? Husband ki honi thi. To clubbing ke provisions lagte hain. Then set off and carry forward of losses will be there. It is a very important chapter we'll do. Fir usse hum, jab hum ye sab kar lenge, to humara aa jayega gross total income. This is your gross income. Ek minute. Fir usme se jo bhi hume deductions allowed hain under chapter 6 se, 80C to 80U, we will deduct them. और जो हमारे पास लास्ट में टोटल इनकम आएगी उसके ऊपर अब इनकम टैक्स अप्लाई होगा. सपोज यहां से स्टार्ट करते करते हम स्टार्ट किए थे 50 लाख से और कुछ एडिशन सब्ट्रैक्शन करते करते वी वेंट टू 40 lakh. सो द 40 lakh विल बी नाउ योर इनकम फॉर द इनकम टैक्स पर्पसेस. एंड ऑन दोस 40 lakh, सपोज यू वर अ कंपनी एंड द रेट ऑफ इनकम टैक्स इज 25%, सो ऑन 40 lakh 25% विल बी अप्लाइड एंड दिस इज हाउ योर इनकम टैक्स विल बी कैलकुलेटेड. समझ आया? हाँ, क्या देखना है उसमें? अरे तुम्हें बताऊंगी ना, पीजीबीपी पढ़ाऊंगी तब बताऊंगी ना. अगर अभी से बता दिया तो पीजीबीपी बताना पड़ेगा 4 घंटे. ठीक है, अब देखिए आपके पास एक स्क्रीनशॉट भेजा हुआ है इन्होंने. कैन यू सी, है आप लोगों के पास स्क्रीनशॉट? चलिए इसको छोड़िए, हम स्लैब रेट लिखेंगे. स्क्रीनशॉट छोड़िए, स्लैब लिखिए प्लीज. अपनी बुक्स में ठीक करिए, टैक्स रेट्स लिखा हुआ है आपकी बुक में? हाँ लिखा हुआ है क्या? पेज नंबर बताइए. हाँ पेज नंबर 4 पे प्लीज देखिए, टैक्स रेट फॉर इंडिविजुअल फॉर असेसमेंट ईयर 25-26 अंडर रेगुलर टैक्स रिजीम लिखा हुआ है. हाँ ठीक है, नहीं न्यूमेरिकल वाली बुक में लाने की जरूरत नहीं है, आप लिख लीजिए, मैं लिखवाऊंगी, आप उसको ठीक कर लीजिएगा. ठीक है, माय एम इज टू गिव यू व्हाट आर द करंट स्लैब रेट्स. ठीक है, बिकॉज दैट इज इंपॉर्टेंट. सो क्या होता है, फॉर इंडिविजुअल वी आर टॉकिंग अबाउट इनकम टैक्स रेट्स फॉर ए वाई 2025-2026 इन केस ऑफ इंडिविजुअल. ठीक है, अब इसमें दो चीजें हैं, एक है ओल्ड टैक्स रिजीम और एक है ऑल्टरनेटिव टैक्स रिजीम. ठीक है,
इसका इसको ब्रैकेट में लिख सकते हैं न्यू, ऐसे मत लिखना, अभी मत लिखना, पहले हम ओल्ड लिखेंगे, मैं बस बता रही हूँ, इसको रुक जाओ अभी, ठीक है, पुट इट ऑन होल्ड, पुट इट ऑन होल्ड. आपके पास इनकम टैक्स में दो ऑप्शंस हैं, इन रेट्स पे अप्लाई कर लीजिए या इन रेट्स पे अप्लाई कर लीजिए. आई ऑलरेडी टॉक टू यू अबाउट दिस व्हाइल टॉकिंग अबाउट सिंप्लीफिकेशन ऑफ इनकम टैक्स एक्ट. ओल्ड टैक्स रिजीम में रेट्स हाई हैं लेकिन आपको कुछ डिडक्शंस मिलती रहती हैं. हाउएवर गवर्नमेंट इज ट्राइंग टू इंट्रोड्यूस अनदर स्कीम, ऑल्टरनेट टैक्स रिजीम और न्यू टैक्स स्लैब रेट्स, जहां पे हम क्या कर रहे हैं, वी आर नॉट प्रोवाइडिंग यू अ लॉट ऑफ डिडक्शंस, वी आर नॉट प्रोवाइडिंग यू अ लॉट ऑफ डिडक्शंस बट वी आर रिड्यूसिंग योर इनकम टैक्स रेट समहाउ. मैंने आपको बताया भी था, बिकॉज जेंजीज डू नॉट बिलीव इन सेविंग्स. ठीक है, आपकी ओल्ड टैक्स रिजीम में क्या होता है, लिखिए, एज पे डिपेंडेंट होता है. अगर आप सुपर सीनियर सिटीजन है, ओल्ड टैक्स रिजीम में यहां पे लिखिए, एक बार मुझे बनाने दीजिए, आप साथ में बना लीजिए, सुपर सीनियर सिटीजन. इंडिविजुअल हमें इंडिविजुअल के लिए देख रहे हैं. अगर आपकी एज लेस देन 60 इयर्स है, आप कौन से टैक्स ब्रैकेट में आ रहे हैं, इधर वाले में आ रहे हैं. अगर आपकी एज 60 है या 60 से ज्यादा है, ग्रेटर देन एंड इक्वल टू 60 इयर्स, तो आप क्या बन जाएंगे, सीनियर सिटीजन बन जाएंगे. और अगर आपकी एज 80 या 80 इयर्स से ज्यादा है, तो आप बन जाएंगे सीनियर सिटीजन. ठीक है, सुपर सीनियर सिटीजन. अब मैं आपको क्यों बोलती हूँ कि आप टैक्सेशन में प्रैक्टिकल्स मत करिएगा, क्योंकि मैं आपको बताऊंगी जो 1 अप्रैल को पैदा हुआ है उसको भी हम 80 साल का मान लेंगे. छोटी छोटी, वेरी स्मॉल स्मॉल डिटेल्स आर देयर, एंड अगर क्वेश्चन थोड़ा भी ट्विस्टेड हुआ तो यू विल लूज इट. ठीक है, लिखिए इसमें क्या है हमारे पास, यहाँ पे टैक्स रेट है. ठीक है, देर इज नो टैक्स, देर इज नो टैक्स फॉर एन इंडिविजुअल इफ योर इनकम इज अप टू 2.5 लाख रुपीज. ठीक है, सीनियर सिटीजन के केस में इट इज अप टू 3 लाख, सुपर सीनियर सिटीजन के केस में इट इज अप टू 5 लाख. देन 5% यहां पे तो होगा नहीं, यहां पे है 3,01,000 से लेके 5 लाख तक, यहां पे है 2,50,001 से लेके 5 लाख तक. All those who are going for numerical. Then there is 20%. This is 5,01,000 to 10 lakh. This is common for all. मैं एक ही बार लिख देती हूँ इसीलिए. 5,01,000 to 10 lakh. And then 30% for greater than 10 lakh. So this is your old tax slabs as per amended Income Tax Act. ठीक है, जब मुझे उसको वैसे ही देना है तो मैं वैसे ही दे दूंगी. सो दिस इज योर ओल्ड स्लैब. ये 60 इयर्स वाले लोगों के लिए भी है और ये नॉन रेजिडेंट के लिए भी है, प्लस नॉन रेजिडेंट. नॉन रेजिडेंट इररिस्पेक्टिव ऑफ एज, एनी एज, उसकी टैक्सेशन इसके हिसाब से होगी. ये आपका ओल्ड टैक्स रिजीम है. जिन लोगों को प्रैक्टिकल नहीं करना है, कन्वीनियंटली इग्नोर भी कर सकते हैं. ठीक है, नॉन रेजिडेंट एनी एज. ठीक है, अब नाउ देयर इज, अब ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, दैट इज न्यू टैक्स रिजीम. ठीक है,
हाँ तो मैंने इसीलिए वो स्लैब्स को वन वन के हिसाब से लिखा है. तो क्या होता है, सपोज करिए आपकी इनकम लेट्स सपोज आई एम गिविंग यू एन एग्जांपल दैट योर इनकम इज 12 लाख रुपीज. टोटल इनकम जो अभी हमने कंप्यूट की थी ना, टोटल इनकम नेट टैक्सेबल इनकम वो आई आपकी 12 लाख रुपीज. एंड आई एम एन इंडिविजुअल, आई एम नॉट मोर देन 60 ईयर्स, सो आई विल फॉल इन दिस स्लैब. ओके, तो अप टू 2.5 लाख मेरे ऊपर कोई टैक्स नहीं है. नेक्स्ट, फॉर नेक्स्ट 2.5 लाख टू 5 लाख मेरे पर कितना टैक्स है, 5%. कितना आएगा ये? हाँ, 12,500. अब मेरी इनकम में 5 लाख से 10 लाख रुपए जो मेरे इनकम का है उसके लिए मेरे को कितना देना पड़ेगा, 20%, 1 लाख. और मेरा 1 लाख 10 लाख से ऊपर कितना है 12 लाख में, 2 लाख. 2 लाख का 30% कितना होता है, 60,000. सो 172,500 इज माई टैक्स. फिर इस पे सेस लगेगा, 4% का सरचार्ज लगेगा, कहानी आऊंगी. ठीक है, सो दिस इज हाउ इट इज कैलकुलेटेड. जो तुम बोल रहे थे ना वो ऐसे ऐसे होता है. ठीक है, आप लिखिए अब बजट 2024. बजट 2024 चेंजेस, या लिखिए इसमें लिखिए न्यू स्लैब रेट्स, या इसको एक्चुअल में जो टेक्निकल वर्ड है दैट इज ऑल्टरनेटिव टैक्स रेजीम. सेक्शन कौन सा है, सेक्शन है 115 BAC, सेक्शन 115 BAC. अरे फिर तो बहुत आसान है तुम्हें पढ़ाना. ठीक है, बढ़िया. ठीक है, ये हो गया. हाँ, अब इसमें हमारे पास स्लैब्स क्या है, 0 to 3 लाख अगर आपकी इनकम है तो आपका टैक्स निल है. कोई एज नहीं है, कोई एज का क्राइटेरिया नहीं है, फॉर एवरीबडी इट इज जस्ट द सेम. सी द मेजर इनिशिएटिव ऑफ दिस ऑल्टरनेटिव टैक्स रेजीम इज टू सिंप्लीफाई द टैक्सेस. वी आर नॉट प्रोवाइडिंग यू डिडक्शंस, वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट डिडक्शंस इन अ लॉट ऑफ थिंग्स, वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट व्हाट इज योर एज, whether you are a resident or a non-resident, the rate remains the same. Up to 3 lakh, it is nil. Then 3 lakh to 7 lakh, 5%. ये पिछले साल तक 6 लाख होता था, इस साल बढ़ के 7 लाख हो गया है. ठीक है, मैं एक डॉक्यूमेंट प्रोवाइड कर दूंगी चेंजेस के लिए. ठीक है, 0 to 3 lakh nil, 3 lakh to 7 lakh 5%, 7 lakh to 10 lakh 10%, 10 to 12 15%, 12 to 15 lakh 20%, एंड मोर देन 15 लाख 30%. दिस इज योर स्लैब. 1,40,000 बनता है यहां तक. छोड़ो, नहीं, कुछ नहीं. जो लोग प्रैक्टिकल करेंगे यहां तक का याद कर लीजिएगा, 1,40,000 बनता है, एंड देन 30% कैलकुलेट करिएगा, योर लाइफ विल बिकम इजी इन प्रैक्टिकल्स इन केस यू आर डूइंग दैट. ठीक है, तो ये आपका न्यू स्लैब रेट है. इसमें चेंजेस क्या आए हैं, व्हाट द गवर्नमेंट इज गोना टॉक. हम लोगों ने 6 लाख रुपीज तक था, 7 लाख कर दिया अब इसे. पहले सिर्फ 6 लाख तक की इनकम पे 5% बचता था, अब 1 लाख पे और 5% बचा पाएंगे. 1 लाख का 5% कितना होता है, 5,000. पहले 7 to 9 लाख पे आप 10% बचाते थे, अब 7 to 10 लाख पे आप 10% बचाएंगे, मतलब 1 लाख पे 10% बचा लिया. ठीक है, बस ये चेंजेस हुए हैं आपके ऑल्टरनेटिव टैक्स रिजीम के अंदर. ठीक है, गुड. फिर आपकी बुक के अंदर जो भी आपकी प्रैक्टिकल बुक दी हुई है वहां पर टैक्स रेट्स फॉर इंडिविजुअल फॉर असेसमेंट ईयर 25-26 इन द रेगुलर टैक्स रिजीम एंड न्यू टैक्स रिजीम मैंने आपको बता दिया है. रिबेट में लिख लीजिए. है क्या आप लोगों के पास बुक्स हैं क्या, कौन कौन नहीं लाया है न्यूमेरिकल वाली बुक? कल प्लीज लेके आना यार न्यूमेरिकल वाली बुक, ऐसे नहीं होगा, मर्जी है. तो मैं आपको बताती हूँ क्या होता है. नाउ द ऑल्टरनेटिव टैक्स रिजीम इज योर डिफॉल्ट टैक्स रिजीम अनलेस एंड अंटिल यू ऑप्ट आउट ऑफ इट. फॉर एनी बडी हु इज आस्किंग दिस क्वेश्चन, दिस इज फॉर प्रैक्टिकल पीपल, तुम लोग भूल जाओ.
ठीक है. द ऑल्टरनेटिव टैक्स रिजीम इज द डिफॉल्ट टैक्स रिजीम. इफ द क्वेश्चन प्रोवाइड्स नथिंग इन केस ऑफ एन इंडिविजुअल यू विल ऑलवेज हैव टू क्रिएट बाय दिस अनलेस एंड अंटिल यू गिव अ नोट दैट द इंडिविजुअल हैज ऑप्टेड आउट ऑफ सेक्शन 115 BAC. इन केस ऑफ इंडिविजुअल्स इट इज अलाउड ईयर टू ईयर बेसिस. अगर आप इंडिविजुअल हैं तो आप ओल्ड और न्यू टैक्स रिजीम में शफल कर सकते हैं ऑन अ ईयर टू ईयर बेसिस. लेकिन अगर आपके पास इंडिविजुअल के केस के अंदर बिजनेस इनकम भी है तो आप सिर्फ एक बार कर सकते हैं. तभी बोल रही थी कि प्रैक्टिकल थोड़ा मुश्किल हो जाएगा अगर वो आपको कंफ्यूज करने पे आया तो. सो दिस वाज योर टैक्सेशन. इससे हमारी टैक्स लायबिलिटी बाहर निकल के आती है. जो भी मेरा टोटल इनकम आता है फॉर नाउ नाउ वी आर टॉकिंग फ्रॉम थ्योरी पर्सपेक्टिव द टोटल इनकम दैट वी कैलकुलेटेड इन केस ऑफ इंडिविजुअल. अभी हम लोगों ने किया था ना रेजिडेंशियल स्टेटस देन फाइव हेड्स ऑफ इनकम देन कॉम्प्यूटेशन अंडर फाइव हेड्स क्लबिंग. यस इररिस्पेक्टिव ऑफ एज दिस इज सेम कैलाश बेरा. ठीक है. एंड ऑल दिस करने के बाद हमारे पास क्या आती है टोटल इनकम. सपोज दिशा अग्रवाल टोटल इनकम कम्स आउट टू बी 50 lakh. ओके सो आई विल कैलकुलेट टैक्स. यहां तक बनता है 1,40,000 और कितना बच गया 15, 35, 35 का 30% कितना होता है वो निकाल लेंगे. उससे हमारा आ जाएगा इनकम टैक्स आ जाएगा उससे. ठीक है. इस इनकम टैक्स के अंदर भी आगे और चीजें होती हैं. क्या क्या चीज होती है देखिए आपकी बुक में दिया हुआ है. सबसे पहले आपको रिबेट मिलती है सेक्शन 87A के अंदर. विल कवर टुमारो. ठीक है मत परेशान हो. रिबेट होती है. फिर उसके बाद अगर आपकी इनकम 50 lakh से ऊपर है तो सरचार्ज लगता है और सेस लगता है हेल्थ एंड एजुकेशन सेस. सो इनकम टैक्स में टैक्स का जो कंपोनेंट है उसमें से रिबेट हम माइनस कर देते हैं इफ देयर इज एनी. ठीक है वो स्क्रीनशॉट देख लीजिएगा उसको अपने रजिस्टर्स में ड्रॉ कर लीजिएगा. तो सबसे पहले हम इनकम टैक्स निकालते हैं उसमें से हम रिबेट माइनस कर देते हैं. सपोज करिए मेरा टैक्स आया था 1 lakh rupees का और रिबेट मुझे अवेलेबल नहीं थी. ठीक है तो अब ये जो मेरा आया 1 lakh rupees इसके ऊपर सबसे पहले मैं देखूंगी सरचार्ज एप्लीकेबल है कि नहीं है. सरचार्ज का मतलब होता है सुपर रिच टैक्स. अगर आपकी इनकम 50 lakh से ऊपर है इंडिया के अंदर दैट मीन्स यू आर आउट ऑफ सुपर रिच पीपल. सो यू विल हैव टू पे अ टैक्स ऑन द टैक्स इटसेल्फ. तो ये 1 lakh rupees का बहुत सारे स्लैब्स हैं उनके हिसाब से हम सरचार्ज लगाते हैं. सपोज करिए सरचार्ज था एट द रेट ऑफ 10%. ठीक है तो कितना बना 1 lakh का 10% 10,000. ये सरचार्ज को मैं ऐड कर दूंगी तो मेरे पास क्या आ जाएगा 1.1 lakh rupees आ गया. अब इस पे मैं लगाऊंगी हमेशा दिस इज ऑलवेज एप्लीकेबल दैट इज हेल्थ एंड एजुकेशन सेस एट द रेट ऑफ 4%. इसका 4% निकाल लीजिएगा. फिर जब हम उन सबको ऐड कर देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा टैक्स लायबिलिटी आ जाएगी. कंपनी के केस में डोमेस्टिक कंपनी के केस में 2-7% 12% फॉरेन कंपनी के केस में 2% 5% इंडिविजुअल के केस के अंदर 10, 15, 25, 37 10, 15, 25, 37 अबव 50 lakh इट इज 10% अबव 1 crore इट इज 15% अबव 2 crore इट इज 25% अबव 5 crore इट इज 37% हाउएवर इफ यू आर इन न्यू रिजीम द अबव 2 crore इज ऑलवेज 25% 37 नहीं 37 हट गया. तो ये सारी चीजें हैं. मैंने एक डॉक्यूमेंट बना रखा है स्लैब्स के लिए. मैं वो डॉक्यूमेंट आपको शेयर कर देती हूँ. प्लीज सी दैट डॉक्यूमेंट एंड टुमारो वी विल स्टार्ट विद एग्जेम्प्ट इनकम जो हमारे एग्जाम में बहुत आता है दैट इज एग्रीकल्चर इनकम एंड वी मूव टू रेजिडेंशियल स्टेटस. टुमारोज क्लास इज वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज अ लॉट ऑफ क्वेश्चंस आर आस्क्ड फ्रॉम एग्रीकल्चर इनकम पार्शियल इंटीग्रेशन स्कीम. वी विल ऑल्सो ट्राई टू. सो इनकम टैक्स में हाउ डू यू डू पूजा. हाँ ये सिर्फ स्लैब्स जो है वो इंडिविजुअल और HUF के लिए होते हैं. मैं क्या बोल रही थी आपको इनकम टैक्स में हाउ डू यू राइट बेटर आंसर्स इज बाय राइटिंग द सेक्शन बाय राइटिंग इनकम टैक्स एक्ट 1961 बाय राइटिंग द करेक्ट डेफिनेशन बाय प्रोवाइडिंग एग्जाम्पल्स. ठीक है जैसे अगर आप पे आपके पास क्वेश्चन आया व्हाट इज पार्शियल स्कीम ऑफ इंटीग्रेशन इन केस ऑफ एग्रीकल्चर इनकम. So you will write down the steps and I will give you a pre-curated example. वो example as it is exam में बना के आइएगा. जैसे आप cost में भी करते होंगे ना कहीं पे कुछ theory को substantiate करने के लिए एक example बना के दिखाते होंगे. जैसे आपके पास exam में question आ गया break even point क्या होता है और आपने एक फटाफट से example create किया और बता दिया कि ऐसे ऐसे calculate होता है. वैसे वैसे हम करेंगे उससे हमारे marks increase होते हैं. So tomorrow's class is very important. Agriculture income and residential status. ठीक है okay. Okay, bye everybody.
डाउट्स हैं तो प्लीज बता दीजिए, आई विल आंसर. मैम न्यू सेलिब्रेट सबको.